Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. ତମେ ବାକ୍ୟ ମଧ୍ୟକୁ ଯିବା ଆମମାନଙ୍କ ମଧ୍ୟରେ ଭାଇ ହେମାତ ଅଛନ୍ତି, ତତ୍ସହିତ ଆମକୁ ଭାଇ ଯୋଶ ମଲ୍ଲିକ ଅଛନ୍ତି। ପ୍ରଭୁ ଯୀଶୁ ଖ୍ରୀଷ୍ଟଙ୍କ ନାମରେ ଆଗକୁ ମୁଁ ଆହ୍ୱାନ କରେ, ସେ ଆସି ଆମକୁ ଆଗକୁ ସନ୍ଦେଶ କରି ନେବେ। ପ୍ରେଜ୍ ଦି ଲର୍ଡ। Hallelujah. Hallelujah. While you're standing, we open the Bible to book of Revelation. Amane prakashito pustok kholiba. Unish parba. 7th verse. Taro sato pada. ପ୍ରକାଶିତ ଉଣେଇଶ ପର୍ବ ତାର ସାତ ପଦ। ଆସ ଆମମାନେ ଆନନ୍ଦ ଓ ଉଲ୍ଲାସ କରୁ ଏବଂ ତାହାଙ୍କୁ ଗୌରବ ପ୍ରଦାନ କରୁ, କାରଣ ମେଷ ଶାବକଙ୍କ ବିବାହର ସମୟ ଉପସ୍ଥିତ ଆଉ ତାହାଙ୍କ କନ୍ୟା ଆପଣାକୁ ସଜ୍ଜିତ କରିଅଛି। ଆମମାନେ ଚକ୍ଷୁ ବନ୍ଦ କରୁ ଏକ ଛୋଟ ପ୍ରାର୍ଥନା ପାଇଁ। Our Father God, ଆମମାନଙ୍କ ସ୍ୱର୍ଗୀୟ ପିତା, once again we are approaching the altar, Lord, amane punarbar tumo yagya vedini kodu asuachu prabhu, and we believe that still the blood is available for the bride, amane vishwas karchu aj e porjanto rakta upasthit achi kanya nimante, amen, and the world is under the judgment, Father, au e jagat bichar adhinare achi prabhu pita, but the blood is available still for your blood, kintu kanya pai ebe madhya rakta upasthit achi, amen, and we are accepting our mistakes and trespasses and iniquities, amane amanko paap aparadho ku amane swikar karuchu adharma ku, it's too, Lord, we are not that much matured how much we supposed to be, amane jo matra re amanko paripakkata heba kotha sei paripakka avastha ku amane asi parinahu, still there is a lackness, laziness and dilly dally situation, amane amanko jivan re obola rahiyachi, alasya rahiyachi ebong durbalata sob rahiyachi। Give us strength to come out from this laziness, Lord, aman ko sei bolo dio sodra ei alasya pana ta jivan ru amane bahari asi paribu, and give us grace to wake up, ebong anugrah dio sodra amane jagrat hei paribu, let your light be shine upon us, tumor jyoti aman ko upore alokito ho, resurrect us, Father, aman ko punarjivito karo prabhu, amen। Let us not in the dead position, Lord, let us stand and still, amane se mrutyu avastha re na rohe asu amane je puri jagrat hoi amane thia hi paru prabhu, make this Makabali church as our Father, the church of full of our Father power, ei Makabali mandali ku tumae anugrah bhara ebong shakti bhara mandali re parivartito kara, amen। Bless the pastor and the believers and each and everyone here, Lord, ebong mandali ra palakon ku mandali ku ebong ethasthyo pratyek bhai boni manaku tumae aashirwad kara। In the name of Lord Jesus Christ, we are asking this prayer. Prabhu Krishnanko namore ei prarthana magu achu. Amen. Amen. Please be seated, my brothers, my sisters. Mo bhai bhon mane apman doya kori boshi jantu. We will not take too much time in the evening time. Ei sandhya samare mu bahut samay nebi nai. God help us to complete it very quickly because everyone has to go back. Jatha shigra prabhu amanku ei swagu shesha koriya pai sahajyo karantu jodara amane shigra apna apna ghar ku feri pariba. Hallelujah. Hallelujah. So my brother, my sisters, today morning we saw that how important is the personal relationship with God. Amane sokale dekhutilu aman kete eha aboshyako amanko byaktigat samparko sada aprango sahito. And today morning we are seeing that how Satan is copying what God is doing. Ebong sokale amadho dekhutilu shaitan kemiti sada prabhu kor karjyo ku nakal karuachi. And we saw that how God is using his bride for the final battle, ebong ki bhali sada prabhu sesa juddha pai kanya ku byohar karu achanti। Hallelujah. Hallelujah. And now we are getting for the final battle, ebong amane ebe sei sesa juddha pai prastho hou achu। Amen. Hallelujah. Hallelujah. You know, in the Old Testament, when God told to select the warriors in with Gideon, Gideon ko sahito purato niyam re jetra juddha manku basiya pai kua gala,
God is very particular to choose the people. এবং সদা প্রভু নির্দিষ্ট ভাবরে তাঙ্ক লোকমানঙ্কু বাছি থান্তি. And God said, if anyone build a new house, let him go back to his house. আউ যদি কোনসি লোক নুয়া ঘর স্থাপন করে সে নিজ ঘর ফেরি যাও. If anyone is newly married, let him go and satisfy his wife. এবং যদি কেই নতুন ভাবরে বিবাহ করিয়েছি সে ঘর ফেরু এবং আপনা ভার্যাকু সে সন্তুষ্ট করু. Because কারণ if his heart melting there and he will bring a disgrace to others also. আউ কারণ তাঙ্গ হৃদয় যদি গৃহ স্ত্রীপতি রয়েছি সে অন্য মানুষ মধ্যে নিরুৎসাহ আনি দেব. So in the army of God there must be only encourage people, not a disgrace people. সদা প্রভু কো সৈন্য দলরে কেবল উৎসাহিত করুতিয়া লোক মানে রহিবা দরকার, নিরুৎসাহ করিবা লোক মানকর স্থান নাহি. Okay, we'll go to church. Okay, we'll do that. We'll do that next month. We'll do this. Ha, ঠিক আছে, আমরা মণ্ডল জিবা মানে তা আগা মাস করিবা, আসনা বর্ষ করিবা, এভলি জীবন প্রভু কো সৈন্য দলরে চালিব নাই. God don't want disgrace people. সদা প্রভু নিরুৎসাহ লোক মানকু চাহান্তি নাই. আরে সব চলতা হে. আর সব ঠিক আছে, চালিব. আরে চল জায়গা. আগলে হাফতে চলে যায়েঙ্গে. চলিব, আসন্তা সপ্তাহ আমরা উপাসনা কো জিবা. God don't want disgrace people. এই পরি নিরুৎসাহিত লোক মানকু প্রভু চাহান্তি নাই. God said send them away. প্রভু কোন্তি এভলি লোক মানকু তুমি পঠাই দিও. Otherwise they will melt the people's heart also. এবং এভলি লোক যদি রইবে অন্য মানকো হৃদয় কো মধ্য সে মানে নিরুৎসাহ করিবে. Understanding? বুঝিয়েছি. When you go in the army, when you are in a battlefield, যেতরে আমানে সৈন্য দলকু ছিবা এবং আমানে যুদ্ধ ক্ষেত্রে অছু, when the letters come from your home also, they will not give the letters to you. এবং যদি আপনগো ঘরু চিঠি আসিব তথাপি সে মানে আপনকু চিঠি মধ্য দেবে নাই. In every army there will be a base camp there. আর প্রতি সৈন্য দলরে এক বেস ক্যাম্প থিব. They'll keep the letters there only. এবং সেমানে সেই সবু ঘরু আসতা চিঠি গুড়াক সেটি রাখিবে. Because you know when the letters come from your wife, your father, mother, the letters chithi, will be discouraging letters. Please come. চিঠি ঘরু স্ত্রী ঠারু বাপ মাং ঠারু আসতায় সেই চিঠি সবুড়ে নিরুৎসার চিঠি থিব যে তুমি ঘর আস, ঘরে এই সমস্যা অছি, সে সমস্যা অছি. Understanding? বুঝিয়েছি. Your wife will write a letter that when will you come back, we are feeling alone, children are not feeling well, this and that. আও স্ত্রী এ চিঠি লিখিব তুমি কেবে আসিব, পিলাঙ্কু স্বাস্থ্য ভালো নাই, আও মু সব কিছু করি পারুনি. Understanding? So no problem, it's okay. This is burning insects. Okay. Is it correct? Yeah, ঠিক আছে. When father mother write a letter, ajitre babma chuti rakhanti, they write a letter, before I die please my son come, mu moriya purpuru mo priyo puo mo dekhia ku ase. Understanding? So they don't allow the letters to reach in your hand. Tanu semane ei sob chithi guda ko tumo nikod ku asia pai dionti nai. Understanding? Bujhiuchi. If the letter comes and reach your hand, jada chithi asi tumo hato ku pahunchibo, already you are in a battlefield. Au tume juddha khetra re acho. Understanding? বুঝিয়েছি. অলরেডি ইউ আর হ্যালোন, আর তুমি একাকী অছ, স্টে অ্যাওয়ে ফ্রম দ্য হোম, তোম পরিবার ঠারু দূরে রহি. ওয়েন ইউ রিড দিস লেটারস, আর যদি তুমি এই চিঠি পড়িব, দ্য হোম ফিলিং উইল কাম, আর তোমাকে ঘরকু যিবার লালস আসিব. ইউ ক্যানট ফাইট কারেক্টলি, আর তুমি ঠিক ভাবে যুদ্ধ করি পারিব নাই. সো হোয়াট দে ডু, আর তেণু সেমানে কোন করন্তি, দে উইল স্টপ অল দ্য লেটারস, আর তেণু এই সবু চিঠিরু তোমাকে দূর রাখিবে. ইভেন সার্টেন প্লেসেস আর দেয়ার, এবং এপরি কেদ নির্দিষ্ট স্থান রহিছি. There, if your father, mother die also, they will not inform you. One of my friend was there. He was a signal officer. 12 years he requested a letter. Please leave me. I want to leave the army. I want to go back my home. My wife is... My wife is suffering by cancer. Mostri cancer rogore akranto. 12 years. 12 barsho dhori. They not permitted to go. Au se tango anumati dia gola nai ghoruk jia pai. So one day he was in JK, Jammu and Kashmir. Ebong dine se Jammu Kashmir thile. Two small children. Au dui jona choto pila. His wife passed away. Au tango stri chali gole. She died. They made a burial. আর সে মরিগলে এবং তার সমাধি কার্য মধ্যে হলা. অ্যান্ড অলমোস্ট 13 আর 14 ডেজ অলসো কমপ্লিটেড. আর 13-14 দিন বিতি গলা.
Then this person came and called from somebody's phone. आउ तापुरे ए भाई आसीले एवं अन्य कारी फोन द्वारा से कॉल कले. They asked, "How is my wife?" आउ से पोचारुची मौस्त्री कंती अछि. They said she already died and already made a funeral. आउ तार से मृत्यु वो करी अछि एवं तारो समाधि कार्य मध्य सरी जाय अछि. He said, "Why didn't you inform me?" आउ से कहले काहे के मते को जणेलो नै. They said, "We called and informed you several times." आउ से बारे कहले हमने खबर जणै ओ बहुत थरो तुमको डाकिलु. But that time, किन सही समय रे? The information was not reached to him. आउ सही समय रे सही खबर से भाई को पाऊ पहुंच पारे न थिला. Because that time, कारण सही समय रे? He was in the battlefield. से युद्ध क्षेत्र रे थिले. Are you understanding what I'm saying? अपन बुझी पारु छन मु कोन कहया पे चाहू छी? That what work he is doing is a very important work. कारण सही जो कार्य करू छंदी ता अति महत्वपूर्ण एवं गुरुत्वपूर्ण कार्य. Very few people do that course. एवं केवल अल्प केते लोक एबोली कार्य करी तांती. That when you know that walkie talkies. Okay, that talking, no, you see in the police people's hand, go wireless. In their walkie talkie, if you give information to others. एवं वायरलेस फोन रे अन्य मान को सबले माने खबर देथाउ. For example, I am here, brother is in उदाहरण स्वरूप मु एठारे अछि भाई दारिंगबाडी अछंती. I will say something. अमु किसी कोई भी understanding. You will understand what I am saying. एवं ता केवल भाई बुझी परिवे मु कोन कोया पे चाहू छी. But what I am saying, actually what I am not saying that. किंतु मु जहा कहू अछि वास्तव रे मु ता कहू नाही. Understanding. For example, I will ask brother, have you finished your dinner? उदाहरण स्वरूप मु भाई को पचारी भी कोन तुमे रात्रि भोजन करि सारिलोनी. Understanding. Then you will ask me, did you have a dinner? Se movie pocharibi kon tume ratri bhojan kori saricho. Then I will say, yes, I had a rava upma. Amu koi bi ha mu rava upma khaichi. This looks like a normal dialogue, na? Au lagibo sadharan jebe amar kotha aitau. This is not a sadharan kotha. Kintu e sadharan kotha nuo. This is a code language. E auchi sabu suchana mulok bakyo. Understanding. In this talking only, I informed him that I need something. आउ या कोई बात द्वारा ही मु या खबर देली जे मोरो किछि आवश्यक अछि. This what called secret codes. आउ एहाय को जाय किछि सूचना दे कथा हवा. So that person did that course. आउ से भाई एक पाठ पढ़ी छंती. Very few people are that. एवं अल्प केते लोक एक पाठ पढ़ी थांती. So they not informed his wife's death message also. एति पाई ए भाई को तांगो स्त्रीकर मृत्युवण खबर मध्य जणले नाही. दिस इज कॉल्ड द बैटलफील्ड. आया कोय युद्धर क्षेत्र. अंडरस्टैंडिंग. आपण बुझि पारुचंती. द डिस्क्रेज पीपल दे विल नॉट परमिट देयर. एवं निरुत्साह लोक मानकु एही युद्ध भूमि रे आमने देखि पारिबा नाही. से मानकर अनुमति नाही युद्ध क्षेत्र उलाया पाए. व्हेन यू गो फॉर द फाइट. आज आपण युद्ध करिया पाए जाउचंती. यू आर सीन विल आस्क. आपणको रो जे लीडर से आपण पचारिबे. जोश में हो कौन तुम सही जागृति अच्छी युद्ध मान कहे. हाँ जोश में हूँ. हाँ मो सही जागृति मोर अच्छी. वो पूछेगा बार बार पूछेगा आपसे. से बारंबार एक कथा पचारी जोश में हो कौन तुम्हें तुम जागृति अच्छी. बोला हाँ जोश में हूँ. हाँ मुझे जागृति अच्छी. बुझे दस बार पंद्रह बार आपसे बुलवाएंगे. दस बार दस थर पंद्रह थर एक गोटे कथा कह दे ताकि आपको उस एनकरेजमेंट करने के लिए आपन को केवल उत्साहित करिया पाए. अंडरस्टैंडिंग. बुझे हुची. सो बैटलफील्ड में हमें एनकरेज पीपल चाहिए. कारण युद्ध क्षेत्र रे हमन को उत्साहित लोक मान को दरकार. इसलिए खुदा ने वहां पे गिदियों के साथ ऐसे ढीले डाले लोग को रखा नहीं है. एथि पाए गिदियों को सहित जेमिति सेमति लोक मान को प्रभु रोया पे अनुमति देले नहीं. जब पत्रस ने जीसस क्राइस्ट को डिस्करेज कर रहा था सेतोले पितरो प्रभु क्रिस्टो को निरुत्साह करूतिले. यीशु ने केवल शैतान हट जाओ यहां से. आउ यीशु कहले शैतान तुम्हें दूर हुओ. वो यीशु क्या बोल रहा था. से यीशु कौन कहूतिले. मैं आपको मरने नहीं दूंगा. मु तुमको मरिया पाई देबी नाही. ये क्या था. ये कौन थिला. डिस्करेजमेंट था. ये निरुत्साह वाक्य थिला. यीशु ने उसे क्या बोला. यीशु कौन कहले. शैतान शैतान. तो डिस्करेजमेंट करने वाला कौन है. तबे निरुत्साह करिवा लोको किए तबे. अरे इस हफ्ते नहीं अगले हफ्ते करेंगे. यही हफ्ता सप्ताह नहीं तो आसुंदा सप्ताह करिया भाई. अरे वहां पे एक मीटिंग है. सेटर गुडे मीटिंग अच्छी. अरे बारिश हो रही है कल जाएंगे. वर्षा हो चुकी काली की जीवा. ये डिले डाल लो. ये कभी कुछ नहीं कर पाएंगे. ए भोली लोको माने केबे किछि करि परिवे नहीं.
इंक्रीज करने वाले बोलेंगे ठीक है बारिश आएगी तो क्या होगा, ठीक है चलो चले जाएंगे बाइक में चले जाएंगे, भीग जाएंगे कोई बात नहीं, कपड़ा एक्स्ट्रा एक कपड़ा प्लास्टिक में ले लेंगे, भीग के दूसरा कपड़ा पहन लेंगे। अन्य माने जो माने उत्साहित तो माने कहबे कि चिंता नहीं, हम चलो जीवा आ गोटे हल ड्रेस पॉलिथिन में धरतीवा जाकि सेटी चेंज करवा अंडरस्टैंडिंग। अगर बीमार थोड़ा सा हल्का सा सिर दर्द हो रही है, हल्का सा बीमार हो रहा है, यदि ठीक है ठंडा धरी छी चलो ठीक है एक डिसिप्लिन डाल दिया, एक कुर्सी डाल दिया चलो चलते हैं, कुर्सी देवा उठे डिसिप्लिन देवा जीवा मीटिंग को अंडरस्टैंडिंग। हमारा आगे खुदा देख लेगा, हमारे गोटे पादु दे आगु ने बात बाकी कथा प्रभु देखिबे। यू कैन नॉट कंट्रोल एवरीथिंग, सब विषय तुम्हें नियंत्रण करि पारिबो नै। हालेलुया हालेलुया, यू शुड हैव दैट वॉरियर स्पिरिट, सेई युद्धारो आत्मा मान को रहिबा दरकार। आमेन। जब मैं मिनिस्ट्री के लिए निकला था, जतले मु सेवा कार्यो पई बाहरली, एक दिन मेरे फादर की डेथ हो गई, हटा दो दिने मो बापा चली गले। बिफोर ही डाई आउ से मृत्यु भो करिया पूर्वरु, ई मेड अ कॉल फॉर मी, आउ से मते फोन करथिले, आई वाज इन द ट्रेन दैट टाइम, आउ से समरे मु ट्रेन रे थिली, यू नो इन द ट्रेन देयर इज नो चार्जिंग पॉइंट्स एंड ऑल दैट टाइम, एवं से समरे ट्रेन रे यात्रा करे समरे ए चार्ज करिया पई पॉइंट नथिला। आई एम द ओनली सन, केवल मु जणे मात्र पुओ, एंड ही वांट टू से समथिंग टू मी, आ मते से किछ कहया पई चाहुथिले, एंड ही कीप ऑन ट्राइंग, एवं से चेष्टा करथले मते से खबर देबा पई, एंड आई एम गोइंग बैक फ्रॉम द मीटिंग, देयर वाज लॉट्स ऑफ नॉइज इन द ट्रेन, एवं मु मीटिंग शेष करि घर फेरुथिली एवं अनेक शब्द सब आसुथिला ट्रेन, एंड आई वेंट देयर एंड आई अटेंड द मीटिंग, आफ्टर फिनिशिंग द मीटिंग, एवं मु गली मीटिंग जोग देली, मीटिंग शेष करि आई कॉल्ड हिम, मु जतले फोन कली दैट टाइम ही पास्ड अवे, आ से समय से चली जाइथिले, एंड माय सिस्टर्स scolded me like anything, ebong mo bhoni mane mote bahut gali dele, you don't have 5 minutes to talk with your father, ebong tumor 5 minute modhe somoy nai bapang so kotha heba pai, still they are scolding me, eba aji modhe semane mote gali karuchanti, wo kuch bolna cha rahe the, se kichi koya pai chahutile, kya bolna ta unke hrudaye mein kya tha, tang hrudaye kon thila, tum itna nahi sun sakta, ke eti modhe tumor somoy nai bapang pai deba pai, they cannot understand, semane bujhi paranti nai, understanding bujhi hochi, we also love our parents, amane modho bapma ko bahut bhalo pau, amen, but I'm standing here today, kinchetra mu ethar aji manchare thiai achi, you don't know my mother's heart is only working for 25%, ab ma ko hrudaya kevala 25 bhag karya karu achi, doctor ne bola ki aap delhi ne delhi jana nahi, au doctor kole tumar delhi jiba darkar nahi, ऑक्सीजन खत्म होती है उनका हाथ पैर ऐसे ब्लू हो जाती है, औषधि ले अम्लदान शेष हो जाउची, तांकर सर रंग बदल जाउची, नीलो हो जाउची, नीलो वर्ण हो जाउची, डॉक्टर ने पर्सनली बोला नो आप दिल्ली नहीं जाना, आओ डॉक्टर व्यक्तिगत मत कहले तुम्हें दिल्ली तक नियो नहीं, अब मेरी मम्मी दिल्ली आई है, मां बाबा दिल्ली रे अछंती, मेरी मम्मी दिल्ली नहीं आती तो मेरा ये मीटिंग कैंसिल हो जाता, यदि मां दिल्ली रे नथांते तो मु आसी ये मीटिंग को आसी पारि नथांते, मैंने बोला मम्मी को आप मत आना, मैं मीटिंग कैंसिल कर देता हूं बाद में चले जाना, आउ मु मां को या कहतली तुमे आसो नाय मु मीटिंग कैंसिल कर दउची, पोर मु केबे मीटिंग करबी, शी सेड डोंट डोंट कैंसिल द मीटिंग, आउ मां कोले तुमे मीटिंग कैंसिल करो नाय, अलोन आउ सेका की 48 आवर्स शी ट्रैवलड द ट्रेन, 48 घंटा से ट्रेन रे यात्रा करी अलोन, एका की शी रीच दिल्ली, आउ से दिल्ली पहुंचले, रमेश नोज दैट, आउ रमेश भाई ता जानंती व्हाट इज हर सिचुएशन, आउ तारो स्थिति की भली अछि, शी इज स्टैंडिंग, आउ से को ठिया होउची, चक्कर आ जाती उनको, आउ तारो मुंडो बुलुची, I left her and I came here. Amu se maa ku chadi kiri eta vasi achi. And I told my sisters. Amu bhoni man ku koili. If I am in the ministry field. Jodi mu seva karjya re achi. If my mother dies. Jodi mo maa mori janti. Don't call me. Mote dakibo nai. Make a funeral. Au tume nije nije samadhi karjya kori dio. My duty is telling the truth and I am give the baptism. I know one day I will meet there. Au mu jane mor mor karjya huchi satya kahiba. एवं जाने जदि मु एठी तांगु भेटिबि नै मु दिने सेठी तांगु भेटिबि, इफ शी इज नॉट सेव्ड आई शुड वरी, जदि तांगर परित्राण हे न थांता मु तांगो पई व्यस्त हे थांती, शी एक्सेप्टेड द मैसेज, आउ से ए संवाद को ग्रहण करि अछंती, एंड शी टुक अ बैप्टिज्म, आउ से बपतिस्मा ग्रहण करि छंती, आई नो इफ शी डाइड आल्सो विल मीट दैट साइड, अब जाने जदि से मरिबे मु से आरो पर रे तांगो सहित साक्षात हेबो, आमेन। I said, "Don't call me if I'm not reaching. Also, don't worry." Aw jodi mu mote dako nai, mu jodi pahunchi paru nai, tebe byasto hobo nai. I told this to my mother also. Aw mu ei ghota mo maa ko madhyo koichi. My mother is everything for me. She is a very she done lots of things in my life. Aw mo maa mo pai sabu kichi, se mo pai bahut kichi kori chanti.
But what Jesus said? किंतु जीसु कौन कोई सुनती? If you love more than me, your father or mother, your wife and children. जो दी मोट मोटर वो अधिक हो तुम्हों बापा माँ भाई भोनी को भलो पाओ ते मोर सेवा को हेवा पाई तुम्हें जुग्यों हो. अगर आप जीसस क्राइस्ट से ज्यादा किसे प्यार करते हैं जो दी जीसु ख्रिस्टों को ठारू आउ का को अधिक को भलो पाओ अच्छो वो पसंद नहीं करता प्रभु ता पसंद करती नहीं. Amen. Amen. मिनिस्ट्री करना खुदा की फील्ड में निकलना प्रभु को सेवा कार्य करिबा एवं तांको सेवा कार्य क्षेत्र को उल्हाय आसीबा दिस नॉट अ रोजबड्स बिल्ड या गुलाब फुलोर रास्ता रे चालीबार विषय नाही इज अ फुल ऑफ थॉर्न्स या कंटकमय रास्ता रे चालीबार पथ अटे इज अ बैटलफील्ड या उची युद्धर क्षेत्र The battlefield, everything, every side you can see only blood, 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 blood. आवे युद्धों के तो रे चौथुर पास रे आमने केवलो रक्त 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 ही देखिबा पाइबा. Understanding? बुझियो उची. There's not a beautiful flowers there. एवं सेठरे सुंदर सुंदर सब फूलोगुलो आमे पाई परिवा नहीं. Decayed bodies will be there. एवं सेठरे सब दुर्गंध होती आ शरीर को आमने देखिबा पाइबा. In the atmosphere you have to survive. एवं एभोली परिस्थिति रे आपनों को आगु को बढ़िबा को हेबो. In the fourth seal, Brahmanam say. भविष्यत वक्ता चतुर्थ मुद्रा रे कहाँ थी? There is going to be a very hot and heavy battle in the future. भविष्यत रे एको महा युद्ध रो समुखीन हेवा को हेबो. Because Satan and God is going to meet in the final. कारण सैतान एवं सदाप्रभु शेष युद्ध रणभूमि रे साक्षात करिया पई जाउ छथि सैतान इज गैदरिंग हिज पीपल्स एंड गॉड इज गैदरिंग हिज पीपल्स सैतान से अपना लोक मानको एकत्र करू अछि एवं सदाप्रभु मध्ये अपना लोक मानको एकत्र करू अछंति देयर इज अ क्लाइमेक्स इज गोइंग टू कम एवं शेष रे शेष समय शेष घटना घटिया पई जाउ अछि इन दिस क्लाइमेक्स आउ समस्ते सैनिक हो पारंती एवरीवन कैन बी अ सोल्जर समस्ते सैनिक हो पारंती बट एवरीवन कैन नॉट बी अ वॉरियर किंतु समस्ते युद्धा हो पारंती नहीं The selected peoples from the soldiers is called the warriors. Among Moronito Lokomane, Soino Doloru, Samanku Chutakwazai, Jumanes, Soino Doloru Moronito. Hallelujah. A soldier can walk 5 kilometers, but a warrior can walk 30 kilometers. Judhamane. सैनिक माने 5 किलोमीटर चलवा समय युद्धा माने 30 किलोमीटर चल पारे भिन्नता अच्छी चल पारे 30 किलोमीटर तीस किलोमीटर तो आरंभ मात्र जो फाइनल आपको कंप्लीट करना है आपको शेष चलिया को जब आपको कैप मिलेगा एक अवार्ड मिलेगा जब आपको एक मुकुट मिल जब आपको बोला जाएगा कि ये वॉरियर है आज जितने आप लोग यह घोषणा करा जी वो ये युद्धा आपको 100 किलोमीटर चलना पड़ेगा नॉन स्टॉप आप लोग नौ रो ही 100 किलोमीटर चल जाएगा कोई वो ये नाम रे इंसान कर सकता है यार साधारण लोगों को ना ये चली चली पड़ी वो नहीं 100 किलोमीटर से यहाँ से कितनी दूर होगा 100 किलोमीटर आपको नॉन स्टॉप चलना है आप लोगों को कोठी नोटिया होई अपन को दारिंग मेडरू बरमपुर काटू बोलो तो काटू पर जो चलिया गयो आपको 30 किलो बैग उठाना है अपन को 30 किलो रो बैग भूलना को है वो 12 किलो से गन उठाना है 12 किलो रो बंदूक को उठाया को है वो और आपका ड्रेस है अपन को पोशाक 100 किलोमीटर आपको नॉन स्टॉप चल रहा है अपन को 100 किलोमीटर कोठी नोटिया होई जीवा को है वो आपको जो घुटना है ना बाहर आ जाएंगे अपन को जो आंठो गुड़ा को बाहर पासी जीवो जूते के अंदर आपको जो पैर है ना नीचे का जो तालू मास होती है एवं आपनों को पादो रो तो तोड़ा भागो वो चलते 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 उस ईट में
ଆଉ ଚାଲି ଚାଲି ସେ ଗରମରେ ପେର ରଗଡ଼ତା ଉସମେ ଆଉ ଯୋଉ ପାଦ ଆପଣଙ୍କ ଜୁତା ସୁଦ୍ଧା ଖସୁଡ଼ି ହଉଛି ମାସ ଉକଡ ଯାଏଗା ଆଉ ସେ ମାଂସ ମଧ୍ୟ ବାହାରିଯିବ ମୁଁ ଏକ ଶାରୀରିକ ଯୁଦ୍ଧା ବିଷୟରେ ବର୍ଣ୍ଣନା କରୁଅଛି ଆପଣଙ୍କୁ ଯାହା ମିଳିବ ତାହା ଖାଇବାକୁ ହେବ ନାଳରେ ଆପଣଙ୍କୁ ଖାଇବାକୁ ମିଳିବ ହର ଚିଜ ଏକ୍ସଟ୍ରିମ ପ୍ରତି ବିଷୟରେ ଆପଣଙ୍କୁ ଅତି ଉଚ୍ଚତର ସ୍ଥାନକୁ ଯିବାକୁ ହେବ अगर बोलना पड़ता है अगर आपको पानी नहीं मिलेगा तो आपको यूरिन को आपको पीना पड़ेगा यदि हमारे कहवा अन्य भाषा रे यदि पानी न आनिबो तो मिलिबो तो परिसा को मध्य बेले पिया को हेबो लेकिन चलना पड़ेगा किंतु आपन को चलिबा को ही हेबो जब 100 लोग शुरू करते हैं 100 लोग स्टार्ट जेते बेले 100 लोग को ए चल ए यात्रा आरंभ करंती ज्यादा ज्यादा 15 20 25 लोग इसे कंप्लीट कर पाते केवल 10 15 जो अधिक ताठो अधिक 20 लोग ए यात्रा को समाप्त कर पाए थे एक सेना तो है वो बड़ा एक हजारों लाखों सैनिक को दल रे तो 6000 लोग माने थाई पारंती अंडरस्टैंडिंग बुझियो छी उसमें से 100 लोग सेलेक्ट किए गए और सेमान को मधरु 100 जनों को बच्चा गला वो 100 में भी सही 100 जनों को मधरु 20 25 पास होंगे केवल 20 25 जन ही पास करिवे इनको बोलते स्पेशल वॉरियर्स और एमान को कुआ जाए स्वतंत्र जुथा ରଙ୍ଗ ଟୋପି ଦିଆଯାଇଥାଏ ସାଧାରଣ ରେଡ୍ ଟୋପି ପାଣି କେ ଲିଏ ଦୁନିଆ ମେ ଇତନା କୁଛ କରନା ପଡତା ହୈ ସାଧାରଣ ରଙ୍ଗ ଟୋପି ପାଇବା ପାଇଁ ଯଦି ଜଗତରେ ଏତେ ସବୁ ସହ୍ୟ କରିବାକୁ ପଡୁଛି ଦାତା ମୁକୁଟ ପାଣି କେ ଲିଏ କେତେ ନିକଲନା ପଡେ ପ୍ରଭୁଙ୍କ ମୁକୁଟ ପାଇବା ପାଇଁ ଆମକୁ କେତେ କଣ ସହ୍ୟ ନ କରିବାକୁ ହେବ ପ୍ରେଜ୍ ଲର୍ଡ ପ୍ରେଜ୍ ଲର୍ଡ ପ୍ରେଜ୍ ଲର୍ଡ ବେଡେ ବେଡେ ମିଳି ଯାଏ ନାଇଁ କଣ ବସୁ ବସୁ ଆମକୁ ମିଳିଯିବ କଥା କହୁ ମିଳିବ ନିଜ ସ୍ତ୍ରୀ ଠାରୁ କେବେ ଗୋଟିଏ ଦିନ ମଧ୍ୟ ଦୂର ନଥିବ ସ୍ତ୍ରୀ ହାତ ଧରିକି ବୁଲୁଥିବ ଆଉ ମୁକୁଟ ପାଇବା ପାଇଁ ଚିନ୍ତା ଅଧ ଘଣ୍ଟା ଗ୍ୟାପ ଅଧଘଣ୍ଟା ଯଦି ତମେ ଦେଖା ନ ଗଲ ଫୋନ ଉପରେ ଫୋନ ଆସୁଛ ତୁ କୁଠେ ଅଛୁ ତୁ କୁଠେ ଅଛୁ ବ୍ରଦର ମେ ବଚ୍ଚ କୁ ଏକ ଦିନ ନେଇ ଦେଖେ ରେ ଦେ ସକତା ହୁଁ ଆଉ ଭାଇ ମୁଁ ଭାଇ ପିଲାଙ୍କୁ ଗୋଟେ ଦିନ ନ ଦେଖି ରହି ପାରିବି ସୁକୁଦା କେତେ ବାପସ ଯାଅ ଆଉ ପ୍ରଭୁ ତେବେ କହିବେ ତୁ ଚାଲି ଯା ପଛ ପାଛ ସାଥିରେ ଯାଅ ତୁମ ପିଲାଙ୍କ ସହିତ ତୁ ରହ ତା ବିବି ପାସ ଯାଅ ତୋ ସ୍ତ୍ରୀ ସହିତ ତୁ ରହିଯା ମୁଁ ଆପଣ ଘର ମେ ନି ଯାତି ବ୍ରଦର ବାହାର କାଇ ଯା କେ ନିଦ ନେଇ ଆତା ଆଉ ମତେ ବାହାରେ କୁଆଡେ ନିତ ନାହିଁ ମତେ ଘରକୁ ନ ଗଲେ ମତେ ଆଉ କୁଆଡେ ନିତ ହେବନି ଆଉ ପ୍ରଭୁ କହିବେ ତୁ ଘରକୁ ଚାଲି ଯାଉଛି ପାଇବା ଏତେ ସହଜ ବିଷୟ ନୁହଁ ବାଇବଲ ମେ ଲିଖା ହେ ବାଇବଲ ଲେଖା ଅଛି ୟେସୁ ମସିହ କୁ ବି ପୁରସ୍କାର ଏସେ ନହିଁ ମିଲ ଗିଆ ୟେସୁ ମସିହ କୁ ବି ଉସନେ ପୁରା ଟେଷ୍ଟ ଆଣ୍ଡ ଟ୍ରାଏଲ୍ସ ଲେନେ କେ ବାବଜୁଦ ପ୍ରଭୁ ଯୀଶୁ ଖ୍ରୀଷ୍ଟଙ୍କୁ ମଧ୍ୟ ପରୀକ୍ଷା ପ୍ରଲୋଭନ ଦ୍ୱାରା ଯିବାକୁ ପଡିଥିଲା ସେ ପରୀକ୍ଷକ ଦ୍ୱାରା ପରୀକ୍ଷିତ ହେଇଥିଲେ ଏବେ ତାର ପାଞ୍ଚ ପର ଲେଖା ଅଛି ଯୀଶୁ ଖ୍ରୀଷ୍ଟଙ୍କୁ ସେମିତି ସହଜରେ ମିଳିନଥିଲା ସେ ମୁକୁଟ ଓ ପୁତ୍ର ହୋଣେ କେ ବାବଜୁଦ ବି ସେ କଷ୍ଟ ହେଲା ପରେ ମଧ୍ୟ ସେ କଷ୍ଟ ସହ୍ୟ କଲେ ଏବଂ ଯନ୍ତ୍ରଣା ଦ୍ୱାରା ବାଧ୍ୟ ପ୍ରଭୁ ସଭାପ୍ରଭୁଙ୍କର ବାଧ୍ୟ ହେଲେ ତେଣୁ ସୈନିକ ଏବଂ ଯୁଥା ଏମାନେ ଭିନ୍ନ ଅଟନ୍ତି ଆମେ ଆରାମରେ ସଦାପ୍ରଭୁ ସହିତ ଚାଲିପାରିବା ନାହିଁ ଖୁଦା ଆପକୋ ପହେଲେ କମ୍ଫର୍ଟ ଜୋନ୍ ସେ ବାହାର ନିକଲେଗା ପ୍ରଥମେ ଆରାମଦାୟକ ଜୀବନ ଠାରୁ ପ୍ରଭୁ ତୁମକୁ ବାହାର କରି ଆଣିବେ जो जो आपको अच्छा लगता है वो सब खुदा आपसे हटाएगा जहां जहां तुमको भलो लगे प्रभु से सब तुम ठारु अलग करी नेबे यस हालेलुया जिस चीज में आपको बहुत मन लगता है वो सब चीज खुदा आपसे जहां सब कुछ तुमको भलो लगे से जिनिस तुम ठारु अलग करी नेबे हालेलुया चाहे वो आपको बेबी हो आपके बच्चा हो वे तो दादा आपको स्त्री हेई पारे आपको पिला हेई पारंती
जो आपको ज्यादा प्यारा लगता है जहां तुमको सब भल लगे वहां खुद आपको टेस्टिंग टाइम करे और सेठारे प्रभु तुम्हारो परीक्षा देवे जब ये सब चीज में क्रॉस करके आता है और जितने सब विश्व आपण अतिक्रम करी आसुअछि कैन यू इमेजिन कौन आपण माने भावी पारिबे व्हेन पॉल वाज इन अ प्रिजन जितने पाउल बंदीशाला रे थिले हिज हैंड्स एंड लेग्स एंड ऑल एवं तांकर हस्त एवं तांकर पाद सब बंधा आइ जायछि इन द सिचुएशन से अवस्था रे ही वाज बीटन अप आउ तांको आघात करा जायछि टायर्ड एंड वीक एवं से दुर्बल एवं से कष्ट पाउछंती ऐसी परिस्थिति में क्या कोई गाना गा सकता है एभोली परिस्थिति रे अवस्था रे के केबे गीत गाई पारिबो चुपने पर बैठना नींद लाइट चला गया था ऐसे नहीं सो जाता हूं नीरव में बहुत तो नहीं लाइट चली और तो ना जा अपना आराम में सोई सोई जीवे जब पॉलस को इतना मारा है जब पॉलस को इतने आघात करा है जी ତାଙ୍କ ଶରୀର ଯନ୍ତ୍ରଣାରେ କଷ୍ଟ ପାଉଛନ୍ତି ଯେତେବେଳେ ଆମର ଛୋଟ ମୁଣ୍ଡ ବଥା ଆସିଯାଉଛି ଆମେ କଣ କରୁଛୁ ଆମେ ଅମୃତାଞ୍ଜନ କିମ୍ବା ଫିକ୍ସ ବ୍ୟବହାର କରୁଛୁ ଆଉ ବେଡସିଟ୍ ଘୋଡେଇକିରି ଆମେ ଶୋଉଛୁ କଣ ହେଲା ଭାଇ ମୁଣ୍ଡ ବଥା ଆସିବେ But Paul's body was fully beaten up. ଆଉ ପାଉଲଙ୍କ ପୁରା ଶରୀର ବ୍ୟତ୍ରାଘାତରେ ଆଘାତ କରାଯାଉଛି Not permitting to sit also. ଏବଂ ତାଙ୍କୁ ଏଭଳି ସେ ସ୍ଥିତି ଏଭଳି ଅନୁମତି ମଧ୍ୟ ଦେଉନି ବସିବା ପାଇଁ ଏବଂ ହାତ ବନ୍ଧା ଯାଉଛି ପାଦ ବନ୍ଧା ଯାଉଛି ଇନ୍ ଦାଟ୍ ସିଚୁଏସନ୍ ଆଲସୋ ଏଭଳି ଅବସ୍ଥାରେ ମଧ୍ୟ ହାଉ କ୍ୟାନ୍ ଏ ମ୍ୟାନ୍ ସିଙ୍ଗ୍ ଏ ସଙ୍ଗ୍ ଆଉ କିଭଳି ଜଣେ ମନୁଷ୍ୟ ଗୀତ ଗାଇପାରେ is not a normal people ye sadharan lokoro jo nahi yes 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 lord they are spiritual warriors au se mane aktivo chutha mane amen yes hallelujah hallelujah when god told to kill his own son au jetore nijo putran ku hatya kariya pai aur prabhu abraham ko adesh kale abraham's hand is not shaking abraham ko hato thoru nahi yes amen amen, amen. ଅନୁମତି ଦେଇନଥାନ୍ତେ ମରିଆ ପର୍ବତ ରେ ବଳିଦାନ ଦେବା ପାଇଁ ଏଭ୍ରିଥିଙ୍ଗ ୟୁ କ୍ୟାନଟ୍ ଡିସ୍କସ୍ ୱିଥ୍ ୟୋର୍ ୱାଇଫ୍ ସମସ୍ତ ବିଷୟ ସ୍ତ୍ରୀଙ୍କ ସହିତ ଆଲୋଚନା କରାଯାଇପାରିବ ନାହିଁ Silently Abraham took Isaac. Yo bro soito Abraham Isaac ko nahi chali gore. Hallelujah. Agar Abraham Sara ko bata tab se wo roz ho ke nawa drama karke wahan pe aave. Aur jodi Sara ko Abraham koi tande se sokale kaati kiri aur bahut natak kari thanda. Yes. Subhe uthne se pehle bor uthne se pehle leke chale gaye. Sokale uthiwa purpuru Sara uthiwa purpuru Isaac ko kheri chali gale. आग से आंसू नहीं निकल रहा हाथ नहीं काम रहा और आखिर लुह थोरू नहीं हाथों थोरू नहीं योद्धा ये हुची जुथारो परिचय आमेन थैंक द लॉर्ड हालेलुया एंड डेविड वाज स्टैंडिंग देयर और जितने दाऊद उसने ठियाई छंती अ सिंपल हंबल पर्सन और एक सौ नंबर रो को भावरे बट अ गोलियाथ स्टैंडिंग देयर और जितने गोलियाथ से ठियाई होची दाऊद को सिर्फ एक बात ही गुस्सा आया और दाऊद को गोटे विषय रे से प्रधानमित हेले ये अनसर्कमसाइज पर्सन मेरा खुदा के बारे में बात कर ये असुनत व्यक्ति मो सदा प्रभु विषय रे किभली एभली कथा कोई परिबो ये दाऊद ने अपने मसल चेक नहीं करी दाऊद निजरो मांस पेशी गुडी को परीक्षा कोला नहीं अंडरस्टैंड यस यस आमेन के मुझे साथ लड़ पाऊंगा नहीं लड़ पाऊंगा आसो तो मुझे युद्ध करी परी भी की नो करी परी भी थैंक द लॉर्ड दाऊद वहां पे कुछ भी सोच रहा है दाऊद से डरे किसी चिंता करू नहीं दाऊद के माइंड में सब एक ही बात है दाऊद मन रे गोटे विषय रही अछि जहान सरकमसाइज पर्सन कैसे मेरे खुदा के बारे में बोल सकता ये असुनत व्यक्ति मो जीवित सदा प्रभु विषय रे किभली एभली कथा कोई परिबो ये इसको बोलते जील औ एको को कुआजा है उत्साह ଜିଲ୍
दाऊद ने सोचा नहीं मेरे को वो तोड़ देगा मेरे को पटक देगा मेरे को दाऊद भाविले नहीं से मुझे मारी दबो से मुझे फाड़ी दबो उसे चिरी दबो दाऊद तेरा मैं खुदा के नाम से आता हूँ दाऊद को पहले मुसला मैंने जैसे लाइन को फाड़ दिया जैसे बालू को फाड़ दिया मुझे बड़ी सिंह को बथ करी अच्छी भालू को बथ करी अच्छी बिना डर का उसके सामने गए और निर्भर से गोलियात रो सामना करे वो निर्बलता और से दुर्बलता रे तेरे खुदा के नाम से गया किंतु से सदा प्रभु नाम रे गोले आमेन हालेलुया ये बोलता वॉरियर्स यह को कहा जाए जूता And God today also one needs the warriors. Our Prabhu Ashimoto every Jutta Manaku Shahanti. Yes. Hallelujah. Hallelujah. Even our prophet also. Every Amanko Bhavishyat Bhakta Mathyo. Only having the seventh grade class. Our Sev Kevalo Sato class Patho Puriya Jone Bhakti. Gave a challenge to the whole world. Our Pura Jogotoku se challenge dele, Avan dele. Without fear. Nirbhayore. अगर खुदा आज बोलेगा मुझे अब्राहम लेकिन तुम्हें उठाऊंगा तो मैं पूरी दुनिया को बुला के अब्राहम के लेकिन खबर में जाऊंगा और यदि प्रभु मत कोई अब्राहम लिंकन को उठा पाए समग्र जगत सम्मुख रे मु अब्राहम लिंकन को कबर को छिबी एवं तांको मु उठेबी मैं डरूंगा नहीं मैं मु भय करबी नहीं आप सुन मारी आपको और मुझे पर सुनती हम उस वॉरियर स्पिरिट को ला नहीं सकते वॉरियर स्पिरिट हमारे अंदर होना चाहिए हमारे यही जुथार आत्मा को आनी पारा ना ये जुथार आत्मा आम भितर रहा दरकार वो बचपन से होता है आम को जन्म रु आम भितर रही था बर्न वॉरियर्स से माने जन्म मान जुथा पाई ही जन्म बुक ऑफ पीटर पीटर लिखा है और पीटर को चिट्ठी लिखा खुदा ने हमें राजा और याजक बनाया प्रभु आमन को राजा वो जाजो को करियो चंती आमेन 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 पढ़ सकते हैं उसको आमन को पढ़िया से अंश को इधर First chapter, Peter, second chapter. Pratham Peter, dui parva. Nine verse. Kintu je tumha manaku andhakararu apana ascharya aloka madhyaku ahvan kariyachanti tumhe mane jeipari tahanko guna kirtan karo enimonte tumhe mane eka manonito vamsho rajakya jajaka varga pavitra jati पूरी सदा प्रभु को निज प्रजा हो किंग एंड प्रीस्ट राजा वो याजक व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन द किंग एंड प्रीस्ट राजा वो याजक भीतर कौन भिन्नता यू से ब्रदर ओनली किंग गोइंग फॉर द फाइट प्रीस्ट नॉट गोइंग फॉर द फाइट और कोई भी राजा केवल युद्ध करया पई शांति याजक केवल युद्ध करया पई शांति नहीं यू नो आपण जाणती द प्रीस्टहुड स्टार्टिंग बाय द बॅटल ओनली आउ शाजकर कार्य युद्ध करिवा द्वारा ही आरंभ होईताय रिटर्न टू बुक ऑफ नंबर्स जदि आपण गणना को जिबे एक याजक बनने के लिए क्या योग्यता है एक शाजक होवा पाई कोण योग्यता रहिवा दरकार इधर याजक तो वो बनेगा बिल्कुल शांत अबे भावचू जादो को है पाई सोलो नम्र जीवन है बादोर का चैप्टर 25 पचीस पर पो गोरना तारो पचीस पर पो रीड फ्रॉम वन ब्रदर एको पदों तुरो का हमने पढ़ी बा इधर भाई जो जो सरे हिंदी बाइबल है किसके पास कहाँ पकड़े हिंदी बाइबल अच्छी हम फिर तो हिंदी पढ़ सकते हैं पढ़ो तू उड़िया का चुड़िया पढ़ो तू इंग्लिश में नहीं पढ़ लेंगे उड़िया का पढ़ो तू कितने पदों एको पदों रू अनंतरो इस्राएल सिटीम रे बासो कले उन्हें लोकों मने मौयाब्रो कन्या गणों स्वयं विचार करिवा को लगी ने उन्हें सही कन्या मने लोकों मानों को
ଆପଣା ମାନଙ୍କ ଦେବଗଣର ବଳିଦାନ ଉପଲକ୍ଷରେ ନିମନ୍ତ୍ରଣ କଲେ। ପୁଣି ଲୋକମାନେ ଭୋଜନ କଲେ ଓ ସେମାନଙ୍କ ଦେବଗଣକୁ ପ୍ରଣାମ କଲେ। ଆଉ ଇସ୍ରାଏଲ ଆପେ ଆପ ମୋଆବ କି କୁଆରତିଓ ମେ ଇସ୍ରାଏଲ କି ପୁତ୍ର କୋ ବୁଲା ରହି ଆଓ ହମାରା ଫେଷ୍ଟିଭାଲ ମେ ଆ ଯାଓ। ମୋଆବ ର କନ୍ୟା ମାନେ ଇସ୍ରାଏଲ ର ପୁତ୍ର ମାନଙ୍କୁ ଆମ ନିମନ୍ତ୍ରଣ ଦେଉଛନ୍ତି ଆମମାନଙ୍କର ପର୍ବକୁ ଆସ। ବଳିଦାନ ଉପଲକ୍ଷେ ଅନ୍ୟ ମାନଙ୍କର ପର୍ବପର୍ବାଣୀକୁ ଯିବା ଦ୍ୱାରା କଣ ହଉଛି? ଆମେ ନୂତନ ବର୍ଷର ପାର୍ଟି କରିବା ପାଇଁ ସେଟାକୁ ଯାଉଛୁ। ଖ୍ରୀଷ୍ଟମାସ ପାର୍ଟି କରିବା ପାଇଁ ଯାଉଛୁ। ଦିୱାଲୀ ପାର୍ଟି ଆମେ ଦିୱାଲୀ ପାର୍ଟି କରିବା ପାଇଁ ଯାଉଛୁ। जब अन्य जाति आपको पार्टी में बुलाते हैं, जब अन्य जाति माने आपण मानन को सेमान को पर्व और को निमंत्रण करु छंती, तो आप वहां जाते हो। और जब आपण माने सेडी जाउ छंती, वहां के गॉस्पेल मीटिंग होती है, वहां कोन सेठरे सुसमाचार रो सभा होउची। न्यू ईयर मीटिंग में वहां पर जियर पार्टी में जाने से वहां पे बाइबल पढ़ाता है। यदि सेमान को नूतन वर्ष रो से पार्टी उचवा द्वारा कोन सेडी बाइबल पाठ करा जाए, वहां तो बॉटल खुलता है, किंतु सेड़ा तो बोतल खुला जाओ छी। नहीं, मैं वहां जाके मैं विश्वासी बन के रहूंगा। हां, मु सेड़ा उजाई विश्वासी होई, मु सेड़ा रे विश्वासी रो साक्ष्य देबी। वहां जाने के बाद आधा घंटे तक विश्वासी बन के रहे, आउ सेड़ा आधा घंटा पर्यंत तुम्हें विश्वासी रहइबो। आधा घंटे के बाद, आधा घंटा पोरे और खुद पी के उठ गए हो, आउ तुम्हें निजे पी करी से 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 सामान को भली हो गलो। आपसे ज्यादा शैतान चलाक है, आपनको ठारो शैतान बहुत चतुर होते। हम गुनाह से दूर रहना ही बेहतर है, हमें अपराध और दूर रहना ही सबतु फल विषय उत्तम विषय होते। अब्बा ने भी ये सोचा कि मैं गुनाह को जीत लूंगा। अब्बा मध्य भावुतिला मु अपराध को जय लाभ करबी। ये शैतान ने अपने काम कर लिया, किंतु शैतान से निजरो कार्य करी चली गला। मेरे कोई नहीं पकड़ सकता बदर, मैं जीत लूंगा। मोते कई थोड़ी परिवार है भाई, मुझे सब बड़े जीती चुकी। ऐसे कई लोग जीतने के लिए गए बाद में, एवं एक भी कितने लोग को जीतवा पाएंगे गए, किंतु शेष रहे हारी की जासी नहीं। सिमसन भी बड़ा ताकत से गया था, सैमसन मध्य अति शक्ति रो सहित जाई थिला, लास्ट में अंधा होकर आया, किंतु शेष रहे अंध होई की फेरिला। अच्छा, समझ में आ गया। आप मुझे बोल आपकी फैमिली मेंबर्स, आपके रिश्तेदार, आपण को परिवार वर्ग एवं आपण को बंधु बांधव माने कही जो मैसेज में नहीं है, जे इस वाक्य रे नहंती, जो पार्टी में बुलाते हैं, और जतरे समय तक वो खुशी भाग कार्य को निमंत्रण देउ छंती, वहां जाते हो, आपण मैं सते जाउ छंती, क्या होता है? सेले कौन सब होउची? आपकी आवी आपकी आत्मा उनके ऊपर आवी नहीं होता, उनकी आत्मा आपके ऊपर आवी हो जाती है। आपण को आत्मा सेमान को आकर्षण करने, आपण को आत्मा को सेमान आकर्षण करने हो चंती। यस यस, समझ आ गया। मुझे हो छे गए तो मैं विश्वासी बन के आए, आ विश्वासी बन के बोलो तो विश्वासी होई गई, असली अविश्वासी होई। ক্রোধ ইসরায়েল প্রতিকূলরে প্রচলিত হেলা। এতে সদাপ্রভু মোশা কহিলে লোক মানুষ সমস্ত প্রধান বর্গ কু নিয়ে সদাপ্রভু উদ্দেশ্য সূর্য সম্মুখে সে টঙ্গাও। নিজ ভাই মানে সদাপ্রভু দূরে যাচ্ছি, যেতে নিজ ভাই মানে সদাপ্রভু দূরে রয়েছে, তাঙ্কু হি মারিবা হব। সগা ভাই হো সকতা হয়ে তো সে তোমার নিজ ভাই হয়ে পারে, বেটা হো সকতা সে হয়ে তো আপনার পুয়ো হয়ে পারে। जो खुदा का क्रोध उठता है, अब जितने प्रभु को क्रोध उठो अच्छी, अब खुदा का प्रति जील होता है, अब जितने प्रभु का प्रति आप लोगों को उच्चोगी अच्छी, वहां पे बेबी बच्चे बेटी ऐसे तरह स्त्री पिला पापा माँ ये सब कथा जीव नहीं,
खुदा बोले अपने ही पायों को मार और प्रभु को छुदी अपना अपना लोक मान को बद्ध करो हमरे है अपने छुदी ठरे 6 प्लस 6 पद एतरे देखो इस्राएल संतान मधुर सुने मोसा को साक्षात रे ओ इस्राएल संतान गण समस्त मंडली साक्षात रे अपना ज्ञाति मान को निकट को एक मिदियो निया स्त्री को आनिला सेतळे लोक माने समागम तो मु निकट रे रोदन करूथिले तेबे हारन जाजक रो पुत्र इलियास रो पुत्र फिनहस ता देखी मंडली मधर उठी हातरे एक बच्चा नेला पुनि से इसालियो से पुरुष रो पछे पछे तंबू भितरे प्रवेश करे से दुई जण को अर्थात से इसालियो पुरुष को वो से स्त्री पेट को भीति पकाइला तोरे इसालियो संतान ठारु मारी निपृत हैला क्या बात है एडा कौन हैला खुदा ने बोला अपने अपने भाई को मारो सदा प्रभु करे अपना अपना लोक मान को बद्ध करो जब ये बातचीत चल रहा है जब ये कथा चालू अच्छी मूसा खड़ा है मूसा ठियाई चुंदी और इजराइल की सारे बड़े लोग खड़े हैं और इसराइल रो प्रचीन वाले ठियाई चुंदी उनके सामने और उसको सम्मुख रे एक मिद्यान स्त्री को लेके जा रहा है विचार करने के लिए देखो छोड़े मिद्यान स्त्री को धरी रे विचार करे पे जाओ अच्छी इजराइली कैंप में लेके आ रहा है और इसराइल रो समाज में तंबू मध्य में नहीं आसु अच्छी डर नहीं रहा भय नहीं है खुदा की प्रति खुदा की भविष्यता का व्यक्ति खुदा की प्रभु को प्रति प्रभु भविष्य वक्ता को प्रति खुदा के सेवक को प्रति प्रभु को सेवक मान को प्रति कोई डर नहीं कौन से भय नहीं हेले चर्च में गुनाह करते हैं मंडोई भीतर पाप कर चंती वो खुदा की भवन में बैठते हैं भूल जाते हैं से माने भूल जाऊं चंती कि से माने प्रभु को गृह रे बसी अछंती अपने चर्च की बहनों के साथ अपनी चर्च की भाइयों के साथ गलती करते हैं आपण मंडली थीबा भाई भौनी मान को सहित पाप कर्म करू छंती डर नहीं ठीक है मतलब भय नहीं हेले जब ये बात हो रहा था जतरे एक घटना घटू थीला वहां जवान था सेठरे एक युवक थिले हिज नेम वाज फिनहस औ तांको नाम थिला फिनहस ही टुक अ स्पियर औ सेने बच्चा नेले आदमी को और औरत को दो ऐसे जोर से मारा और उसे दो ऐसे पुरुष एवं स्त्री को एबोली से मारी दे वो दोनों का अंदर घुस के बाहर आ गया और उसे दुई जनों उठारू एक बच्चा बाहरी और भीतर को जाई बाहर को बाहर ना ये मर्डर था नहीं था ये हत्या थी ना नहीं क्या वही खुदा ने बोला नहीं था मर्डर मत करो कौन से ही प्रभु कोई नहीं थे तुम्हें पत्थर करो नहीं नरो हत्या करो नहीं बोला टेन कमांडमेंट में कमांडर 200 गुण 200 आज्ञा भीतर ए उड़े आज्ञा थी ना नहीं कि तुम्हें नर हत्या करिवो नहीं तो ये हत्या की नहीं था तबे ये हत्या थिरा की नहीं एक साथ दो हत्या थरो परे दुड़ी दुड़ी हत्या और खुदा के कमांडमेंट के हिसाब से गलत है कि नहीं है और सदा प्रभु को आज्ञा अनुसार एडा भूल ना नहीं लेकिन पढ़ना आगे तबे किंतु आसु हम आगु पढ़िबा 11 पद हारण चालकर पौत्र इलियासर पुत्र फिनहस लोकमान को प्रति आंभ अंतर्जाल रे अंतर्जोला प्रकाश करी ईश्वर संतान ठारु आंभर क्रोध फेराई अछि तोरे आंभे अपना अपना अंतर्जोला रे ईश्वर संतान को निश्चेष रूपे संहार करू नाही एतु तुमे को देखो आंभे ताहाकु अपना शांति करो नियम देलु खुदा कह रहे हैं कि मेरे अंदर जो जलस था मेरे अंदर जो जील था जो मैं करना चाह रहा था वो फिनहास ने किया सुधा प्रभु को वो अंतर भीतर जो जोड़ा थिला सा फिनहास का मध्य रे रोई फिनहास मुंह करिया कर जो फिनहास कला इसलिए एथि पाई 12 वर्स ही सेइंग 12 पद से कहउछंती हे तू तुम्हे को देखो हमबे ताहाकू अपना शांति करो नियम देलु I will make a covenant with Phinehas. मु फिनहस को सहित एको एको नियम स्थापना करबी जो मर्डर है जे नर हत्या करी पता करे मैं पर्सनल वाचा बांधता हूं मु व्यक्तिगत भाव रे ता संग रे एको नियम स्थापना करबी हालेलुया 13 पद तोरे ता प्रति तू ता उतारे तारो संतान को प्रति अनंत कालीन जाजत पर नियम हेबो हालेलुया कारण से अपना सदा प्रभु पक्ष रे अंतर्जला प्रकाश कला वो ईश्वर संतान गण निमंते प्रायश्चित कला
priesthood, everlasting priesthood kisko mila? Ananto kalino chasatko chasakatva kaaku milila? Pinhas ko. Wo to murder kiya hai. Chalo hatya kala. Murder tha ye ta. Hatya thira ki nahi? Inko tha kya main bahut khush hu. Kintu prabhu ko tuli mu bahut khushi hote. ପ୍ରାୟଶ୍ଚିତ କଲେ ୟାଜକ ବନନେ କା ତେଣୁ ପ୍ରକୃତ ଯାଜକ ହେବା ପାଇଁ ଆମର କଣ ଯୋଗ୍ୟତା ଥିବା ଦରକାର ବ୍ରଦର ଏକ ଯାଜକ ବନ୍ନା ମତେ ଏକ ପଣ୍ଡିତ ବନ୍ନା ହେ ନା ତ ମୁର୍ଗା କାନା ନା ତ ମିଟ କାନା ନା କୁଛ କାନା ଏକ ଚିଠି କୁ ବି ନି ମାରନା ସାଗ୍ରଦର ଅର୍ଥ ଆମେ ପବିତ୍ର ଜୀବନ କାଟିବା ଗୋଟେ ମାଛି ମଧ୍ୟ ମାରିବା ନାହିଁ ଆମେ ନିରବ ରହିବା ଶାନ୍ତି ଶିଷ୍ଟ ମନୁଷ୍ୟ ହେବା ଷୋଳ ନମ୍ର ବ୍ୟକ୍ତି ହେବା କିଭଳି ପଣ୍ଡିତ ପେଟ ଲେଖି ଆଉ ଖାଇ ଖାଇକି ପୁରୀ ପଣ୍ଡା ବଡ ପେଟ ବଡ ପେଟ ଧରିକି ବୁଲିବା ପାଇଁ ପ୍ରଭୁ ଏଭଳି ଯାଜକ ମାନଙ୍କୁ ଚାହାନ୍ତି ନାହିଁ ପ୍ରଭୁ ଘୃଣା କରନ୍ତି ତାକୁ ଆପଣ ପ୍ରେମ କରିବେ କିଭଳି ହେବ जिससे खुदा क्रोधित है उसके साथ आप जाकर वाचा बांधे जब प्रति प्रभु को क्रोध बढ़ुची अपनो तासो तो जाकर नियम बांधिबे आप खुदा के साथ लड़ने वाले हो जाएंगे तबे अपनो प्रभु को सहित युद्ध करिवा लोक होई जो विपक्ष लोक होई जिबे तो खुदा को याजक कैसे चाहिए तबे प्रभु को आज किभली याजक मान को आवश्यक अछि जब कार्मेल माउंटेन में जब एलिया ने वो 450 नबियों को देखा जुड़े नबियों जब कर्नलियो पर्वत रे कार्मेल पर्वत कर्मली पर्वत कर्मेल पर्वत रे 450 से मिथ्या भविष्य वक्ता मान को प्रभु दे एलियो देखिले किसने मारा उनको किए से भविष्य वक्ता को मारी ले आप बाइबल पढ़ते हैं ना और बाइबल पढ़ु छंती तो किसने मारा ए 450 मिथ्या भविष्य वक्ता को किए मारी ले एलियो द प्रॉफिट था एलियो तो भविष्य वक्ता थिले एलिया को तो बाइबल लेके बैठ जाना चाहिए था व्हाइट आंगी पहन के एलियो को तो बाइबल लेके थोड़ा पुसा को पिंदी बसिया कोता थीला एलिया के हाथ में तलवार कैसे आ गया एलियो को हाथों रे एक खंडा केमती आसिला खड़गो केमती आसिला एक दो नहीं चार 450 को मार रहा गोटे जणो को ती जणो को नहीं 450 जणो को गणी गणी 450 जणो को थोर कर से हत्या गले एलिया तो नबी है एलिया तो ने भविष्य वक्ता थिले सुदा शांत सी बात करना तेनु से धीरो सरे कथा करे दरकार थिला गॉड ब्लेस यू गॉड ब्लेस प्रभु आशीर्वाद करन तो प्रभु आशीर्वाद करन तो साउल ने उस राजाओं को नहीं मारा साउल के हाथ से तलवार छीन के उस राजाओं को किसने मारा जे साउलो से राजा मान को मारले नहीं साउलों को हाथरो खड़गो ने किए से मान को मारी ले किसने बोला कि किए कोइले गॉड ब्लेस यू प्रभु आशीर्वाद करन तो वही तो बाइबल पढ़ता है अब से तो बाइबल पढ़ चुनती शामिल तो नबी है भविष्य साउल तो शामिल तो भविष्य वक्ता थिले शामिल को तो किसी योद्धा को बुलाना चाहिए तू आके मारो भैया मेरा हाथ आओ भविष्य वक्ता को आवश्यक थिला मोर हाथ थरुची मु भविष्य वक्ता मु मारी परी राजा तू आसे मारे मेरे को देख मुर्गी काटने भी हाथ कांपता है देखो मो कुकुड़ा काटला बेले भी मोर हाथ थरुची
सामुएल तलवार लिया सामुएल खंडा उठेले सिर अलग कर दिए और तांगो मस्तक को अलग कर देले व्हाट काइंड ऑफ प्रीस्टहुड इज दिस ए किभोली शासकत्व टे अनंतकालीन शासकत्व जब अब्राहम राजाओं को जीत के आ रहा था जतले अब्राहम राजा मान को पराजय करे आसु थिले जब मेलकिसेदेक मिलता है और जतले तांगो मेलकिसेदेक साक्षात करू छंती मेलकिसेदेक अब्राहम को कम्युनियन देता है आउ मेलकिसेदेक अब्राहम को सेठरे प्रभु भोज देउ छंती मेलकिसेदेक क्या है मेलकिसेदेक कोन अटंती याजक ता सिर्फ तोड़ो जाजगो थिले से राजा वो जाजो को पढ़ लीजिए पढ़ों तू सर घर में बाइबल नहीं पढ़ते कम चाचे में बाइबल पढ़ लेते हैं जो भी घरे पढ़ो ना तो मंडोली रे बाइबल पढ़ों तू हिब्रू सेवन एवरी सातो पर्व सेवन वन एह मलकी सेदक सालेम रो राजा वो पुरात पर सदाप्रभु जाजक थिले केवल से जाजक नथिले से राजा मध्य थिले कोठो राजा सालेम रो राजा यस रीड इट से अब्राहम राजा मानकु सहार करी प्रत्यावर्तन करिवा समय रे ताहाको संगे साक्षात करी आशीर्वाद करथिले अब्राहम मध्य ताहाकु समस्त पदार्थरु दशमांश देथिले अनुवाद कले एहारो नामरो प्रथम अर्थ धर्म राजा द्वितीय सालेम रो राजा अर्थात शांति रो राजा मेलकिसेदेक ने बोला अब्राहम को अरे दूर दूर रो तुम्हारे ऊपर ब्लड का स्मेल आ रही है मैं पवित्र हूं मैं यहां मेलकिसेदेक कोई नहीं अब्राहम को तुम्हें दूर दूर रो तुम ऊपर रक्त रो वासना सु होची मैं याजक हूं मुझे आजो गोटे मेरे को टच मत करो मत तुम्हें छुओ नहीं ऐसे जीत के आते टाइम उसको जगह कम्युनियन दे रहा है जतने से शत्रु मान को पराजय करि आसुथिबा समय रे मेलकिसेदेक तांको आसी प्रभु भोज देउचंती अगर आप आरोन की रीति से याजक बनना हो तभी भी वारिर होना चाहिए अगर आप मेलकिसेदेक की रीति से याजक बनना हो तभी आपको वारिर होना चाहिए वारिर के बिना आप याजक बन नहीं सकते आप मेलकिसेदेक को नियम अनुसार याजक होंतु किमा आरोन को नियम अनुसार याजक होंतु आपन को युद्ध हेबा को हेबो बिना युद्ध रे आपन याजक होई पारिबे नहीं ये रोमन कैथोलिक फादर नहीं है व्हाट वाइट आंगी पहन के शांति शांति ये रोमन कैथोलिक फादर याजक रो नहीं थोड़ा पोशाक पिंदी समस्त को शांति शांति कोई हमारे याजक होई जीवा सही में आपको बुझियो छ आपन मान करो ये वही यीशु था ये सही प्रभु यीशु थिले ये गाल में मारे से दूसरे गाल दिखाने के लिए बोला और जे गोटे गोटे गालो रे मारी ले आगुटे गालो देखिया पाई कोई थिले वही यीशु था सही प्रभु यीशु थिले जब उन्होंने बोला मेरे लिए मत रो तुम्हारे लिए रो क्योंकि आने वाले मो पाई तुम्हें रोदन करो नहीं तुम पाई रोदन करो तुम संतान पाई रोदन करो क्योंकि आगे आने वाले दिन में क्या होने वाला तुम लोग मेरे को रिजेक्ट कर रहे हो आगामी दिनों रे कौन हेबा को जाऊ अछि तुम्हें मते अग्रह करिबो तुम्हारा बच्चे दीवार में मारा जाएंगे आ तुम पिला मानन को प्राचीर रे पिटी मरा जिबे क्यों यीशु मसीह माफ तो कर लिए आ यीशु ख्रीस्त समान तो क्षमा दे दीतिले फिर टाइटस एम्परर ने आके वहां पूरे यरूशलेम को नाश क्यों कर दिए तबे टाइटस सम्राट आसी यरूशलेम समस्त को नष्ट काई कर देले कलवारी क्रूस पर तो यीशु मसीह माफ कर लिया प्रभु ये लोग नहीं क्या करते माफ कर लो कलवारी क्रूस पर तो प्रभु ख्रीष्ट क्षमा देतिले सबरे कोई तले पितो ए माने कोन करंती ए माने जानो तने ए मान को क्षमा दियो क्या इससे ज्यादा कोई बेस्ट प्रेयर हो सकता है एबो ए आठारु आउ कोती उत्तम प्रार्थना हेई पारे कलवारी क्रूस पे मेमना लउलुवान मेमना प्रार्थना कर रहा प्रभु और रक्त तो मेशो शावक कलवारी क्रूस रे प्रार्थना करुछंती ए माने कोन करनी जानो तने मान को क्षमा दियो माफ कर लिया ना क्षमा तो देई सारी छंती आप लोग इधर हैं आप लोग इधर अच्छी तो खुदा ने माफ करा नहीं करा प्रभु तंगु क्षमा दे थी लेना नहीं लेकिन टाइटस 70 एडी में 70 एडी में टाइटस एम्परर ने आके यरूशलेम के ऊपर न्याय क्यों लाया सतुरी खिस्ता दरे टाइटस सम्राट काहे कि इसराइल ऊपर विचार नहीं करा सिले यरूशलेम के लोगों को इतना काटा कि घोड़ों की यरूशलेम रो लोगों मान को एभली हत्या कले घोड़ों की पैर तक लहू बाया आउ घोड़ा मानन करो अंटू पर्यंत रक्त बही गला क्यों खुदा ने माफ कर लिया खुदा प्रभु तो तांको क्षमा देतिले जजमेंट क्यों आ गया तबे विचार काई गासिला
সেই লাস্ট সময় আপনার আপনাকে প্রচার কিয়া মানে ফরগিভনেস হোয়াট ইজ দ্য ফরগিভনেস এন্ড হোয়াট ইজ দ্য অ্যাটোনমেন্ট আর মু থরে পতাব কইতলি কোন ক্ষমা কোন এবং প্রায়শ্চিত কোন প্রচার কিয়া মু কোন প্রচার করিছি ইয়াদ আপ লোক আপনকর মনে হউছি কত লোক ইয়াদ কে জনকর মনে আছে ক্ষমা আর প্রায়শ্চিত ইয়াদ নেই মনে আছে না নেই Forgiveness is different, atonement is different. Akshama alaga, wo prashchit alaga hote. Forgiveness matlab, us time ke liye maaf kar dena. Akshama ro artho, sei somoy pai akshama diya jaye. Lekin bhulna nahi rakhna man mein. Kintu bhuliba nahi, taku mano bhitar rokhi thiba. Atonement matlab, prashchit ro artho, bhul karke, maaf karke bhul jana. Akshama dei bhuli jiba. আর ফরগিভনেস লোক মিলতা হয় লোক বহু খুশ হয়ে যেতে ক্ষমা মিলে লোক মানে খুশি হয়ে যাতে পতা নেই কি ফরগিভনেস মিল অ্যাটোনমেন্ট নেই মিল কিন্তু সে জাঁতি না ক্ষমা তো পাই কিন্তু প্রায়শ্চিত পাই না বুঝি হচ্ছে আপনার কনফ্যুজ দেখাত আপন মানে দ্বন্দ্বরে থাকবে মু আপনার দেখেবি যে বুক অফ এক্সোডাস মে আও আমরা যাত্রা পুস্তক উছিবা সেতি পাই চ্যাপ্টার 32 তার 32 পর্ব কো যাত্রা 32 পর্ব 30th ভার্স 32 30 32 তার 30 পদ তই আরো দিন মোসা লোকমানকু কহিলে তুমমানে মহা পাপ করিয়ছ এবে মু সদা প্রভু নিকটকু আরোহণ করুছি যেবে হই পারে তে মু তোমানকো পাপর প্রায়শ্চিত করিবি কা করনে গা সে কোন করিবে মুসা করে কি মে তুম লোক প্রায়শ্চিত করনে কে লিয়ে কোশিশ করতা হু মু মোসা কোছন্দি মু তুমো পাই পাপর প্রায়শ্চিত করিয়া পাই চেষ্টা করুছি সজমানি আপ লোক ইদার ইয়ে বুঝি পারুছন্দি আপন মানে এঠি অছন্দি তো নেক্সট আয়াত পড়ি তার আরো পদ মানে পড়িবা অনন্তর মশা সদাপ্রভু নিকটকু ফেরি যাই কহিলে হায় হায় এই লোক মানে মহাপাপ করি আপনা মানঙ্ক নিমন্তে স্বর্ণ দেবতা নির্মাণ কলে তথাপি এবে তুমবে যেবে সেমানক পাপ ক্ষমা করিব যেবে ন করিব তেবে মু বিন করুছি তুম্বর লিখিত পুস্তকরু মোহর নাম কাটি পকাও তরে সদাপ্রভু মশা কহিলে যেউ লোক আম্ব বিরুদ্ধে পাপ করি অছি আম্বে আপনা পুস্তকরু তাহার নাম কাটি পকাইবা এবে যাও আম্বে যেউ দেশ বিষয়ে তুমকু কইছু সেই দেশরু লোকমানকু নেই যাও সেই দেশকু লোকমানকু নেই যাও দেখো আম্ভ দূত তুম আগে আগে গমন করিবে মাত্র আম্বে প্রতিফল দেবা দিনরে সেমানক পাপর প্রতিফল সেমানকু দেবা পুনি সদাপ্রভু লোকমানকু আঘাত কলে যেহেতু হারণ নির্মিত বাছুরী সেমানে নির্মাণ করিথিলে জাজমেন্ট উসি দিন নেই আয়া বিচার সেদিন আসিলা নাহি খুদা করে মে ভুলুঙ্গা নেই একদিন মে ইসকো না বদলা লুঙ্গা কিন্তু প্রভু কইলে মু হ্যা ভুলিবি নাহি দিনে না দিনে তার বিচার মু করিবি আবি মে ছোড় রাহা হুঁ এবে মু ছাড়ু অছি আপ সমঝ রে আপন বুঝি পারুছন্তি আবি মে ছোড় রাহা হুঁ এবে মু ছাড়ু অছি তার তো ক্ষমা দেবো মাই এঞ্জেল শ্যাল গো বিফোর দি কিন্তু মোর দূত তুম আগরে যাবে মোর এঞ্জেল সাথ চলেগা মো দূত তুম সহিত চালিবে মান্না মিলেগা মান্না মেলিব পানি দুঙ্গা মু তোমাকে পানি মধ্য দেবি মে দিয়াব সারে আশিস দুঙ্গা মো দেইতিবা প্রতিজ্ঞা করতে সব আশীর্বাদ দেবি ইয়ে কি মে গুসা হুম কি মান্না স্টপ কর লুঙ্গা ময়া মু রাগি যাইছি অর্থ নাই কি মান্না দেবা বন্ধ করে দিবি মান্না বি কালো মান্না খাও পানি বি পিও পানি পিও এঞ্জেল বি সাথ চলেগা দূত মধ্যে তোমার সহিত যাবে লেকিন এক দিন কিন্তু দিনে এক দিন মে ইসকা বদলা লুঙ্গা কিন্তু দিনে তার মু পরিশো প্রতিশোধ নেবি মাফ করনে কা মতলব পতা কি হ্যায় ক্ষমা দেবার অর্থ কোন তুমি জানো বেইল মে বাহার আনা বেইল রে বাহার কো আসিবা জো লোক বেইল সে বাহার আতে উনকে কেস খতম নেই হুয়া কবি ভি অন্দর আ সকতে জো মানে বেইল রু বাহারি আসছন্তি অর্থ নুয়ে যে কেস সরি যাই অছি আউ কেবি ভি তাঙ্গু ভিতর কো নিয়া যিবো কেস খতম নেই হুয়া
केस शेष ही नहीं कभी भी पकड़ के अंदर डाल सकते हैं केबे भी तंगो आउतरे बंधा जाए भीतर पोका जीवे इसको बोलते बेल आकु कुआ जाए बेल अब खुदा इनको बेल दे रहा है एबे प्रभु एठारे मौसम कथा सुनी से मन को बेल देउचंती अब थोड़े दिन के लिए छोड़ रहा हूं मैं मु किसी दिनों पाए तुम छाड़ू अच्छी जाओ जाओ एंजल भी साथ रहेगा दूतो मते तुम सहित रहिबे लेकिन एक दिन आएगा किन दिनो आसीबो मैं बदला लूंगा मु तुम्हार प्रतिशोध ने भी क्या माफी हो गया इनका तबे कौन अंकर क्षमा है गोला ये किस तरह का समय एड़ा की भोली पाप अटे के की भोली क्षमा अटे नंबर्स चैप्टर गणना 14 14 पर्व का सो 20 तारो 20 पद तोरे सदा प्रभु कहले आंभे तुमरो वाक्य प्रमाणे क्षमा कलु क्या बोला गुदाने प्रभु कौन कहले 19 से पढ़ी 19 पद हमने पढ़ीबा विनय करूछि तुम्बे अपना दयारो महत्व अनुसार वो तुम्बे एई लोक मानंकु मिश्र थारु ए पर्यंत जेपरि क्षमा करियोछ तदनुसार एई लोक मानंकर अपराध क्षमा करो तोरे सदा प्रभु कहले आंबे तुमरो वाक्य प्रमाणे क्षमा कलु क्या बोला कौन सदा प्रभु कहले मूसा ने बोला कि इन लोग साप क्षमा कर लो मौसा कहले एमान को तुम्हें क्षमा करो जाना बोला प्रभु कहले ठीक है तुम्हारा अनुसार क्षमा कर लेता हूं तुम वाक्य अनुसार मु क्षमा करू अछि लेकिन मात्र जेबे आंबे जीवित हो आ जेबे ए समस्त पृथ्वी सदा प्रभु को प्रताप रे परिपूर्ण हेबो तेबे एमान को मध्यरु जेते लोक आंभरो प्रताप पुणि मिश्र रे ओ प्रांतर रे कृत आंभरो चिन्ह स्वरूप कर्म देखिले हे देश दस थर आंबर परीक्षा कर आंबर रबरे अमनोजोगी अच्छा से पूर्व पुरुष मान प्रति आंबे जो देश विषय शपथ करू निश्चय एम मधर कही से देश देखी पारे ना कि जो मैंने आंभ को अवज्ञा कर मधर कही ता देख ना बुझीपारे आपने क्षमा तो कर लिया क्षमा तो देदे तेरे देश को तो जी दरकार क्षमा हो गया नहीं हो गया क्षमा हैला कि नहीं गलती कर लिया भूल कले क्षमा कर लिया क्षमा पाइले देश में ले जाओ देश में नहीं जाओ करे नहीं किंतु प्रभु कौन सुनी नहीं मैंने क्षमा कर लिया मुख्यमा दे अच्छी लेकिन देश में निकल जाऊंगा किंतु मु देश को नहीं जीवी नहीं 40 साल जंगल में उनका लाश गिरेगा 40 वर्ष जंगल रे समान को सर ध्वंस हेबो मानना खिलाऊंगा मानना भी पानी दूंगा पानी दूत मध्य संग रही 40 वर्ष सब मु करी खिला खिला के मारूंगा खुआई खुआई मारी खुदा बात समझ में आ रही है प्रभु कथा बुझी पार्टी तेणु आश्चर्य कार्य मिलू मिराकल हो जाऊँगी खुशी प्रभु ये खुआ कि प्रभु वाक्य जदि आम 100 रु 100% न मानवा कौन से ना कौन दिन से प्रतिशोध ने आमको उद्धार करने कहीं ना खुदा को आम का आचार मैं समझना प्रभु को आंब आचार बोली भावतु ना जब मन कर लिया का लिया जब मन नहीं कर छोड़ दिया और जब इच्छा है खाइलु जब इच्छा ना छाड़ी दिलु बड़ी खतरनाक चीज है प्रभु कह अति भयंकर विषय जब खुदा के साथ आप टेढ़े चलते हैं यदि प्रभु को सहित एणे तेणे बंका टंगा व्यवहार करिबो करिबो जब टेढ़ा चलते हैं जतले आपन बंका टंगा चालू छंती वो तिरसा चलेगा आ से मध्य बंका टंगा चलीबे समझ मारे बुझी पारु छंती आप टेढ़ा चलोगे आपन जे बंका टंगा चलीबे वो तिरसा चलेगा तिरसा के बोल हां क्या बोल सकते से तुम विपक्ष रे चलीबे जब वो तिरछा चलता है तो आप समझ नहीं पाओगे कैसे चलना है आउ जतले से एमिति चली आरंभ करे तुम्हें बुझी पारियो ना कौन होची जब मैं मारता हूं तो आवाज आती है जतले मु मारी भी तो तारो शब्द आसु होची तो खुदा मारता है जतले प्रभु मारी आरंभ करिवे आवाज नहीं आता शब्द आसीबो ना सीधा आईसीयू सीधा आईसीयू भीतर ये खुदा के साथ कभी खिलवाड़ मत करना एति भाई प्रभु को से तो केवे मध्ये खेलंतु नहीं That's right. मेरे को कौन देखता है मदे किया देखो अच्छी अरे मैं तो सब कुछ जानता हूँ मुझे तो सब जानी अच्छी खुदा किसी के पक्षपात नहीं करता प्रभु कारो पक्षपात करती नहीं खुदा अपने एक लोता बेटे का भी पक्षपात नहीं करता यदि प्रभु अपना अद्वितीय पुत्र को प्रतिमा पक्ष नेले नहीं मारी आपको बुझी हो दाऊद को बहुत प्यार करता था दाऊद को बहुत भलो पाउथिले दाऊद भी उसको बहुत प्यार करता था और दाऊद मते प्रभु बहुत भलो पाउथिले जैसे दाऊद ने गलती किया जे भोली जतले दाऊद पाप कले जजमेंट लेके आ गया विचार नहीं कर आसिले
मूसा जैसे कोई प्रॉफिट नहीं पृथ्वी में नहीं था मौसांगो भोली एपोरी भविष्यद्वक्ता कहीं न थिले लेकिन एक मिस्टेक था आ गोटे भूल थिला सिंस आउट कर लिया आ प्रभु तांको दृश्य रु बाहर कर देले वही खुदा ने बोला मूसा तू खुदा है आ सेही मौसा को प्रभु कहले तुमे प्रभु अटो बुझी होची अपन माने उसी मूसा को निकालने के लिए दो मिनट लगा खुदा को आ सेही मौसा को बाहर करया प्रभु दो मिनट लगला नहीं प्रभु तुम्हारे लिए मैंने राज पदवी छोड़ा मैंने इजिप्ट आ से कहले मु तुम पाए मिसोर छाड़ी ली राज सिंहासन छाड़ी ली आप जितना कुछ खुदा को करा है वो सब खुदा उस टाइम भी याद नहीं करता और प्रभु से सोरे अपन प्रभु को पाए कौन कुछ से सब देखिबे नहीं मैंने खुदा आपके लिए मैंने ये किया था मैंने वो किया था मैंने ये किया था मैं अपन पाए एक कथा कोई थ्री से कथा कोई थ्री प्रभु अब क्या किया एबे तुम्हें कौन करछो प्रभु सोरे वर्तमान समय को देख आपका रिकॉर्ड बुक दे देगा वो रिकॉर्ड बुक में हमने क्या क्या किया से अपन को पूर्वज में कौन कौन करछो से रिकॉर्ड सब देखिबे नहीं एक मिस्टेक था गोटे भूल थिला ऐसे बड़ा प्रॉफिट को ए बड़ी एको महान भविष्यत वक्ता को बहुत दूर से देख लो प्रभु बहुत दूर रु देखो कि तू उस देश में जाएगा नहीं उस देश में जाएगा नहीं आउ से देशो को जीवो नहीं अब समझ मारी आपन बुझी पारु छंती अगर किसी को वो क्षमा करना चाहता है तो वो कितना बड़ा पाप क्षमा कर लेता है अब से यदि का को क्षमा दे पाए चाहती केड़े बड़ो पाप होले मध्य से क्षमा कर देबे अगर जिसको जमा समान नहीं करना चाहता वो छोटा गुना भी समान अब यदि से ताको क्षमा दे पाए चाहती नहीं छोटो पाप को मध्य से धरिबे छाड़ीबे नहीं साउल ने कितना गुना किया साउलो कितना पाप कोले कितना पाप कोले कौन तू खुदा ने साउल का कितना आज्ञा तोड़ा साउलो सदा प्रभु केतोड़ी आज्ञा लंघन कले दाऊद दाऊद बाइबल में लिखा है कि दूसरे को बीवी की इच्छा मत करो बाइबल लिखा है कि अन्य स्त्री प्रति मन रखो नहीं एक कमांडमेंट तोड़ा उसने से गोटे आज्ञा लंघन कले व्यभिचार मत करो व्यभिचार करो नहीं करा उसने से ता कले मर्डर मत करो हत्या करो नहीं उरिया को मारा से उरिया को मार ले कितने सारे कमांडमेंट्स को तोड़ने के बाद से कितने सब आज्ञा को लंघन कला पोरे खुदा कहता है ये मेरे प्रिय जन सदा प्रभु कहते ये मोर प्रिय पात्र लेकिन साउल ने एक गुना की किंतु साउल गोटे पाप कले गोटे आज्ञा लंघन कले इतना कितना पैर पकड़ा उसने से कितने थोर प्रभु को पाद धरी ले लेकिन माफ नहीं किया प्रभु तुमको क्षमा देले नहीं खुदा का डीलिंग डिफरेंट डिफरेंट है प्रभु को व्यवहार करिबा व्यापार करिबा अलग अलग माध्यम सब अच्छी अरे उस भाई को खुदा माफ कर लिया मुझे भी माफ कर लेगा और से भाई को प्रभु क्षमा दे दिले मते मध्य प्रभु क्षमा दे देबे उसके साथ क्या हो रहा आपके साथ भी ऐसे होगा कोई भरोसा नहीं है और तांको सो जा हैला अपन को सो मत ताहाबा बोली कोनसी भरोसा नहीं हैले जिंदगी भर चोर था जीवन जाको चोरी करू थिला लास्ट 3 सेकंड में बच गया और शेष 3 मिनट रे से बंची गला 3 सेकंड रे खुदा ने बोला आज तो मेरे साथ स्वर्ग राज में होगा और सदा प्रभु तांग को ले आज ही तुम्हें मौसे तो पारादीस रे उपस्थित तो होबो आमेन तो जिंदगी भर याजक थे और जे जीवन देखो जाजक थिले हिंदी बाइबल इंग्लिश बाइबल उर्दू बाइबल तमिल बाइबल बाइबल की लेके घूमते थे पूरा उड़िया बाइबल हिंदी बाइबल उर्दू बाइबल धरी की बाइबल को धरी की चारियाड़ बोलू थिले खानदानी याजक थे उन लोग और तांको वंश लाग जाजक सर सदुसी थे परसी थे सदुसी फारूसी थिले हाथ धोते थे बाद 10 बार हाथ धोते थे 200 थोरो खाइवा पूरा हाथ धो थिले वो कहां चले गए सेवन कोड़े गले उनका बड़ा शाम के बच्चों आउ प्रभु सेवन कोले सर्पर वंश जिंदगी भर को पाप किया आउ जो माने जीवन रे पाप कोले बिना बपतिस्मा का चले गया आउ बिना बपतिस्मा रे से पारोसी को चली गले मेरे को बपतिस्मा लेने की जरूरत नहीं ब्रदर मैं भी उस चोर से चले जाऊंगा आउ मोर अबे बपतिस्मा दरकार नहीं भाई मु मधो से चोरों को परी चली जीवी परिस्थिति दूसरा था तांकर परिस्थिति सम अलग थिला वहां चोर लास्ट मिनट में टंगा हुआ मरने वाला है आउ सही चोर शेष समय रे टंगा जाय अछंती मरिवा समय रे अछंती इसलिए उसके लिए बपतिस्मा की जरूरत नहीं था आउ सही स्थिति पाई तांको पाई बपतिस्मा आवश्यक न थिला लेकिन आपको तो आज पे हाथ पे अच्छी आपको जिंदा रखा खुदा ने किंतु आपन को हाथो गुड़ो सुस्त सबल अछि आपन जीवित अछंती नहीं मेरे बपतिस्मा की जरूरत नहीं है आउ आपन कहबे मोर बपतिस्मा रे आवश्यक नहीं मारा जाओगे आपन मरा जिबे उसका परिस्थिति अलग था आपकी परिस्थिति अलग है तांकर समय अलग थिला परिस्थिति अलग थिला आपन को परिस्थिति अलग अछि सबकी परिस्थिति एक जान साथ नहीं होता समस्त को परिस्थिति अवस्था समान न हो
खुदा ने बोला मैं तुम्हें माफ कर लिया प्रभु कहले मु तुम क्षमा कर दी छी मुसा ने माफ करने के लिए मोसा कहले मते आपन मान क्षमा करया पे मु क्षमा दे आंसर माफ कर लिया तुमो वाक्य अनुसार मोसांगो वाक्य अनुसार क्षमा उता अर्थ हमरो वाक्य अनुसार मध्ये क्षमा हबो लेकिन किंतु मैं इनको प्रॉमिस ले ले जाऊं किंतु प्रतिज्ञा रो देशो को मान को नहीं जे रे क्षमा पायो लाभ कोन फिर ये क्या माफी है तब एक एक क्यों की क्षमा रो प्रयोजन कोन देखो आप इनको मारोगे नहीं हमारे को मारी वो नहीं नहीं मारूंगा नहीं मारी भी नहीं लेकिन 40 साल किंतु 40 वर्षों जंगल में घुमाते रहूंगा प्रांतों रे हमारे को भूले ही भी मन्ना खिलाऊंगा मन्ना खुआई भी पानी पिलाऊंगा पानी पिए भी लेकिन मारूंगा मात्रों से सुरे मारी भी एबे मारी भी नहीं मात्रों मारी भी मन्ना मेरा ब्लेसिंग है मन्ना मेरा आशीर्वाद हो आशीर्वाद दूंगा आशीर्वाद देवी इसलिए हमारा प्रॉफिट ने कहा भविष्य वक्ता कहले आशीर्वादों को रख के खुदा आपसे प्यार कर रहा करके गलत में समझ लेना आशीर्वादों को पाई आशीर्वाद को आगे रखी प्रभु मत भल पाऊँगी भावतु ना हाँ खुदा मैं उसे प्यार नहीं करता तो ब्रदर मेरे को क्या घर घर देता प्रभु जदि मत भल पाई ना भाई प्रभु मत कौन घर दे था आपको तो 5 लाख का घर दिया है आपन तो प्रभु 5 लाख घर देछंती अंबानी को तो 50 करोड़ घर दिया है अंबानी को 50 करोड़ घर देछंती तो खुदा तो अंबानी की बोझा का प्यार करता है और तबे तो तुमो ठारु अंबानी को प्रभु बहुत भलो पाउछंती यस अगर प्यार नहीं करता तो ब्रदर मुझे डबल डोर फ्रिज देगा तो ये बहु मके भलो पाइन होतंदे डबल डोर फ्रिज प्रभु देई दानते अगर प्यार नहीं करता तो मेरे को बाइक देगा प्रेम जदि कोनता ते बाइक मते देइतांते या कर तभी तो देता है प्रभु प्रेम करूथिवार तो देउछंती सब सब कुछ देता है से सब कुछ दियंती उसके मतलब ये नहीं कि वो प्यार करता है ता अर्थ नुए जे से प्रेम करूछंती जो कल उसको हैंगिंग करने वाला कैदी होता है उसको भी एक दिन पहले खाना देते हैं जागो हत्या को होतले ताकू मध्य हत्या करे जाउछि ताकू मध्य गोटे दिन पूर्व खाइबक दिया होउछि फासी फासी जागु देबार अछि ताकु मतो ता पूर्व दिन खायो दउछन नै अगले सो पूर्व मतो अगले पे देउ अगले दिन सबे 4 बजे उसो फासी है असुना सकाळ 4:00 तार फासी अछि रात काणा खिलाते रात्रि ताकु भलो खायबक दिया होछि अरे वो सब छोड़ो ता सब छाड़ो मुर्गी को काटने से पहले भी मुर्गी काणा खिलाते कुकुड़ा को काटिया पूर्व मतो कुकुड़ा खायबक दउछन नै अरे मुर्गी तो मरने वाली करके तो खाना नहीं देते क्या ए कुकड़ा तो मरिया को जाऊ छ काटिया जाऊ बोले कौन भूखा रखू छ जितना ज्यादा खाएगा तो उतना वेट आएगा जत्ते अधिक खाइबो सती तार वजन आसीबो समझ मारी है ए काटना तो है किंतु काटी बार तो अच्छी खुदा मुझे सब कुछ बहुत प्यार करता है मुझे प्रभु मते बहुत भलो पाउछ नि भाई मुझे घर दिया बीवी दिया मते स्त्री देले आशीषों को रख के खुदा आपसे प्यार कर रहा करके गलत आशीर्वादों को रखी करी प्रभु आपन को भलो पाउछंती बोली भूल धारणा रे रुहंतु नाही को किला किला के भी मार सकता है से खुई खुई मधो मारी परिवे आमे साथ है आमेन आपन मन संग रहछंती यस आमेन बाइबल लिखा है दो मनुष्य एक साथ ना हो तो 1 किलोमीटर भी चल नहीं सकता है दो मनुष्य एक साथ एक मन में ना हो दुई जन जदि एक मन रे न होबे गोटे किलोमीटर मधे मिसी चली परिबे नै बहुत मुश्किल है बहुत कष्टकर विषय अटे ऐसे खुदा के साथ चलना हो तो खुदा के जैसे चलना आउ ठीक से भली प्रभु को सहित चलिवार अछि तो प्रभु को सहित एक मन हेबार अछि आप खुदा को समझना है ये कब क्या कर सकता है आउ प्रभु को आपन को पुछिवार अछि केते बेले कोन से करिबे ये कब प्यार करेगा ये कब मारेगा ये कब गुस्सा करेगा ये केबे प्रेम करिवे ये केबे मारिवे केबे उद्धार करिवे केबे रागी जिवे प्रभु को सब मनोभाव को बुझिवार आवश्यक अछि खुदा के मूड को समझना है प्रभु को चलन को तांकर गतिविधि को बुझिवार अछि हाबी तू बोला पीटर तू धन्य है खुदा के राज एबे तो कहले पितर तुम्हें धन्य ये किसी मनुष्य तुम प्रकट नहीं किया सब कोनसी मनुष्य तुमको प्रकाश कले नाय किंतु हमरो स्वर्ग पिता तुमको प्रकाश कले बस पीटर जैसे आशा पितर जत बेले हसीले पर इमोशन हो गया खुदा ने उसके बारे में बात के तो इमोशन हो गया और जत बेले प्रभु तांको विषय रे बड़ो कथा कहले ये भाव प्रमाण होई गले प्रभु मैं तुम्हें मारने नहीं दूंगा और प्रभु जने प्रभु तुमको मरिया को देबी नहीं शैतान से दूर हट जाओ प्रभु बोले शैतान तू दूर को दूर हो जा अभी तो बोला आप मैं खुदा की बच्चा हूं एबे तो कोई कहले प्रभु को पिला मैं तो इमोशन हो गया मु भाव प्रमाण होई गले करे शैतान तो दूर हट जाओ एबे कहो सुन शैतान तो दूर रही जा ये कौन शैतान दिला से नहीं हम को से शैतान बोली कहला हमें भी कोया शैतान को बुझियो छ ना प्रभु को गति को बुझिवार अछि यस और 2 मिनट नहीं लगा 2 मिनट हला नहीं
तो हमें खुदा को समझना है मैंने प्रभु को पूछवार अच्छी क्योंकि वो आपका पति है कारण से तुम्हारो स्वामी अटंती जो पति को समझ जाती है वो पत्नी पति के साथ चल सकती है जो स्त्री स्वामी को बुझी पारी वो केवल से स्वामी सहित तो चली पारी वो उसकी मूड समझ ना रहा है बारिश हो रही है अभी ये पकड़ा बनाएगा तो खुश हो जाएंगे से वर्षा हो रही है पकड़ा करके दिया है वो ये खुशी है जीवे पति समझती है आ स्त्री को सुना स्वामी को केतले कौन दरकार कौन देले से खुशी है वो हाँ ये पकड़ा में खुशी होता है ये पकड़ा देले पकड़ा पहले ये खुशी होती आज के दिमाग थोड़ा ठीक नहीं है आज यार ठीक मस्तिष्क को ठीक नहीं है थोड़ा सा चिकन बनाता हूँ आज ठीक है आज कुकड़ा मांस बने की दूची जो हस्बैंड की मन को समझ के वाइफ काम करती है वो जो स्त्री स्वामी रो मन को पूछी करी काम करे वो सक्सेसफुल वाइफ होती है और उससे आशीर्वाद युक्त स्त्री है अगर उसकी मन को नहीं समझ पाती है स्वामी रो मन को बुझी पारू नहीं जो वो गुस्सा में है तो से राखी रही और गुस्सा दिलाया राग को उत्पन्न तो कौन है वो तो आपको अपने हस्बैंड खुदा के साथ चलना हो तो आप खुदा की मन को जानते तेरे आपण को स्वामी प्रभु को सहित यदि चलिवार अच्छी प्रथम से ही स्वामी मन जानवर अच्छी strictly बोल रहा हो और से सदा प्रभु को वाक्य को बिना कॉम्प्रोमाइज रे प्रचार करू छंती जो खुदा के वचन किसी पाप को कंडम कर रहा हो और जतरे प्रभु को वाक्य कोनसी पाप को विचार करू अछि आप जाके भाई कोई बात नहीं भाई आपण जाके कहबे भाई किसी विषय रे चिंता नहीं भाई ठीक है सब ठीक है जीवो थोड़ा कम कर लो टिक्के कम कर दियो एक बॉटल ज्यादा है क्वार्टर बॉटल कर लो आओ गोटे बोतल तो बहुत ही जाउ छी तो अधा पियो थोड़ा थोड़ा घर में जाके ले जाके घर में पियो आओ बाहर काई के जो घर है जाके पियो सुई पड़ो ये क्या है एड़ा कोनो पियो नहीं बोले पियो नहीं ये खुदा बाहर पीवा घर पियो गोटे को धरे नहीं ये खुदा के झील है ए कोनो सदा प्रभु को प्रति थीबा उज्जोगी हमरो खुदा के झील उसको बोलते हैं जो खुदा जैसे बोलता है वैसे बोलना आउ सदा प्रभु को उज्जोगी ताकु को आसीबो सदा प्रभु जे परे कहंती आमे मद ठीक सही बोली करिबा उस ने वाला ओ आगाप से कहले हे आगाप तुम्हें कुत्ते खाएंगे तुम्हारा लहू को कुत्ते चाटेंगे तुम्हारो रक्त को कुकरो माने चाटिबे तू कितने बड़ा राजा हो तू कितने बड़ा राजा है ना कहीं अमेरिका रे जन्म लाभ करी अमेरिका रे ठिया है उन्होंने केनेडी को बोला और उसे केनेडी को कहले तू आगाप है तू आहा वोटे तार तुम्हारा वाइफ जो जैकलिन केनेडी है वो और तुम्हारा स्त्री जो जैकलिन केनेडी से इसे बोलोटे और अमेरिका में कड़वो के बोला और अमेरिका रे ठिया ही कहले रशिया एक दिन अमेरिका को पूरा जल कर राख कर देगा और रूसिया अमेरिका को दिने जोड़े ध्वंस कर देबो अमेरिका डर गया अमेरिका डरी गला नबी के पीछे एफबीआई लगा दिया और भविष्य वक्ता पचरे एफबीआई लगे देले अरे ये हमारा अमेरिका में फायदा हुआ ये रशिया का सपोर्ट कर रहा है ये अमेरिका रे जन्म लाभ करी रूसिया को सपक्ष करू अछि और रशिया सपोर्ट नहीं कर रहा है से रूसिया को सपक्ष कर नथिले वचन को बोल रहा है से वाक्य को कहउथिले इसको बोलते रेवलेशन 10 और से प्रकाश तो 200 कहउछंती जो किताब का लेते हैं कारण से पुस्तक को भोजन करे जो किताब में लिखा है वही बोलना है जा पुस्तक रे लिखा अछि ताहा को ही से कहिबो राजाओं के बारे में राज्यों के बारे में राजाओं को विपक्ष रे एवं साम्राज्य विपक्ष रे अगर आपको कॉम्प्रोमाइज करना डिनोमिनेशन में चले जाओ यदि आपन को मीमांसा करी जीवन काटियार अछि तबे संप्रदाय रे रही जानतु डाली बड़ भाई ज्येष्ठ अधिकार को बिक्री कर देला ऐसो टू कुछ पैसों के लिए किसी पैसा पाए कुछ नाम के लिए किसी नाम पाए अपने पेलोटा बेच देते हैं भात्र ज्येष्ठ भात्र अधिकार को बिक्री कर दो याकूब ने सब कुछ खो दिया किंतु याकूब सब कुछ हो रहा बहुत मेहनत करा बहुत चेष्टा कला लेकिन पेलोटा का आंख मत छोड़ा किंतु से
ଅଧିକାରକୁ ଭ୍ରଷ୍ଟ ଭାଇର ଅଧିକାରକୁ ସେ କେବେ ବିକ୍ରି କରା ନାହିଁ ଇଜ୍ ଅଫ୍ ଦ ଚିନ୍ ଲିଆ ଏସୋ ଠାରୁ ତାକୁ ସେ ଛଡେଇ ଆଣିଲା ସେ ମାରିଆ ବୁଝି ହଉଛି କୁଦାକ ସାଥ ଚାଲନା ହଉ ପ୍ରଭୁ ସହ ଚାଲିବା ଯଦି ଅଛି କୁଦାକ ସମଝ ନାହିଁ ଆପଣ ପ୍ରଭୁଙ୍କୁ ବୁଝିବାର ଅଛି ଆପଣ କିଭଳି ଯାଜକ ଆଜି ଅଟନ୍ତି ଆପ କେସେ ଯାଜକ ଆପ
ମାନେ ୟାଜକ ଦେଖାଏ ମୁଁ ଆସି ଯାଜକ କିଭଳି ହେବା ଦରକାର ତା ଦେଖେଇଲି ମୁଁ ପିନହସକୁ ଆପଣଙ୍କୁ ଦେଖେଇଲି ଇଣ୍ଟରନାଲ କୋଭେନାଣ୍ଟ ହେ ମେରା ଆଉ ତାହା ଅନନ୍ତକାଳୀନ ନିୟମ ମୋର ତୁମ ପ୍ରତି ରହିଲା ମୁଁ ବହୁତ ଖୁସି ହୁଁ ମୁଁ ଆଜି ବହୁତ ଖୁସି ଅଟେ ଆରେ ବନ୍ଦା ମର୍ଡର କରି ଖଡ଼ା ହେ ଆପ ଖୁସି ଆଉ ଜଣେ ଜଣେ ବ୍ୟକ୍ତି ହତ୍ୟା କରି ଠିଆ ହେଇଛି ତୁମେ ତା ପ୍ରତି ଖୁସି ଅଟ ହଁ ହଁ ଖୁଦା କରେ ୟେସ୍ ପ୍ରଭୁ କହୁଛନ୍ତି ହଁ ଯୋ ମେ କରନା ଚାହ ରହା ଥା ଇସନେ କର ଦିଆ ମୁଁ ଯାହା କରିବା ପାଇଁ ଚାହୁଁଥିଲି ୟେ ତାହା କରିଦେଲା ବ୍ରଦର ଆପ କିସ କିସ ଡିନୋମିନେସନ ମେ ଆଏ ମୁଝେ ପତା ନହିଁ ହେ ଆପଣ କୋଉ କୋଉ ସଂସ୍ଥାରୁ ଆପଣ ମାନେ ଆସୁଛନ୍ତି ମୁଁ ଜାଣି ନାହିଁ ଇନ ଇସ ମେସେଜ ମେ ଚଲନା କିନ୍ତୁ ଏଇ ସନ୍ଦେଶରେ ଯଦି ଆପଣଙ୍କ ଚାଲିବାର ଅଛି ୟେ କୋଇ ସାଧାରଣ ବାତ ନହିଁ ୟେ କୌଣସି ସାଧାରଣ ବିଷୟ ନାହିଁ ୟେ ମେସେଜ ମେ ସିର୍ଫ ସଣ୍ଡେ ସଣ୍ଡେ ଚର୍ଚ୍ଚ ଜାନା ହେ ଦୋ ଗାନା ଗାନା ଦସ ମିନିଟ୍ ଏଇ ସନ୍ଦେଶରେ ଯିବାର ଅଛି କେବଳ ରବିବାର ଦିନ ମଣ୍ଡଳୀକୁ ଆସିବା ଦୁଇ ତିନିଟା ଗୀତ ଗାଇବା ଯଥେଷ୍ଟ ନାହିଁ ଯୋଉ ପାଦ୍ରୀ ବୋଲକୁ ଶୁଣେ ହଁ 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 ଯାହା ପାଳକ ପ୍ରଚାର କରନ୍ତି ତାହା ଶୁଣି ହଁ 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 କହିକିରି ହଁ ମାରିକିରି ଯିବା ଚାର୍ଜ କଥା ମନେ ବାସି ଚିକେନ କି ଦୋକାନ ଜାନା ଏକଲି ଚିକେନ ଜାନା ଘରେ ଯାଇ ଚିକେନ ବନାଏ ଆଉ ଚର୍ଚ୍ଚ ମଣ୍ଡଳୀ ଉପାସରା ଶେଷ ପରେ ଚିକେନ ସେଣ୍ଡକୁ ଯିବା ଗୋଟେ କିଲୋ କୁକୁଡ଼ା ମାଂସ ନେଇକିରି ଘରେ ତରକାରୀ କରିକି ଖାଇବା ହଁ ସଣ୍ଡେ ଖତମ ହୋଇଗଲା ଆଉ ରବିବାର ଆଜି ଶେଷ ହେଲା ୟେ ମେସେଜ ଓ ନହିଁ ହେ ବ୍ରଦର ୟେ ବାର୍ତ୍ତା ତାହା ନୁହେଁ ମୋ ଭାଇ ଭଉଣୀ ମାନେ ୟେ ମେସେଜ ରିଏଲ ମେସେଜ ହେ ୟେ ୟେ ସନ୍ଦେଶ ହଉଛି ବାସ୍ତବ ସନ୍ଦେଶ ये मैसेज आपको रियल क्रिश्चियन बनाएगा ये संदेश आपको प्रकृत क्रिश्चियन करिवो यहाँ पे आपको वचन को वचन में समझना है आपको वाक्य को वाक्य भली बुझीवार अछि आपको सिर्फ एक चर्च मेंबर बनकर नहीं रहना है आपको केवल मंडली रो सभ्य होई रहंतु नहीं जब फिनेस ने अपने बायों को देख गलती करते हुए उसको इसको मार में उसको हाथ कांपा नहीं है और यदि फिनेस करो निजो भाई भूल करिवार देखी तांको मारिया पानी तांगो हाथो थोरिला नहीं ଶାଦୀ କଣ କରିବା ଯାହା କୁଦା କି ବଚନ ବିରୋଧ ମେ ଆବାଜ ଉଠାନା ଆଉ ଯୋଉଠି ପ୍ରଭୁଙ୍କ ବାକ୍ୟ ବିରୋଧରେ କାର୍ଯ୍ୟ ହଉଛି ଆମେ ସେଠି ସ୍ୱର ଉଠେଇବାର ଅଛି କୁଦା କି ଆତ୍ମା କେବେ ଡରତା ନାହିଁ ପ୍ରଭୁଙ୍କ ଆତ୍ମା କେବେ ଭୟ କରେ ନାହିଁ ମୂସା ଫାରଓଙ୍କ ପାଖ ଜାଗା ଆସେ ବୋଲା ମୂସା ଫାରଓଙ୍କ ପାଖକୁ ଯାଇକି ଏହା କହିଲେ ମୋର ସମ୍ମାନୀୟ ଶାହ ମହାଶୟ ଉସନେ ଆପ୍ଲିକେସନ ଲିଖା ଆସେ କଣ ସେ ଦରଖାସ୍ତ ଲେଖିଲେ ସେଠି ୟର ଇଜ୍ ଏକ୍ସେଲେନ୍ସି ଆଉ କଣ କହିବା His excellency कौन शब्द है वो महानता respected Pharaoh सम्मानीय फारो your slave Moses writing this application आउ तुम दास मोसा चिट्ठी लिखुचंती please grant me 5 minutes appointment आउ मते दया करी 5 minutes समय दियो तुम सहित कथा हेबा पई You are sincerely, you are gratefully, you are faithfully. How tomorrow? Bispasto? Likha aise? Every dorkhasto dele? Ekba application likhta raho? Kon setar emti dorkhasto nahi mausanku farong anurodh kale? Seedha andar ghus gaya. Seedha bhitar ko pachali gale. Aur farong samne khada hua. Aur farong ko samukre thiya hale. Let my people go. Mo loko mane chhan jantu. Farong ne bola nahi. Farong kale nahi. Moses mabe request karte nahi ra Moses setare anurodh kari roile nahi Aaron haro bol do main ja raha hu au koi do mu jau achi kura kana nahi wahan pe thithiya le nahi sethi se ek world ka sabse bada nation ei jo sabutu bado deso sabse bada army sabutu bado sainya dal pura sena ko bula ke zarurat nahi hai पूरा सैन्य दल को डाकियार किसी आवश्यक नहीं वहाँ जितने 10-15 सेना जो खड़ा राजा के सामने है और राजा को सम्मुख रे देउ 10-15 जन सैनिक ठिया ही चंती वो 10 मिनट में मूसा की अचार बना देंगे और 10 मिनट रे मौसा से माने अचार कर देबे
ठीक अछि इतना सामर्थ्य देश एते शक्तिशाली देश उस जगह में मोसा खड़ा होकर बोल रहा है आउ सही देश रे मोसा ठियाई कहउ छंती मेरे लोग जाने दे मो लोग मन को छुआ पाई दियो अगर तू नहीं करेगा यदि तू नो करिवु ये होगा एटा हेबो बोल के कोई गिरी आज्ञा नहीं बोला आज्ञा सर ने ऐसे बोला एड़ा आज्ञा सर हो सर एक कथा कहले नहीं चलता रहा से चलिया को लागिले अगले दिन बुलाया आउ ता पर दिन आसीले मूसा को बुलाओ मूसा को ढोकाओ अब मूसा नहीं आ रहा अभी एबे मूसा सुनांती वो बुला रहा है एबे मूसा को एड़ा को फारोडा को चंती खुदा बिना बुलाए के जाता नहीं है प्रभु बिना निमंत्रण जानती नहीं किसी घर में जाकर बैठता नहीं मैं तुम्हारे घर में प्रचार करना है अब क्या घर जाकर बस कोई मैं तुम घर आज प्रचार करी आप पुलपिट दोगी कौन तुम्हारा प्रचार मंच देव मत प्रचार करू मु प्रचार करी जब खुदा लुका 24 में उनको उन लोगों साथ जा रहा था उनसे ये नहीं पूछा अरे रात हो गया आपके घर में रह जाऊं जीसस 24 पर्व रे शिष्य मान से जाउतले या कोले नहीं रात ही होला कौन मु तुम सहित आज रही पारिबी वो तो ऐसे दिखा रहा कि मैं जा रहा हूँ से तो एमिति अभिनय करुछंती कि मु जाऊ अछि इन लोग रिक्वेस्ट कर रहे हैं आ जाओ एमाने अनुरोध करुछनी तांगु मतौ छंती दया कर रात हेलानी नहीं एक्चुअली एक्चुअली उनको जाना वहीं पे था किंतु प्रभु प्रकृत रे तांकर मतो सही इच्छा थिला कि अंग रहिबे लेकिन बिना बुलाए नहीं जाता हो किंतु निमंत्रण न दे से जाऊ जो बोट में उन लोग बैठे थे जो जहाज बसी थे समुद्र में इसमें चल रहा है आउ समुद्र से चलु जाना बोट में ही था आउ समुद्र जहाज जीवार बोट क्रॉस करके जा रहा है किंतु जहाज को छाड़ी से जाऊंगी बुलाया जो डाकिले अच्छा बुलाया ओहो डाकिलो मैं आ रहा हूँ तेरे मुसुच खुदा भी ऐसे हैं प्रभु मध्य ठीक से बोली खुदा के बच्चे भी ऐसे आउ प्रभु को पिला मैंने ठीक से बोली Without invitation, they will not go anywhere. बिना निमंत्रण से माने कौन जगह जानती नहीं आज जब यीशु मसीह ने वहां पे गया सिमोन के घर में अब जितने सिमोन को घर को प्रभु शिष्ट गले सिमोन ने बुलाया सिमोन तक डाकी थे खुदा का मकसद था और प्रभु को एक लक्ष्य थिला वो स्त्री को बचाना था से स्त्री को उद्धार करने पाई लेकिन कितना अपमान भी हो और कितने अपमान मध्य हो सह लिया से सब अपमान को सहिले अब समझ में आ रही है और बुझी पारुछंती एलिया आया एलिया आसिले सीधा आकाब के पास खड़ा हुआ और सीधा आम को पास जाके चिट्ठी आले एप्लीकेशन नहीं लिखा से दरखास्त लिखले नहीं माय डियर राजा मोर प्रिय राजा आप अगर 5 मिनट समय देंगे तो मैं अपने बात प्रस्ताव कर सकता हूं और यदि मु आपण मते 5 मिनट समय देबे तो मो मन भीतर थिबा विषय आपण को निकट उपस्थापन करबी आपके आज्ञाकारी एलिया और आपण को आज्ञाकारी एलियो ऐसे लिखा है कोन एबोली लिखले सीधा जाके बोला सीधा जाकर कहले जब तक मैं नहीं बोलूंगा तो एक बूंद पानी भी नहीं गिरे मुझे ऊपर से तो कोई नहीं गोटे टुपाए पानी मध्य पड़ी ना अरे एलिया रुको रुको एलियो टी रुओ रुओ चलता रहा एलियो चलिया को लगिले जब मैं मिलूंगा तो मिलूंगा चलता रहूंगा और जितने साक्षात बार समय साक्षात हो अरे बता के तो जाए यार और ठीक है कोई के तो जाए एलियो बाद में बात कर लेंगे पर कथा हो आप खुदा की आत्मा को देख रहे हो आप प्रभु आत्मा को देख ही पारुछंती जो वही आत्मा जॉन द बैप्टिस्ट में आया और जो सही आत्मा डुबोक जॉन को ऊपर आसीला सीधा गया सीधा से गोले तुम अपने भाई की पत्नी को रखना ठीक नहीं है और तुम्हें तुम भाई को स्त्री को रखना ठीक नहीं चलता गलतियों को लेके कॉम्प्रोमाइज नहीं करें भूल को नहीं करें कभी मधु मीमांसा को ले नहीं इस बाइबल को खाने के लिए बेच नहीं दिया उन लोगों ने एवे वाक्यों को खाइवा पाई बोली वाक्यों को बिक्री को ले नहीं समाने अगर तुम्हारा सिर मुंडन करेगा कोई वो कर दो यदि मस्तक खंडन हेबो तबे भी करा जाओ किंतु सत्य को सत कहि रहिबो मूसा का स्पिरिट एलिया का स्पिरिट मूसा को आत्मा एलिया को आत्मा एलिशा को आत्मा पितर को आत्मा जॉन को आत्मा पौलुस की आत्मा पौलो को आत्मा पौलुस कह रहा हे अग्रिप्पा राजा पौलो चित्कार कर कहले हे अग्रिप्पा राजा राजा कह रहे लगभग तूने मुझे कन्वर्ट कर लिया यार राजा कहले तुम्हें प्राय मते तो मते ही देलोनी राजा को लगभग मुझे विश्वासी बना दिया है तुम्हें पूरा मते विश्वासी कर देलोनी पौलुस बोल हो अग्रिप्पा राजा पौलो को जो हे अग्रिप्पा राजा जब जीसस क्राइस्ट खड़े थे वहां पे अच्छा जीसु किस्तो ठियाई थे पिलातो के सम्मुख रे पायलट अपने आप को बड़ा समझ रहा था पिलातो निजो निजो को बड़ो बोली भाबू थिला वो कह रहा यीशु से आ उसे कहते जीसु को मैं चाहे तो मैं छुड़ा सकता हूं मुझे यदि चाहे भी तो तुमको छाड़ी पारी भी मेरे पास पावर है मो पाकर अधिकार अछि क्या बोला जीसु कौन कहले अगर ऊपर से किसी की पावर नहीं दिया तो कोई पावर नहीं मिलेगा यदि उर्धरु तुमको कौन शक्ति आई ना तुम शक्ति पाई ना था तो
तो पता नहीं तुमको राजा बनाना वाला भी मैं ही था तुमको जोड़ा नहीं तुम राजा करबा व्यक्ति मतो मु हेतिले और तू मुझे छुड़ाएगा आ तू मते उद्धार करबू तुमको इस जगह में बिठा कर रखा मैं ही था आओ मु ए जगह रे बसेबा लोग तो मु ही थी मैं राजाओं को बनाने वाला हूँ मु राजा मानों को सृष्टि करिया लोग और तू कह रहा है कि मेरे ऊपर अगर मेरे से एडजस्टमेंट कर लेगा तो मैं तुम्हें छुड़ा लूंगा आओ तू कहो छु तो मैं सो करबी तू मते छाड़ी देबू कह रहे तुमको भी अधिकार ऊपर से आता है आओ तोते मते अधिकार ऊपर आसी अछि और समझ मारी है और बुझी पारु छंती के इस मसी डर रहे थे वहां पे कौन यीशु सेडी का भय करथिले What kind of spirit is this? Yeah, ki bhali atma ote. This is the spirit of God. Auchi prabhu ko atma. Chote chote baaton ke liye compromise karna. Chote chote bisoy ko nahi kari mimangsa kariba. Aap theek kare bhai. Aap log theek ho suni bhai. Uska wo uska jo chota mota jo paise ki kagaj ke liye. Ei chote chote paisa ro aur kagaj ho pai. Aap theek hai sir, aap theek hai. Ha, aap log theek ho suni bhai, theek ho suni. Is the spirit of God? कौन ऐसा सुधाप्रमुख आत्मा होते? हमारे प्रॉफिट ने कहा। हमारे को भविष्यत भक्ता कोई ले? ब्रांच वाटर पी के मुंह कौन कहेगा? झोरना रो पानी पी भी? नमक का बिस्किट खा लूँगा। मुंह लूनिया बिस्किट खाई भी? लेकिन सत्य को सत्य प्रचार करो। किन्तु मुंह सत्य को सत्य भाव रे प्रचार करेगी। और लास्ट सत्य सत्य प्रचार करेगी। एवं से शेषो पर्यंत सत्य को सत्य ही प्रचार करी गोले। आजकल छोटा सा मिनिस्ट्री में आते हैं पांच छह महीने में लाखपति बन जाते हैं आज ही छोटो छोटो सेवा कार्य छोटो छोटो सेवक भाव पांच छ मास रे कोटिपति हो जाते घर बनाया घर के नीचे चर्च बनाया तले घर बनेले घर ऊपर मंडली बनेले एक भाई से पूछा चर्च ऊपर क्यों बना रहे चर्च नीचे बना के घर ऊपर बनाओ ना आओ जड़े भाई को कोयल कई मंडली ऊपर रखुचन घर मंडली तले बने घर ऊपर रख पहले चर्च बनाओ प्रथमे मंडली करो बामे से घर बनाएंगे तापर घर करिवो क्योंकि वो लैंड खरीदने के लिए चर्च वाले ने पैसे दिए थे कारण से जगह किने पाए मंडली लोग ही पैसा देतिले समझ में आया आपको बुझे होची अपन को अगर वो चर्च बना लेगा यदि से सेटारे मंडली कर देबे वो चर्च तो कलिशा का हो जाएगा ना आ मंडली तो से जगह मंडली रही जीवो तो क्या करना है तेरे कौन करिया रोची उसके लिए उनके पास एक वचन है और सेमान सेती पाए मध्य वाक्य अच्छी देखो उसे क्या वाक्य बता है कौन से वाक्य जानी चुनते की हरे पेंटिकॉस्ट के डे में और हरे पेंटिकॉस्ट का दिनों रे पवित्र आत्मा ऊपर वाले घर में आया था पवित्र आत्मा ऊपर कोठी में आसी थी इसका मतलब है कि नीचे घर बनाना तेरे तार अर्थ हो तले घर बनेवा ऊपर मंडली करवा तो पहले घर बना लूंगा प्रथमे घर तैयारी हेबो तो लैंड मेरा हो जाएगा तबे जगह मोर हो गला फिर चर्च बनाऊंगा आ मंडली तापर चर्च तैयारी करबी वो मेरे बेटे का हो जाएगा आ ता मो पुओरो हि जीवो तो मेरे बाद मेरा बेटा पास्टर बनेगा मो परे मो पुओ पालक हेबो अब चर्च वाले कुछ पूछ सकते हैं आ एबे मंडली लोग पचारी मथे मते पारिबे नहीं ठीक है असली मकसद तो ये था प्रकृत लक्ष्य तो एटा थिला लेकिन क्या बोल रहे किंतु कौन कहउछंती पवित्र आत्मा फर्स्ट फ्लोर में आता है पवित्र आत्मा ऊपर कोठे रे आछंती पवित्र आत्मा कहीं भी आएगा पवित्र आत्मा कोठी मध्ये आसी पारंती आमेन लेकिन रेवलेशन देखो इन लोगों का किंतु प्रकाशन समान को देखो व्याख्या केंति आसुची लेकिन जब भाई ब्रैनम ने मैसेज मिनिस्ट्री में आया किंतु भाई ब्रैनम जितने सेवा कार्यों को आसीले करोड़ों करोड़ों मिलियन मिलियन डॉलर्स का लोगों ने चेक दे चेक दिया भाई करोड़ों करोड़ मिलियन मिलियन डॉलर रो चेक तांगु दो उठिले भाई ब्रैनम ने कहा मैं देख भी नहीं सकता हूं मैं देखता भी नहीं उसको भाई कोले मुताकु देखिया पाए मदो चाहू नहीं आमेन आमेन उस टाइम बिली ग्राहम ओरल रॉबर्ट्स सब बड़े बड़े मिनिस्टर्स थे और सही समय रे ओरल रॉबर्ट बिली ग्राहम सब बड़े बड़े प्रचारक थे सबसे बड़ा मिनिस्ट्री भाई ब्रैनम का था और सबूतु बड़ो सेवा कार्य भाई ब्रैनम को थिला उसी टाइम पे और ठीक सही समय रे बिली ग्राहम के पास कंप्यूटर था बिली ग्राहम को पाकर कंप्यूटर थिला सबसे बड़ा मिनिस्टर और सबूतु बड़ो सेवक इसकी मीटिंग में हजारों लोग ठीक होते थे और हजार हजार लोग सुस्त होते उसके पास टाइपराइटर था और तांगो पाकर टाइपराइटर थिला उन लोगों ने अपने अपने बड़े बड़े बिल्डिंग बना दिए थे उससे मैंने बड़ो बड़ो कठोरी सब तैयारी कले भाई ब्रैनम किराए के घर पे थे किंतु भाई भड़ा घरे रहउथिले समझ में आया आपको बुझी पारुछन आपण माने अगर उनकी लाइफ हिस्ट्री पढ़ोगे यदि तांकर इतिहास जीवन रो इतिहास को आपण देख पढ़िबे बैठने का एक कुर्सी भी नहीं था उनके पास बसिया पाए तांको पाखे उड़े चौकी मध्य नथिला
ये कुर्सी लेके आया करा इंस्टॉलमेंट में आ गोटे चौकी इंस्टॉलमेंट रे नहीं कर आसीले इंस्टॉलमेंट नहीं भर पाया आ इंस्टॉल मध्य से दे परले नहीं वो चेयर उठा ले गए आ से दुकानी चेयर को उठाई के नहीं गले इतनी बड़ी मिनिस्ट्री इतने बड़ो सेवा कार्य एक चेयर तक भी नहीं है ताको चेयर मध्य गुटे नथिला आज मिनिस्टर्स को देखो आज ही सेवक मान को देखो यस सूट कोट बूट सूट कोट बूट पांच साल में सेटलमेंट हो जाती है पूरा पांच वर्ष भीतर सब सेटलमेंट हो जाऊँ जो सरकारी नौकरी वाले 50 साल का सेटल होता है सरकार चाकरी करिया लोक मानको जा 50 वर्ष लागु छी सेई अवस्था को आसिया पई सेवक मानको सेवा का 5 वर्ष रे सेई स्तर को आसी जाउचंती वो 50 साल के बाद सिर्फ वो सेटलमेंट होगा 50 वर्ष पोरे समान का सेटलमेंट हे परिवे लेकिन ये 5 साल में कांदान सेटलमेंट हो गया पूरा जनरेशन 5 वर्ष भीतर पूरा वंश लागो सेटलमेंट कर देला मेरे बाद मेरे बेटा पास है मेरे बेटे के पास मेरा पोता पास है मेरे पोते के पास मेरा हर पोता पास है हमारा खानदान पास रहेगा मो परे मो पुओ पालको मो पुओ पारो ता पुओ पालको ता मोर वंशा को समस्त पालको लेकिन बाइबल में तो ऐसे नहीं किंतु बाइबल तो ये माध्यम नहीं है मूसा के बाद गर्सम बना मूसा के पास गर्सम के भविष्य वक्ता है सेवा कार्य आसते एलिया के बाद एलिया का बेटा एलियो को पोरे एलियो को पुओ पीटर के बाद पीटर के बेटा पितर को पोरे पितर को पुओ ऐसे कोई आए प्रभु केवल अभिषिक्त मान को खोजिले क्षमा भिन्न Atonement is different. एवं प्रायश्चित भिन्न अटे आज अपने आप को जांच लो आज आपण निज निज को समीक्षा करंतु क्या मेरा गुनाह माफ हुआ है कि कौन मोर अपराध क्षमा ही अछि आ मेरा गुनाह वो भूल गया है ना मोर पाप को भूल जाय अछंती अय्यूब में मेरे ख्याल से एक वचन है जिसकी गुनाह माफ हो जाती है आई थिंक इट्स इन Psalms आओ बोधवे गीत संहिता अच्छी जार पाप क्षमा हो जिसकी गुनाह को खुदा याद नहीं करता है जार पाप को प्रभु मन पकांती नहीं वो धन्य से धन्य अटंती 32 ना जार अपराध क्षमा जार पाप आच्छादित होइछि से धन्य सदा प्रभु जा प्रति अधर्मर आरोप न करंती वो जार आत्मारे प्रवंचना नाही से धन्य जिसकी गुनाह को खुदा याद नहीं करता जार पाप को प्रभु मने पकांती नाही वो धन्य है से धन्य राइट द लॉर्ड अटोनमेंट मतलब खुदा उसकी गुनाहों को भूल जाने वाले समुद्र में डाल देता है प्रायश्चित अर्थ सदा प्रभु अपराध को भूली जीवा समुद्र रे पके दियंती इसलिए 1 जॉन में बोला एति पाई प्रथम जॉन रे कुआ गला वो कभी गुनाह नहीं किया से केबे पाप करी नहीं जो खुदा से जन्म लिया है वो से कभी गुनाह नहीं किया जे सदा प्रभु थारु जात से कदापि पाप करी नहीं प्रथम जॉन 3 तारो न पद क्यों नहीं किया जे के प्रभु थारु जात से पाप करे नहीं कारण प्रभु को बीज ताठारे रहे आउ से प्रभु थारो जात बारु पाप करी पारे नाही जे के तां थारो रहे से पाप करे नाही जे सदा प्रभु को बीज अटे वो गुनाह नहीं कर सकता से पाप करी पारे नाही अब आप ये कह सकते हैं मतलब मैं तो गुनाह करता हूं मु तो पाप करू अछि इसकी एक्सप्लेनेशन बता क्या है तांगरो व्याख्या कोन जानि परछो देखि जब आपके अंदर आज हम जो है हम हाइब्रिडेड है जो आज अच्छु आम मैंने हाइब्रिड अटु हमारे अंदर शैतान का कैरेक्टर भी है हमारे को मधुर शैतान रो स्वभाव मध्य अछि हमारे अंदर ब्लैक डॉग भी है व्हाइट डॉग भी है आम भीतर धड़ा कुकुर अछि कला कुकुर मध्य अछि हमारे अंदर खुदा की नेचर भी है हमारे अंदर शैतान की नेचर भी है हम सारे सदा प्रभु को स्वभाव मध्य अछि शैतान रो स्वभाव मध्य अछि हम मिक्स ब्रीड हो गए हम माने संकर जाति हे गलु आपको पता होगा जब आप कोई काम करते हो आपके अंदर एक आवाज आती है कि नहीं करना नहीं नहीं करना नहीं करना आपण जतरे कोनसी कार्य करंती आपण को भीतर उडे स्वर सुनुतिबे एडा करिवारो एडा करिवा ठीक नै एडा करिवा ठीक नै एडा करिवा ठीक नै और एक आवाज कहती है
ଆଉ ଗୋଟେ କଥା ଆଉ ଗୋଟେ ସ୍ୱର କହୁଛି କରୋ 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 ଆଉ ଗୋଟେ ସ୍ୱର କହୁଛି କରେ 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 କିଛି ପରୁଆ ନାହିଁ ସହି ଏଟା ହଁ କି ନାହିଁ ଆମର ତ ଦୁଇଟି ବିଚାର ଆମ ପାଖରେ ଦୁଇଟି ବିଚାର ଅଛି गलत ना करने का भी गलत करने का भी भूल न करिया पाए भूल करिया पाए ये हमारा अंदर मिक्स नेचर है कारण अमानो ठरे दो मिशा स्वभाव अछि हमारा सोल अमान को खुदा का है अमान को प्राण सदा प्रभु करो इन ये बॉडी शैतान का है किंतु ए शरीर शैतान रो कितनो जानते केतनो आप माने जानंती इस बाइबल में लिखा है शरीर और आत्मा लड़ता है बाइबल कहे शरीर और आत्मा सब बड़े युद्ध आत्मा बलवान है लेकिन शरीर आत्मा सबल किंतु शरीर दुर्बल आपको बुझी पार्टी आपण ये शरीर जो है गुना से आया है यही शरीर पापरु आसी अच्छी हालेलुया इसलिए पौलुस कह रहा कि कौन मुझे इस पाप शरीर से छुड़ा सकता है एतिबाय पौलो कहचोंदी किए मते पापम शरीर रु अलग करिबो और पौलुस कह रहा है मैं अच्छा करना चाहता हूं लेकिन मैं नहीं कर पा रहा हूं करिया पाई चाहूं अछि किंतु करि पारु नहीं क्यों पौलुस काहे कि पौलो अब अच्छा तो करना चाह रहे हैं तुम्हें तो फॉलो करिया पाई चाहूं अछि क्यों नहीं कर पा रहे हैं काहे कि करि पारु ना हो क्योंकि आत्मा शरीर का लड़ाई है कारण आत्मा और शरीर ये तो युद्ध ये दोनों हमारे अंदर है ए दुईडी विषय हमारे को भीतर अछि अरे बाइबल तो कहती है अब बाइबल कौन कहे खुदा का बीज कभी गुनाह नहीं कर सकता प्रभु करो बीजो केबे पापो करी पारिबो नाही 100% करेक्ट औ ता 100% ठीक अटे जो खुदा का नेचर आपका अंदर है जो गुण प्रभु को आपन को भीतर अछि वो नेचर सही गुण कभी गुनाह नहीं कर सकता केबे पापो करी पारिबो नाही लेकिन आपका अंदर जो शैतान का नेचर है आपन को भीतर जो शैतान रो स्वभाव अछि वो गुनाह करता है से पापो करी थाए खुदा कभी भी गुनाह नहीं कर सकता कारण प्रभु केवे मध्य अपराध करी पारंती नाही जो खुदा का हिस्सा आपके पास है औ जा सदा प्रभु को अंश आपन भीतर अछि वो हिस्सा सही भाग कभी गुनाह नहीं कर सकता केवे पाप करी पारे नाही शैतान का जो भाग हमारा अंदर है शैतान रो जो अंश हमार को भीतर अछि वो हमें गुनाह करने के लिए इच्छा करता है औ सब बेले से पाप करिया पा इच्छा करी थाए ये दोनों का लड़ाई शरीर में है ए दुई दुई जणों को युद्ध ए शरीर भीतर चालू छी इसको बोलते हैं ट्रांसफॉर्मेशन ट्रांसफॉर्मेशन एहा को कुआ जाए रूपांतरित पहले इसी शरीर में पूर्व रे ए शरीर रे आपको स्मोकिंग करने का इच्छा था आमन को धूम्रपान करियो रो इच्छा थिला ता हो कि नहीं लेकिन किंतु जब आत्मा ने शरीर को ओवरकम किया जतरे आत्मा शरीर को निजो बसरे आनिला अब क्या लगा एबे कोन होची उसको धुआं देखे आपको गुस्सा एबे धुआं देखे कि आपन को केमती केमती लागुची क्यों काहे कि वही शरीर है सही शरीर अबे आपको अच्छा क्यों लगता है एबे काहे कि धूम्रपान रो गंध आसले आपन भल लागो नहीं पहले तो एक बॉटल गड़ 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 देते थे अब फुटबॉल तो गोटे पतल ठक ठक करी पी देउतिले आप कोई बंदा पी के बस में खड़ा होता तो आपको किंतु एबे कौनसी व्यक्ति पी के बस रे ठिया होची तबे आपन को बांती लागुची क्या होगी आपको कौन है गला बे आपके अंदर खुदा की नेचर ज्यादा बढ़त जा रही है एबे आपन को भीतर प्रभु को गुण दिन प्रतिदिन बढ़ी चलीची जो खुदा की नेचर बढ़ते जाता है शैतान की नेचर निकलते जाती है आ जत प्रभु को गुण बढ़ी चलुची शैतान गुण आपन को भीतर बाहर ही जाउची पहले बात बात में माँ की बहन की गाली देते थे प्रथम कथा कथा रे माँ बापा को लेकर गाली दू थी आप वो गाली नहीं निकलती किंतु एबे पार्टी रु गाली ही बाहर नहीं वही टंग है सही सही जीवो क्या हो गया कौन है गला बे शैतानी नेचर आपसे निकल जा रही है कारण यही गाली देवारो स्वभाव आपन को भीतर बाहर ही जाऊ छी तोड़ा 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 करके खुदा की नेचर ज्यादा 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 धीरे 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 प्रभु को गुण आपन को भीतर बढ़ी चालू छी आ शैतान की नेचर कम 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 होते है और शैतान रो गुण कमी कमी जाऊ छी एक दिन आ दिने कंप्लीट खुदा की नेचर आ जाएगा और जतरे संपूर्ण प्रभु को गुण आसी जीवो तब आपके शरीर से मौत चले जाएगा और सेतवेले आपन को शरीर रु मृत्यु हटी जीवो जिसको बोलते हैं बॉडी चेंज और जा को हमने कहउछु शरीर रो रूपांतर रूपान तरण आपके पास पुनरुत्थान की सामर्थ्य आएगा नहीं पुनरुत्थान की सामर्थ्य अभी भी है आपन को शरीर रे पुनरुत्थान रो शक्ति आसीबो तानुए आपन को भीतर पुनरुत्थान रो शक्ति अछि यस यस सर
लेकिन सतान की नेचर चलते जाएगी कम होते जाएगी आउ सेते सैतान गुण कमी कमी जीवो जब खुदा की नेचर बढ़ते बढ़ते जाएगी आउ सेते प्रभु को गुण बढ़ी बढ़ी जीवो आज में बोला था स्टेज ऑफ द परफेक्ट मैन आउ सेते एई संपूर्ण मनुष्य पुरुष रो सब गुण बढ़ी बढ़ी जीवो जब इसे बढ़ते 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 जाओगे आउ सेते अपन बढ़ी बढ़ी जीवे जब आपकी नेचर पूरी गॉडलीनेस हो जाएगा आउ सेते संपूर्ण अपन गुण प्रभु को गुण रे बदली जीवो ब्रदरली काइंडनेस आएगा आउ सेते भातृ प्रेम आसीबो ब्रदरली काइंडनेस कभी शैतान नहीं कर सकता आउ एई भातृ प्रेम शैतान कदापि करि पारिबो नाही शैतान तू एबेल को मारेगा आउ शैतान तो सबले आबेल को मारिबो ब्रदरली काइंडनेस नहीं करेगा वो किंतु भातृ प्रेम से करि पारिबो नाही वो तो मारता है से तो सबले भाई मान को भितरे बड़ सृष्टि करे भाई मान को मारिता है गॉडली नेचर आएगा किंतु जते प्रभु को गुण आसी जीवो आपके पास ब्रदरली काइंडनेस आएगा आपन को भितरे भातृ प्रेम जागृति हेबो ब्रदरली काइंडनेस और खुदाई प्रेम में ज्यादा फर्क नहीं है भातृ प्रेम एवं सदा प्रभु को प्रेम भितरे बहुत फरक नहीं हेले जीसस क्राइस्ट ने क्या बोला प्रभु कृष्ण कौन कहले जो अपने दोस्त के लिए प्राण देने से अच्छा ज्यादा प्रेम कोई नहीं होता निजो बंधु ठारू और निजो बंधु पाई जीवन देवा अपेक्षा आउ अधिक प्रेम कोनसी प्रेम नहीं जब ब्रदरली काइंडनेस था जतरे भातृ प्रेम थिला अंडरस्टैंडिंग यस जीसस क्राइस्ट कलवारी पे जाने से पहले आउ जीसु क्रिस्ट कलवारी क्रूस को जिया पूर्वरु लास्ट क्या था आउ शेष भाग कौन थिला अपने भाइयों को पैर धोया आपन को भाई मान अपना भाई मान को पाद को से धोइले जो परफेक्ट लॉ में जाने से पहले आउ सिद्ध प्रेम को जिया पूर्वरु जो लोग खुदा के विरोध में जाएंगे जो जो तिरस्कार करेगा पीटर आउ जो पितरो तांको तिरस्कार करिवे अग्रह अस्वीकार करिवे फिर भी पैर धोया तथापि पाद धोले पता इन लोग खुदा के छोड़ के भाग जाएंगे आउ जीसु जानी थिले माने समान को छाड़ी चली जिबे तांको छाड़ी चली फिर भी प्यार धोया तथापि समान को पाद धोले वो कह रहा मेरा इच्छा कर रहा कि लास्ट भोजन में आप लोगों के साथ खाऊं आउ मोरो इच्छा हो छि कि शेष भोजन मु आपन मान को सहित खाइबी क्या था कौन थिला इटा परफेक्ट लव सिद्ध प्रेम ब्रदरली काइंडनेस एवं भातृ प्रेम आमेन आउ आप बुझी पारु छंती समझ लीजिए परफेक्ट लव आउ मने करंतु सिद्ध प्रेम सेंट बॉटल है सेंट बॉटल आउ ताउची सुगंध बॉटल लेकिन किंतु वो सेंट बॉटल का स्मेल आउ ए सुगंध बॉटल रो बासना थोड़ा दूर तक आता है आउ किसी दूर पर्यंत आसुची अंडरस्टैंडिंग जब जब खुदा की लव उतर के आती है ईश्वर उतर के आती है और जतरे प्रभु को प्रेम उल्लाई के आसुची उसका सुगंध और तांकर सुगंध ब्रदरली काइंडनेस में दिखाई देगी और भातृ प्रेम भितरे प्रदर्शित हेबो जितना आप उस परफेक्ट लव के पास जाओगे और जते अपन सिद्ध प्रेम रो निकटवर्ती हेबे उतना ब्रदरली काइंडनेस आएगा अपन को भितरे सेति की भातृ प्रेम देखा जीवो जितनी ब्रदरली काइंडनेस आ रही है इसका मतलब है कि आप उस लव वाले ईश्वर के पास जा रहे हैं आपन को पकड़े से भातृ प्रेम जतरे देखा जाऊ अछि तार अर्थ यह होची आपन सेते से अगापे प्रेम से कोनर प्रधान से प्रकृत प्रेम रो निकटवर्ती हो समझ लीजिए उस लव के पास जा रहे हैं आपन सेते से वास्तव प्रेम सिद्ध प्रेम निकट रे अछंती आपके पास वही स्मेल आएगा ना एवं आपन पाखरे सेही दुर्गंध आसीबो जे दुर्गंध सुगंध आसीबो जे सुगंध सेही सिद्ध प्रेम रे अछि वो लव है आउ से प्रेम उठंती हम उसके पास जा रहे हो हमें जत से प्रेम बहु जाऊ छु आपके पास क्या आएगा अपन बहु कौन आसीबो वही स्मेल आएगा ना से सुबासो आसीबो तो आप क्या करोगे तो अपन कौन कहबे ब्रदरली काइंडनेस आमेन भातृ प्रेम क्यों काहे के आप उसके लव के परफेक्ट लव के पास जा रहे हो कारण अपन से सिद्ध प्रेम निकट को जाऊ छंती यही पे आज चर्च मार का लेता है यही जगह रे आज मंडली मारो खाऊ छी जो उस एडस्टोन के पास जाता है जे से प्रधान प्रस्तर निकट जाऊ अछि उसके पास ब्रदरली काइंडनेस आता है आउ ता निकट को भातृ प्रेम आसु अछि और शैतान कभी भी प्रेम नहीं कर सकता आउ शैतान केबे मध्य प्रेम करि पारिबो नाही वो शुरू से मर्डर था आउ से आरंभ रु नर हत्याकारी अटे और आखिर तक मर्डर ही रहेगा आउ से शेष पर्यंत हत्याकारी ही होइ रहइबो हालेलुया हालेलुया तो सिर्फ मैंने आपको बताया था मैं आप लोगों को कही थी जब ये लड़ाई शुरू हुई जितने ये युद्ध आरंभ होला इस लड़ाई में ये युद्ध रे शैतान ने क्या किया शैतान कौन कोला वो अपने आप लड़ाई में डायरेक्ट नहीं आ रहा है से निजे सीधा सड़क युद्ध रे देखा देऊ ना
वो एक स्त्री को इस्तेमाल करता है से एक स्त्री को व्यवहार करूछि बाइबल में आप पढ़ सकते हैं आओ आपण माने बाइबल ता पढ़ी परिबे प्रकाशितवा में प्रकाशित पुस्तक रे महावेश्या से महावेश्या सदर पर्व प्रकाशित सदर पर्व रे महावेश्या माने देखुछु पढ़ लीजिए पढ़ंतु जो पढ़े उनको लिए अच्छा है नहीं पढ़े उनको देख कम कम देख तुले आउ जे पढ़ुछंती से मान पई तो ठीक विषय जो माने पढ़ु नांते अंत तो एडी से माने देखंतु तो तत्परे सप्त पात्रधारी सप्त दूत मध्यरु जणे आसी मते कहिले एठाको आसो जेउ महावेश्या बहु जल राशि निकट उपविष्ट जहाँ सहित पृथ्वीर राजा मैंने व्यभिचार करिअछंती ओ पृथ्वी निवासी मैंने जहाँ व्यभिचार रूप मदिरारे मत होइअछंती तार दंड तुमको देखाइबि सेतरे से मते आत्मारे प्रांतर मध्यकु घेरी जानते मु जणे स्त्री लोक को गोटे लोहित बर्ण पशु पर बसीथिबार देखिली सेई पशुर सर्वांग प्रभुंक निंदा सूचक नामरे परिपूर्ण आउ ताहार सप्त मस्तक ओ दश श्रृंग स्त्रीलोक बाईगणिया ओ लोहित बर्ण वस्त्र परिहिता पुणि सुवर्ण बहुमूल्य मणि ओ मुक्तारे भूषिता तार हस्तरे गोटे सुवर्ण पात्र ता घुण्य पदार्थ ओ ताहार व्यभिचार रूप असुचि कर्मरे परिपूर्ण ओ स्त्री कहाँ बैठी है से स्त्री कोटि बसी अछि 9th वर्स आ 9 पद एई स्थल रे बुद्धि विशिष्ट मन आवश्यक से सप्त मस्तक सप्त पवित्र को बुझाए यही सप्त पर्वत उपरे स्त्री लोक उपविष्टा आज सात पहाड़ी के ऊपर कौन बैठा है आज ही सातो पर्वत उपरे के बसी अछि वेटिकन सिटी वेटिकन सिटी वेटिकन सिटी के ऊपर कौन सा चर्च बैठा है आउ वेटिकन सिटी उपरे को मंडली बसी अछि जो स्कारलेट वस्त्र पहने हुए जे लोहित वस्त्र परिहिता कौन सा चर्च है को मंडली से मंडली अटे और रोमन कैथोलिक वो महावेश्या है और रोमन कैथोलिक आदि से महावेश्या होते वेश्या किसको बोलते हैं वेश्या का को कहा जाए वेश्या अलग है व्यभिचारी अलग है वेश्या अलग है व्यभिचार अलग है व्यभिचारी अपने कमाई के लिए अपने शरीर बेचती है व्यभिचारी निजरो अर्थ उपार्जन पाई अपना शरीर को बिक्री करे वेश्या वो है वेश्या से उठे जो अपने हस्बैंड होने के बावजूद भी दूसरों के साथ संबंध रखती है निजो स्वामी थाउ से अन्य सहित संपर्क रखे यहाँ पे इनको व्यभिचारी नहीं बुलाया गया एठारे आकु व्यभिचार को आ जाऊ नहीं वेश्या बुलाई जा रही है आकु वेश्या को आ जाऊ छी ये कलीसिया कारण ये मंडली उसका दुला यीशु मसीह को छोड़ के निजो स्वामी प्रभु यीशु ख्रिस्त को छाड़ी राजाओं को साथ व्यभिचार किया राजा मान को सहित से व्यभिचार करू छी इसलिए वो रोमन कैथोलिक चर्च खुदा को छोड़ दिया ए रोमन कैथोलिक मंडली प्रभु को छाड़ी दे अछि अपने होन डॉगमास क्रिएट कर लिया और से निजो रो सिद्धांत गुड़ा को सृष्टि करी अछि वो महावेश्या है और से महावेश्या उठे प्रोटेस्टेंट आया और ता थारू प्रोटेस्टेंट असिला उससे उस डिनोमिनेशन आए आउ ताठर उस ओरे को सब संप्रदाय असिला उससे पेंटिकॉस्टल्स आए आउ ता परे पेंटिकॉस्टल्स हुआ असिला मां से निकले आउ ये सब रोमन कैथोलिक रु ही बारी चंती मां से निकले आउ जो मारे मां थारू बारी चंती और मां के जैसे कैरेक्टर लेके आए आउ से माने मां भोली गुण सब नहीं कर असिले अगर मां तीन खुदा बोलता है बेटी भी तीन खुदा बोलती है यदि मां तिनी प्रभु कथा कहबो झियो मत तिनीडा प्रभु कथा कहबो मां पिता पुत्र पवित्र आत्मा बोलती है बेटी भी पिता पुत्र पवित्र आत्मा बोलती है मां जते पिता पुत्र पवित्र आत्मा कथा कहबो झियो मध्य पिता पुत्र पवित्र आत्मा कथा कहबो मां भी वेश्या है मां मध्य वेश्या और बेटियां भी वेश्या है और झियो मध्य वेश्या ले इसलिए एथि पाई 18वां अध्याय में लिखा है 18 पद पर यहां को लिखा गला 18वां 4 में लिखा है 18 रो 4 पद यहां लिखा जाए प्रकाश तो 18 तारो 4 पद पर पुणी मु स्वर्ग रु आ गुटे स्वर एहा कहिबारो सुनिली हे अंभरो लोक माने तुम्हे माने जेपुरी तारो पापरे सौभागी न हुओ वो तारो क्लेशरे अंशी न हुओ एथि निमंते ता तारु बाहरी आसो आप क्या कर रहे हैं हमें खुदा एटारे प्रभु कौन कहउ छंती अपने बच्चों को अपना संतान मारों को माय पीपल मोर लोक माने He's not calling everyone. से एठारे समस्त गुडा को नहंती. Say my people. एठारे निर्दिष्ट भावरे से अपना लोक मान गुडा को छंती. Who is saying this? आउ ए के को छंती? Jesus Christ. प्रभु यीशु ख्रिस्त. What Jesus said? से यीशु ख्रिस्त कोन कहले? Sheep know my voice. मोस मे मे मेस मेंढो मोर स्वर सुनंती. What is saying here? एठारे से कोन को छंती? My people. मोर लोक माने. Come out of her.
ତାଠାରୁ ତୁମେ ବାହାରି ଆସ କମ୍ ଆଉଟ୍ ଅଫ୍ ଦଟ୍ ବେଶେ କଲିସିଆ ଆଉ ସେ ବେଶ୍ୟା ମଣ୍ଡଳୀ ତୁମେ ବାହାରି ଆସ କମ୍ ଆଉଟ୍ ଅଫ୍ ଦଟ୍ ହେୟାର ଲୁଟ୍ସ ଆଉ ସେଇ ମହା ବେଶ୍ୟା ଭିତରୁ ତୁମେ ବାହାରି ଆସ କମ୍ ଆଉଟ୍ ଦ ଡିନୋମିନେସନ ସିଷ୍ଟମ୍ସ ଆଉ ସେଇ ସମ୍ପ୍ରଦାୟର ସମସ୍ତ ବିଧି ବିଧାନରୁ ତୁମେ ବାହାରି ଆସ ତୁମେ ସେଠି ଯଦି ରହିବ ଦ ଜଜମେଣ୍ଟ ୱିଲ୍ କମ୍ ଅପନ୍ ୟୁ ଆଉ ବିଚାର ତୁମ ଉପରେ ଉଲାଇ ଆସିବ ୟୁ ୱାଣ୍ଟ ଟୁ ଏସ୍କେପ୍ ଫ୍ରମ୍ ଦ ଜଜମେଣ୍ଟ ଯଦି ସେ ବିଚାରୁ ତୁମେ ଉଦ୍ଧାର ପ୍ରାପ୍ତ ହେବା ପାଇଁ ଚାହୁଁଛ ମାଇ ପିପଲ ଏ ମୋର ଲୋକମାନେ କମ୍ ଆଉଟ୍ ଅଫ୍ ଦ ଡିନୋମିନେସନ ତୁମେ ସେଇଠାରୁ ବାହାରି ଆସ He is calling his people out of the denominations. ଆଉ ସେ ତାଙ୍କର ଲୋକମାନଙ୍କୁ ଡାକୁଛନ୍ତି ଏଇ ସବୁ ସମ୍ପ୍ରଦାୟରୁ ବାହାରି ଆସିବା ପାଇଁ Who is that harlot? ଏଇ ମହାବେଶ୍ୟା କିଏ? The harlot and the daughters. ଆଉ ସେଇ ମହାବେଶ୍ୟା ଓ ତାଙ୍କର କନ୍ୟାଗଣ Where they are sitting? ସେମାନେ କୋଠି ବସୁଛନ୍ତି? On the seven mountains. ସପ୍ତ ପର୍ବତ ଉପରେ. In the whole world. ସମଗ୍ର ବିଶ୍ୱରେ only one nation ଗୋଟେ ମାତ୍ର ଦେଶ ଅଛି religious leader is the political leader ଆଉ ଯେଉଁ ଦେଶରେ ରାଜନୀତି ନେତା ହଉଛି ଆତ୍ମିକ ନେତା ମଧ୍ୟ in the vatican city ଆଉ ଭେଟିକାନ ସିଟି ରେ vatican is a separate country ଆଉ ଭେଟିକାନ ହଉଛି ଏକ ସ୍ୱତନ୍ତ୍ର ଦେଶ in italy ଆଉ ଇଟାଲି ରେ vatican is a separate country ଆଉ ଭେଟିକାନ ହଉଛି ଏକ ଅଲଗା ଦେଶ and vatican pope is the head of the christianity also au pope hochanti christian samaj ro mukhya religious leader also au se atmiko dharma raja and political leader also ebong se rajonitor rajoneta madhyo understanding bujhiyauchi and he is sitting on the seven mountains au se satra parbat upare basi hochanti understanding bujhi paruchanti who is this person ye byakti kie this is the antichrist ye hochi christari How antichrist is working? A christari phondo kristo ki bhali karjo karuchi through a woman. Got a stree ko nei kiri. Who is that woman? Says stree kie church mandoli. Understanding? Bujhi hochi. The same way thik sei bhali we cannot say god using the same way of satan I can say satan using the same way of god. Amane shaitan bhali prabhu vyavhar karunanti prabhu je bhali stree ko vyavhar karuchanti taro nokoli christari karuchi. How Satan is using the woman thik je boli shaitan stree ko vyavhar karuchi god also using the woman au prabhu madhya ek stree ko prashna kari vyavhar karuchanti god saying prabhu kahuchanti I will give my power mu mor adhikar debi my authority mor adhikar everything to my wife mor samasta adhikar shakti mo stree ko debi karan this fight is not my fight karan ei juddha mor nuhe this fight is between the satan and woman karan ei juddha shaitan wo sarpara bhitare shaitan bhitare are understanding apan bujhi paruchanti are you interested apan mane kon agro yadanti now come to book of judges ebe bichar karta ko asantu here you can see amane shadar dekhi pariba judges chapter 5 bichar karta taro pancho parbo here you can see apan mane tar dekhi paribe verse 4 chari podore you can read it from first also amane eko podru tolaku padiba sehi dino dobora o abinayam ro putra ବାରା ଗାୟନ କରି କହିଲେ ଇସ୍ରାଏଲ ମଧ୍ୟରେ ଅଗ୍ରଗାମୀମାନେ ଅଗ୍ରସର ହେଲେ ଲୋକମାନେ ସ୍ୱଚ୍ଛନ୍ଦରେ ଆପଣ ଆପଣାକୁ ଉତ୍ସର୍ଗ କଲେ ଏଥିପାଇଁ ତୁମମାନେ ସଦାପ୍ରଭୁଙ୍କର ଧନ୍ୟବାଦ କର ହେ ରାଜାଗଣ ଶୁଣ ହେ ଭୂପତିଗଣ କର୍ଣ୍ଣଢେର ମୁଁ ହିଁ ସଦାପ୍ରଭୁଙ୍କ ଉଦ୍ଦେଶ୍ୟରେ ଗାନ କରିବି ମୁଁ ସଦାପ୍ରଭୁ ଇସ୍ରାଏଲର ସଦାପ୍ରଭୁଙ୍କ ପ୍ରଶଂସା ଗାନ କରିବି ହେ ସଦାପ୍ରଭୁ ତୁମ୍ଭେ ସେଇରରୁ ବାହାରିବା ବେଳେ ତୁମେ ଇଦୋମ କ୍ଷେତ୍ରରୁ ଯାତ୍ରା କରିବା ବେଳେ ପୃଥିବୀ କମ୍ପିଲା ଆକାଶ ମଧ୍ୟ ବିନ୍ଦୁପାତ କଲା ଆଇ ମେକ୍ ଦି ଶର୍ଟକଟ୍ ମୁଁ ଆକୁ ହିୟର ଦ କିଙ୍ଗ ସିସେରା ଇଜ୍ ଦେୟାର ଏଠାରେ କିଙ୍ଗ ସିସେରା ଅଛନ୍ତି ଅଣ୍ଡରଷ୍ଟାଣ୍ଡିଂ ଆପଣ ବୁଝିପାରୁଛନ୍ତି ଦ କାନାନାଇଟ୍ କିଙ୍ଗ ସିସେରା ଇଜ୍ ଦେୟାର କାନାନର ରାଜା ସିସେରା ଏଠାରେ ଅଛନ୍ତି ଆଣ୍ଡ ଦ ଡେବୋରା ଇଜ୍ ଦେୟାର ଏବଂ ଦବରା ମଧ୍ୟ ଏଠାରେ ଅଛନ୍ତି ଆଣ୍ଡ ବରାକ ଇଜ୍ ଦେୟାର ଏଠାରେ ବରାକ ମଧ୍ୟ ଅଛନ୍ତି ୟୁ ଗୋ ହୋମ୍ ଆଣ୍ଡ ରିଡ୍ ଦିସ୍ ଚାପ୍ଟର ଆପଣ ଘରେ ଯାଇକରି ଅଧ୍ୟାୟକୁ ପଢ଼ନ୍ତୁ Deborah is the prophetess. Deborah bhavishyat baktri thile. And Barak is the judge. Ab Barak jajagat Barak bicharpati thile. Now they have to kill Sisera. Au semane be Sisera ku mari sheir ku Sisera ku maribar achi. Are you here? Apan mane ethare achanti? Now what happened here? Ethare kon hela?
This fight is between Barak and Sisera. ए युद्ध बराक और सिसरा भितरे अछि. हालेलुया हालेलुया. But what Barak is saying? एरे बराक कोन कहउछंती? 8th verse. 8th पद. से माने नूतन देवता मानकु मन्नित कले तेनु नगर द्वार सबुरे युद्ध हैला इसराइल मध्यरे 4000 लोक मध्यरे. Asking Deborah to kill Sisera. बराक देवोरा को कहउछंती सिसरा मारिया पाए. बराक इज अ जज. बराक अ विचारकर्ता थिले. एंड देबोरा इज द प्रोफेटेस. एवं देबोरा से भविष्यत वक्त्री थिले. आर यू अंडरस्टैंडिंग? आपण बुझी पालुछंती? टुडेज सिचुएशन इज दिस. आजिरो मध्य अवस्था ठीक एई भली. बराक एंड द देबोरा इज द प्रोफेटेस. टुडे इज द चर्च. Deborah is equal to today's church. Deborah ajiro mondoliro saman. Understanding? Buji paruchanti? Confused nara? Kon apuno dondore achanti ki? Are you here? Apuno mane ethar achanti to? If you want to sleep, let it finish. Jodi apuno soya pe jauchanti ame eti bond kariba. And Barak asking Deborah. I'll read it in English and you'll understand. Mu ingraji re padhibi jodi apan mane bujhi paribe. Maybe you are complete confusion. Oi to apan mane dondore thibe. Eight. Yeah. And Barak said unto her. Which one? Eighth verse, brother. Which one? Which chapter? Chapter 4. Okay, that's better. Barak judges chapter 4. Jab bichar kotha chari parbo 8th pada to Barak taku kahile ya 7 also pada 7th pada amne padiba to ere aye jabin ro senapati sisra ku o taro ratho o janata ku kishan nadi kati ki tumbo nikadoku kadhai aniba o ambe taku tumbo hastare samarpana kariba to Barak taku kahila tumbe jebe mo sangare jibo तेबे मुझबी मात्र तुम्बे मो संगे नगले मुझबी नाही तोरे से कोइला मुनिश्चय तुम संगे जीवी तथापि एई यात्रा रे तुम्बरो जस हेबो नाही. लड़ाई के लिए बराक जा रहा था. युद्ध पई बराक जाउथिले. किस लड़ाई के लिए करने के लिए का से तो लड़ाई करिया पई इजेबेला बराक किसे लड़ने के लिए जा रहा है. बराक का से तो लड़ाई करिया पई जाउछंती. इजेबेल कहां से आ गया यहां पे. जाबिन जाबिन पर. अब यहाँ बराक लड़ने के लिए जा रहा है. एठारे बराक युद्ध करया पई जाउछंती. लेकिन जान से पहले वो देबोरा के पास आता है. किंतु जीवा पूर्वरु से देबोरा पाखु आसुछंती. वो क्या कहता है? से कौन कहउछंती? बराक सेड अनटु हर. औ बराक ताकु कहिला, इफ दाउ विल गो विथ मी देन आई विल गो. जो तुमे जेबे मो संगरे जीवो तेबे मु जीवी. वो इस औरत क्यों बुला रहा है? ये स्त्री लोग काहे की बराक डाकुछंती? लड़ाई में युद्ध को औरत क्यों शामिल कर रहा है? ए युद्ध रे ए स्त्री लोग को काहे की बराक व्यवहार करुछंती? बट इफ दाउ विल नॉट गो विथ मी देन आई विल नॉट गो. यदि तुम्हें मो संगरे न जीवो तबे मु जीवी नहीं. आपका भी प्रकाशित वहां 19वां अध्याय समझ में आएगा. तबे अपन एबे प्रकाश तो 19 पर्व को बुझी परिवे. वहां पे यीशु मसीह लड़ने के लिए जा रहे हैं. सेठारे प्रभु यीशु ख्रीष्ट युद्ध करया पई जाउछंती. आपको समझ में आ रही है? आपण बे बुझी पारु चंती. सफेद घोड़े में बैठ के यीशु मसीह लड़ने के लिए जा रहे हैं. ए ढोड़ा घोड़ा रे बसी प्रभु ख्रीष्ट युद्ध करया पई जाउछंती. नहीं अकेले नहीं जा रहे हैं. किंतु से एका जाऊ नहंती. अपने दुल्हन को ले जा रहे हैं. से अपना कन्या को नहीं जिकी जाउछंती. अगर तू मेरे साथ जाएगी तो मैं जाऊंगा. यदि तुम्हें मो सहित जीवो तबे मु जीवी. अगर तुम नहीं जाएगी तो मैं नहीं जाऊंगा. यदि तुम्हें न जीवो तबे मु जीवी नहीं. अरे बराक. अरे बराक. लड़ाई तो आदमी लड़ता है. यदि युद्ध तो पुरुष करूची तू देबोरा को क्यों ले जाते भाई? तबे तुम्हें देबोरा को काई नहीं जाऊछो भाई? जीसस क्राइस्ट प्रभु श्री ख्रिस्त. आपको शैतान के साथ लड़ना तो आप लड़ो. तुम्हार यदि शैतान से तो लड़ीवार होची तो तुम्हें लड़ो. लेकिन आप दुल्हन को क्यों ले जा रहे हो? तुम्हें निजो कन्या को काई नहीं जाऊछो? अगर कन्या जाएगी तो मैं जाऊंगा. यदि कन्या जीवो तबे मु जीवी. मैं तुम्हें नहीं जाऊंगा. जदि से नो जीवो मु जीवी नहीं.
समझ में आ रही है बुझी हूँ जिसको मैसेज समझ में आती है वो समझ में आएगा जो मैंने संदेश बुझी पाऊ चुकी एक कथा से मैंने बुझी पारी वे If thou will go with me, then I will go. जोधी तुम्हें मौसंगे जीबो तो मुझे भी जोधी तुम्हें नौ जीबो मुझे भी नहीं अब देखिए देवरा क्या बोल रही है तबे देखो देवरा कौन कुछ चुनती And she said तबे से कोई ला I will surely go with thee. मुनिश्चो तुम्हें मौसंगे जीबी Notwithstanding the journey that thou takest shall not be for thine honor. तो तभी यही यात्रा रे तुम भरो जो सो है बो नहीं ये लड़ाई में जो कुछ आनर मिलेगा तुमको नहीं मिलेगा ए युद्ध रे जो सब गौरव मिलबो तुमको मिलबो नहीं समझ मारी है यस फॉर द लॉर्ड शैल सेल सिसरा इनटू द हैंड ऑफ अ वुमन कारण सदा प्रभु सिसरा को एको स्त्री हस्त रे विक्रय करिवे सिसरा को खुदा किसके हाथ में देगा सिसरा को प्रभु का हाथ रे देबे लड़ाई के लिए कौन जा रहा है किंतु लड़ाई युद्ध करिया पाए किए जाउ चंती आदमी पुरुष लेकिन सिसरा को किसके हाथ में देगा किंतु सिसरा को का हाथ रे प्रभु देबे एक औरत के हाथ में गोटे स्त्री हाथ रे से देबे एंड देबोरा अरोस एंड वेंट विद बाराक टू ए उतारे देबोरा उठी बाराक संग रे केदोस को गले अब ये लड़ाई क्या हो रही है एबे ए युद्ध कोन होउची दुश्मन बाराक के हाथ में नहीं देगा खुदा आई शत्रु को बारा खातों रे प्रभु देवे नहीं समझ मारी आपन बुझी पारु छंती कथा आप पढ़िएगा एबे पढंतु इस बात को इतना क्लियरली क्यों लिखा बाइबल में एक सब कथा एते स्पष्ट भाव रे काई की बाइबल लिखा अछि चैप्टर 5 तारो एबे पांचो पर्व का सुनतु वर्स 20 तारो 20 पद को देखिबा तारा गण आकाश रो युद्ध कले से माने अपना अपना पथरे सिसरा विरुद्ध रे युद्ध कले किशोर नदी से पुरातन नदी से किशोर नदी सेमान को फसाई नेला हे मोर प्राण तुम्हे बड़ रे अग्रसर हो ये लड़ाई पृथ्वी में हो रही है कि आसमान में हो रही है ए युद्ध पृथ्वी रे हो अछि कि आकाश रे हो अछि लेकिन सिसरा तो पृथ्वी में लड़ रहा है तबे सिसरा तो पृथ्वी रे युद्ध करु अछि सिसरा तो आकाश रे नहीं पृथ्वी रे अछि लेकिन बाइबल क्या करिए कि बाइबल कौन कहो अछि तारा गण आकाश रो युद्ध कले से माने अपना अपना पथरे सिसरा विरुद्ध रे युद्ध कले अब मैं पूछता हूं एबे मु आपन को पचारी भी जब पहली लड़ाई शुरू हुई थी बाइबल में तो प्रथम युद्ध बाइबल रे आरंभ होई थिला क्या वो एडन गार्डन में शुरू हुई थी कोनो से युद्ध एडन उद्यान रे आरंभ होई थिला ना आउ कोठी आरंभ होई थिला आप समझ में आ रही है आपन मारे बुझी पारु छंती लड़ाई एडन में शुरू नहीं हुआ युद्ध एदन उद्यान आरंभ होई नथिला लड़ाई तो हेवन में शुरू हुआ युद्ध तो स्वर्ग रे आरंभ होई थिला बस शैतान ने दूत को लेके नीचे उतर गया आउ सेई युद्ध रे शैतान दूत मान को नै तळ को उल्हाई आसिला उधर लात मार दिए काई ताकू प्रभु सेईठू लात मारिले यस असल मारी एबे बुझे होची उसने क्या करा से कोन कले बहुत सारे एंजल्स को अपने बसम में करके लेके आ सब अनेक दूत मान को तांको सहित करी से तळ को उल्हाई आसिला आप निकाल दिए प्रकाशित वा एबे आपनो खुलंतु प्रकाशित वाक्य को जिसको समझ में आ रही है जो मान को जो माने बुझी पारु छंती वो समझ पाएगा से माने बुझी परिबे चल बदल यहां पे आप देखोगे एठर आपन माने देखिबे जब शैतान आसमान से बहुत सारे सितारों को गिराएगा एरा में देखिबा शैतान आकाश रो बहुत सब तारा मान को से तोड़ को पकाई वो तीन थ्री बदर यस बदर आकाश रे आउ गोटे लक्षण देखा गला देखो गोटे लोहित वर्ण प्रकांड सर्प तार सप्त मस्तक ओ दश शृंग पुणी मस्तक गुड़ी को ऊपर सप्त मुकुट तार लांगुड़ आकाश रो तृतीयांश नक्षत्र को आकर्षण करी पृथ्वी रे निखेप कला प्रयत 12 3 4 आउ सेई सब सर्प प्रसव करिया को उद्यत स्त्री लोक प्रसव करिया मात्र ताहांकर संतान को ग्रास करिवा निमन्ते ताहांको सम्मुख रे ठिया हैला शैतान ने क्या किया शैतान कोन कला बहुत सारे सितारों को गिराया ना लिखा कौन सा वचन में फोर्थ वर्स
তারো লাঙ্গুল আকাশর তৃতীয়াংশ নক্ষত্রকু আকর্ষণ করি পৃথিবীরে নিক্ষেপ কলা কৃষ্ণ গ্রাহী ইয়ে কে কলা ইয়ে পেলে ভি কর চুকা হে ইয়ে প্রথমরু মধ্য করি সারিছি আমার নবী নে কা জব শয়তান নে স্বর্গ মে গুনাহ কিয়া যদলে শয়তান স্বর্গরে পাপ পাপ কলা তিন হিসা মে সে দো হিসা দুধংকো আপনে সাথ লেকে আ গিয়া সে তৃতীয়াংশ দূত মানুষ সে পৃথিবী উপরকু নেই করে আসিলা মারি ও স্বর্গ সে টু থার্ডস অফ দ্য এঞ্জেল কো ডিসিভ কর লিয়া সে স্বর্গরে তৃতীয়াংশ দূত মানুষ ও সে ঠকি দেলা ও এঞ্জেলস পেলে খুদা কি এঞ্জেলস থে প্রথমে সে দূত মানে সদাপ্রভুর দূত থিলে উন লোকো উসনে ডিসিভ কর লিয়া কিন্তু সে সেমানকু ভ্রান্ত করি वो शैतान के साथ आ गए और उसे माने शैतान रो पक्ष ने ले उस टाइम पे दूत थे से माने दूतो थिले अब सेवक लोग हैं एबे सेवक लोग को ले उस टाइम पे उसने किसे गिराया से तो से माने काकू से पतन कला उस टाइम पे शैतान ने किसको गिराया सही समय शैतान काकू पतित कला दूतों को गिराया दूतों मान को पतित कला अब यहाँ पे किसे गिरा रहा है एबे एठारे काकू से पतन करूची सितारों को गिरा रहा है एबे से नक्षत्र मान को कौन है ये किए मिनिस्टर्स ए नक्षत्र माने किए दूत माने ए सेवक माने ये भी कभी खुदा के सेवक थे ये मध्य दिन से प्रभु सेवक थे কিন্তু সমাজ মারি পতা বুঝি পাচ্ছেন সে সময় দূত মানুষ সে ভ্রান্ত করে নিজ দলরে নিজ নিয়ন্ত্রণ রাখিলা এবে নক্ষত্র মানুষ নক্ষত্র মানুষ কোন বলে আখ্যা দিয়েছি মেসেঞ্জর মেসেঞ্জর মানে কি আজ সেবক মানে তেমন যুমানে দিনে প্রভুঙ্কর সেবা করুলে আজ সে শৈতান এই সেবা করিয়া শৈতান দ্বারা ভ্রান্তি হয়ে যাই আজ বড় বড় প্রচারক গির রে আজ বড় বড় প্রচারক মানে শৈতান র জালরে পড়ি তার অধীনস্থ হয়ে যাই স্টার প্রচারক গির রে স্টার নক্ষত্র প্রচারক মানে যুমানে জনা শুনা সেমানে আজি সেমানকর পতন হউচি কোন গিরা রা এমানকু কিয়ে সু পতন করুচি জেসে উসনে এঞ্জেলস গিরায়া তা জে বলি সে দূত মানুকু পতিত করিথিলা আজি সে বলি সেবক মানকর পতন হউচি ইসলে আজ বহু বচ করেনে কে জরুরত এতি পাই আউতি আমকু অতি জাগ্রত র সহিত রইবার প্রয়োজন অছি সমজ মারি আপ লোকন বুঝি পারছনি আপন মানে তো লড়াই কাম পে শুরু হই তবে লড় যুদ্ধ কোঠি আরম্ভ হেলা তো সিসেরা কি লড়াই যে শুরু হইতি এ সিসেরা রো যুদ্ধ আরম্ভ হেলা ইয়ে কাম শুরু হইতি একচুয়ালি ইয়ে কোঠি আরম্ভ হইতলা প্রকৃত রে বচ্চো জরা পকড় কে রাখি জরা স্যার পিলা মানকু দয়া করি টিকে জাগ্রত রাখন্তু ধরি কি রাখন্তু আপ জাজেস চ্যাপ্টার 5 20 কে পড়িয়ে আপন বিচারকর্তা তার 5 পর্ব 20 পদ পড়ন্তু তারাগণ আকাশরু যুদ্ধ কলে সেমানে আপনা আপনা পথরে সিসরা বিরুদ্ধে যুদ্ধ কলে সিসরা কে বিরুদ্ধে তো বারাক আর দেবরা লড়া হে সিসরা বিরুদ্ধে তো বারাক আর দেবরা যুদ্ধ করুছন্তি পৃথিবীরে ইয়া কে রে স্টার্স লড় রি এটারে দূত তারা মানে যুদ্ধ করার কথা কোয়া যাউছি यहाँ पे तो हम देख रहे हैं सिसरा को विरोध में तो बराक और देबोरा लड़ाई कर रहे हैं सारी पूर्व हमने देख लो सिसरा विरुद्ध रे बराक और देबोरा युद्ध करिया को था लेकिन यहाँ पे लिखा है कि स्टार्स ने फाइट किया किंतु ऐठा ने लिखा बोला तारा गणों आकाश रूप युद्ध कर ले ये स्टार्स कौन है देखे ये तारा गणों की भाई ब्रह्म ने कहा भाई ब्रह्म कोयले जब आप पैदा होते हैं जितने आप जन्म हो चुनती सब एक स्टार के नीचे पैदा होते हैं समस्त गुटे तारा रो अधीनों रे जन्म हो चु जब आप यहाँ पृथ्वी में हैं, जब आप अपने पृथ्वी रे अच्छंती, आपका एक रिप्रेजेंटेशन, आपन को एक प्रतिनिधि आकाश और मंडल रे अच्छी। यस यस अमें अमें पहला बाइबल किस दौरान काम बनाया? प्रथम बाइबल प्रथम में कूड़े लिखा जाई थी आकाश मंडल रे। सेकंड बाइबल? द्वितीय बाइबल? पिरामिड में? पिरामिड रे। थर्ड बाइबल? तृतीय बाइबल? जो फर्स्ट बाइबल आपने खुदा ने आसमान ने बनाया है जो प्रथम बाइबल को प्रभु आकाश मंडल ने सृष्टि करे जो कुछ पृथ्वी में करने वाला है जहां पृथ्वी ने करिवार थिला सब कुछ आसमान में रिप्रेजेंट सब आकाश रे तारो प्रतिनिधि माने रहे प्रभु रोकिले आपका एक स्टार वहां पे है अपन को गोटे तारा आकाश रे अछि
कितने लोग हिंदू आए केजनो हिंदू हिंदू रु आमे आसी ओछु जो हिंदू में आप मंदिर में जाओगे जत आपनो हिंदू मंदिर को जीवो पूजा करने के लिए पूजा करिया पई पुजारी आपसे पूछेगा पुजारी आपन को पचारीबे आपका नक्षत्र क्या है आपन को नक्षत्र कोनो बस समझ में आती है एड़ा पचारी सुनी छन आपन माने आप हम बोलते मेरे ये है मैंने मेरे पूर्णिमा नक्षत्र है मेरे ये नक्षत्र वो नक्षत्र आपन माने सेतले कोई मोर ए नक्षत्र मोर से नक्षत्र जब वो क्या करेगा तबे से कौन करिवो जो आपने पूजा के सामान दिया है आपनो जो पूजा रो सब द्रव्यता को दे छंती वहां जाके सेव सड़े को जाई करी आपके लिए पूजा नहीं करेगा से आपनो को पाई पूजा करिवे नहीं वो नक्षत्र को पूजा करेगा से नक्षत्र रो सेवा पूजा करिवो ताकि जो द्वारा वो नक्षत्र का प्रभाव आपके ऊपर पड़े और से नक्षत्र प्रभाव आपनो को ऊपर पड़िवो वो नक्षत्र में अगर कोई राशि कोई रुक रहा है कुछ कर रहा हो वो नक्षत्र का प्रभाव नक्षत्र में क्या प्रभाव है वही जिंदगी आपको प्रति में होती है से नक्षत्र रो जेउ प्रभाव अछि सेही प्रभाव रे आपनो प्रभावित होई से भली जीवन आपनो पृथ्वी रे काटिबे वो नक्षत्र का प्रभाव हमारा जीवन में होता है से नक्षत्र प्रभाव आपन को आमान को जीवन रे हो रहुचि जब यीशु मसीह को देखने के लिए आए थे शास्त्र उन्होंने क्या बोला जते बेले यीशु ख्रिस्त को साक्षात करिया पाए ज्ञानी माने बुद्धिमान माने पंडित माने आसले माने कौन कहले हमने उनकी स्टार्स को ऊपर देखा हम माने ताको नक्षत्र को आकाश रे देखिलु यस सर अंडरस्टैंडिंग बुझे होउचि जो भाई प्रणाम पैदा हुए थे वो ज्योतिष ने क्या बोला तुम सटन नक्षत्र के लिए पैदा हुआ है चले भाई जन्म कले से ज्योतिष कौन कले तुम्हें स्वतंत्र से नक्षत्र रो तले जन्म हो छो सटन नक्षत्र हां स्वतंत्र हो समझ मारी आपको आप बुझी पा छंती तो एवरी पीपल हर एक व्यक्ति बुझी पा छंती प्रत्येक व्यक्ति विशेष एक नक्षत्र रो तले हमने जन्म लाभ करी छु लेट इट बी मेड क्लियर अब मु आकु स्पष्ट करिया पाई बाइबल में लिखा है बाइबल लिखा होची खुदा ने नक्षत्रों को नाम रख के बुलाता है प्रभु नक्षत्र मानों को नामो नहीं डाकंती नक्षत्रों को नाम रखने की जरूरत क्या है नक्षत्र मानों को नाम देबारो आवश्यक कोन अछि वो नक्षत्रों को नाम नहीं सही जतरे नक्षत्र सही नक्षत्र मानों को नामो नहीं वो आपको नाम करके बुलाता है से आपनों को नामो नहीं डाकुचंती वो नक्षत्र को नहीं बुलाता है से नक्षत्र उड़ा को नहीं आपको बुलाता है से जतरे नक्षत्र मानों को नामो दे जोंती से वास्तव रे आपण मान को डाकु चंती जब अब्राहम को ब्लेसिंग दिए तो क्या बोला से अब्राहम को जते आशीर्वाद देले से कोन कहले संतान आकाश की नक्षत्र जैसे होंगे तुम्हारो संतान माने आकाश रो नक्षत्र तुल्य हेबे और समुद्र की बाल जैसे होंगे एवं समुद्र रो बाली सदृश हेबे तुम्हारा रिप्रेजेंटेशन यहां पे भी होगी वहां पे भी होगी तुम्हारो प्रतिनिधि माने एठी भी रहिबे तुम्हारो प्रतिनिधि माने सेठी भी रहिबे आज भी हम सबका एक रिप्रेजेंटेशन हेवन में है हम आज ही मध्य अमन को प्रत्येक प्रतिनिधि आकाश रे अछंती एक स्टार आपके लिए वहां पे है आपन को नक्षत्र आकाश रे अछि वो स्टार खुदा के कंट्रोल में है और से नक्षत्र प्रभु को नियंत्रण रे अछि उसकी प्रभाव तारो प्रभाव आपके ऊपर पड़ता है आपन को ऊपर पड़ुची इसलिए हिंदू लोग जाके उस स्टार को पूजा करते हैं तेणु हिंदू माने जाकर से ही नक्षत्र रो पूजा करुचंती समझ में आया आप बुझी पारु चंती ये बड़ा लंबा जोड़ा सब्जेक्ट है और बहुत लंबा और विषय अटे ये सबको समझने के लिए आपको जो की चैप्टर पढ़ना है वो कुछ पढ़ना है आप बुझिया पाए आईबों को पुस्तक पढ़िया बहुत विषय पढ़िया फॉलन एंजल्स क्या है एवं पतित दूत माने कौन सडन किंगडम क्या है आउ शैतान रो साम्राज्य कौन एंजल्स क्या है एलियंस क्या है फॉलन दूत माने कौन एलियंस कौन पतित दूत माने कौन ये सब कुछ पढ़िया एंजल्स में दो तरह के एंजल होते हैं और दूत मान को मध्य मध्य दुई प्रकार दूत अछंती एक खुदा की तरफ से आते सत्ता की तरफ से आओ गोटे दूत शैतान रो आसी आउ रे प्रभु को दल रो आसंती आप सो जो जो संग पुस्तक Chapter 5 पांचो पर्व जियोसय पांचो पर्व 13th वर्स तारो तरो पद पुणी जियोसय जिरियो निकट रे थिबा बेले एपरी हेला जे से चक्षु मेलाई अनाइले आउ देखो निष्कोष खड्ग हस्त एक पुरुष तांगो सम्मुख रे छिडा हेले एतरे जियोसय तांगो निकट को जाई तांगो पचारले तुमे आंभ मानको पक्ष कि आंभ मानको विपक्ष मानको पक्ष एंजल क्यों पूछ रहा है कि एंजल तो हमारे तरफ से आएगा ना एंजल दूतों का ही पचारु चंती तुम्हें दूत तो आम पक्ष आसिया कथा कि दूत को पचारु चंती तुम आम पक्ष आसी अछो ना तुम विपक्ष पक्ष आसी अछो
अब आज के बाद एंजल आपके पास आएगा तो पूछना আজি এই মিটিং পরে যদি দূত আসিবে পচার এই দূত প্রভু ঠার আসি অছি না দূত আউ কোঠু আসি অছি আর ই এঞ্জেল খোদা কি তরফ সে নেই আতা সব দূত মানে প্রভু ঠার আসি নতান্তি जो दो तिहाई एंजल्स गिरे शैतान के साथ वो भी आपके पास आ सकता है आउ जेउ दूत माने शैतान सहित पड़ी से माने मध्य तुम पाग आसी पारंती वो भी सेडा मध्य होची वो भी एंजल्स ही है से माने मध्य दूत माने ही लेकिन वो फॉलन एंजल्स है किंतु से माने पतित दूत माने समझ मारी आप बुझे होची आप मान करो नाउ रेवलेशन चैप्टर 13 आई गेस आई एम गोइंग टू फिनिश इट एबे असुंत हमरे प्रकाश तो पुस्तक तरु गुजीबा तापर हम माने अल्प समय भीतर शेष करिबा From first verse. Prokash to pustako tero parbo eko paduru ke jone padantu. Tatpare mu samudra madhuru gute pasuku uthi asibaro dekhili. Taro dosa sunga uo sapta mastako. Taro sunga guda kore dosada mukuto. Uo mastako guda ko upore pramunko ninda sujoko bibhinno namo. Ehi jeo pasuku dekhili ta chitta bagho pori tero parbo. Taro pado bhalu pado pori uo pati siyo pori. সিংহর পাটি পরি সেই সর্প তাহলে আপনা পরাক্রম সিংহাসন ও ক্ষমতা মহাক্ষমতা সমর্পণ কলা তার মস্তক গুড়াক মধ্যে গোটিয়ে গোটায় যেপর সাংঘাতিক আঘাত প্রাপ্ত হয়েছিল আহার সেই মৃত্যুজনক ক্ষত সুস্থ হল পুঁজি সমস্ত পৃথিবী সেই পশু বিষয়ে আশ্চর্যজনিত হলে হয়ে তাহার অনুগমন কলে পুঁজি সর্প সেই পশুক আপনা ক্ষমতা সমর্পণ করবার সেমানে সর্পকু প্রণাম কলে নো দ্যাট ওয়ার্ড ইজ দেয়ার ওম্যান ইজ সিটিং অন দ্যাট অ্যানিমাল দ্য ওম্যান ইজ সিটিং অন দ্যাট 13 চ্যাপ্টার 3rd ভার্স ওকে তার সপ্ত তার মস্ত গুড়াক মধ্যরু গোটিয়ে যেপর সাংঘাতিক আঘাত প্রাপ্ত হয়েছিল আহার সেই মৃত্যুজনক ক্ষত সুস্থ হল পুঁজি সমস্ত পৃথিবী সেই পশু বিষয়ে আশ্চর্যিত হয়ে তাহার অনুগমন মতে I'm reading in English. Okay. Which sorry, Revelation 17, I thought. Yeah. Revelation 17. What's written there? 17. Yeah. Yes, brother. Yeah. 17 taro 3 pado. Dutiyo duto. Sorry. 17 parbo 3 pado. Setire semote atmare prantara madhu gheni jante. Mu jone stri lokoku gote lohito borno pasu pare bositivaro dekhili. সেই পশুর সর্বাঙ্গ প্রভুঙ্ নিন্দা সুযোগ নামে পরিপূর্ণ আউ তাহার সপ্ত মস্তক ও দশ শুঙ্গ হু ইজ সিটিং অন দ্যাট অ্যানিমাল ইয়ে পশু উপরে কিয়ে সে বসি অছি স্ত্রী লোক ওয়ান উমান ইজ সিটিং দেয়ার গোটে স্ত্রী লোক সে পশু উপরে বসি অছি মি হ্যাভ ইন দ্য স্পিরিট ইন দ্য উইল্ডারনেস এন্ড আই সা উমান সিট আপন এ স্কারলেট কালার বিস্ট সে স্ত্রী লোক গোটে লোহিত বর্ণ পশু উপরে বসি থিবার দেখিলি রক্ত বর্ণর পোশাক আপনার গুগল দেখুন এই লোহিত বর্ণর পোশাক ব্যবহার করতে সেইখানে সব পোশাক লোহিত বর্ণর ব্যবহার করা যায় স্ত্রী এই স্ত্রী তবে কি রোমান ক্যাথলিক চার্চ রোমান ক্যাথলিক মন্ডলী अब मैं ये दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ शैतान एक स्त्री को लेकर आ रहा लड़ने के लिए मुझे यह देखा पाई चाहूँ शैतान गुड़े स्त्री को नहीं कर आसू युद्ध करिया पाई सेम टाइम ठीक सही समय शैतान क्या करता है शैतान कौन करू अपने सामर्थ्य सारे कलिशा में मुंडेलता है और निजर सब सामर्थ्य से मंडली ऊपर रखू अच्छी और कलिशिया के पीछे वो छिपता है और मंडली पछड़े से लुची गिरी वो दिखाई नहीं देता से देखा जाऊ नहीं कलिशिया काम करती है और मंडली ता काम करूची कल बुझे हो ची और सेम हमारा साइड और ठीक आमो दल रे एक स्त्री है एक स्त्री अच्छी ब्राइड बोलते जाकु कन्या को आ जाए उस कन्या के पीछे कौन छिपा हुआ है और उसे कन्या पछड़े किए लुची गिरी अछंती जीसस क्राइस्ट प्रभु यीशु ख्रिस्त आप अब सारे अधिकार किसको दे दिया ए प्रभु जी को समस्त अधिकार कागो दे अछंती
স্ত্রী দিয়ে অনেক ও এই গুমেন কু লেখি আহ সে মধ্য জন স্ত্রী নেই আসুচি যা এই গুমেন কু লেখি আহ এবং প্রভু যীশু খ্রিস্ট মধ্যে এটা জন স্ত্রী নেই আসুচি দিখতা তো উমেন হে আউ দেখা যাও অছি তো স্ত্রী আজ লড়কোন রা পিছে সে কিন্তু পছরে লুচি কি কে যুদ্ধ করু অছি আপক সমজ মা আগা 13th চ্যাপ্টার মে এবে আপন দেখি পারিবে আপন 13 অধ্যায়ে বুঝি পারিবে 3rd ভার্স তিনি পদ তার মস্তক গুড়াক মধ্যে গোটায় যেপরি সাংঘাতিক আঘাত প্রাপ্ত হয়েছিল আহার সেই মৃত্যুজনক ক্ষত সুস্থ হল পুঁ সমস্ত পৃথিবী সেই পশু বিষয়ে আশ্চর্যিত হয়ে তার অনুগমন কলে এই যে পশুক দেখিলি তা চিতাবাঘ পরি তার পাদ ভালুপাদ পরি ও পাটি সিংহ পাটি পরি সেই সর্প তাহলে আপনার পরাক্রম সিংহাসন ও ক্ষমতা ও মহাক্ষমতা সমর্পণ কলা আশ্চর্যিত হয়ে তার অনুগমন কলে পুঁ সর্প সেই পশুকু পুঁ সর্প সেই পশুকু আপনার ক্ষমতা সমর্পণ করিবার সেমানে সর্পকু প্রণাম কলে সেমানে পশুকু মধ্য প্রণাম করে কহিলে এই পশু পরি কিয়ে আউ কিয়ে তা সহিত যুদ্ধ করি পারে আব ইয়ে শয়তান জো সর্প তা ইয়ে শয়তান যে সাপ থিলা চোট লাগাতা উসকো আউ তাকো আঘাত লাগিতিলা ইয়ে চোট কা লাগিতি ইয়ে আঘাত তাকো কোঠে লাগিতিলা বাইবেল মে কা বলা বাইবেল কোন লেখাইছি তুম উসকা তুমে তারো গইঠি কে আঘাত করিব সে তোমার মস্তক আঘাত করিব ইসকা হেড মে ইনজুরি কাহা সে হুই আর মস্তক উপর আঘাত কোঠি আসিলা আপ বাইবেল আপ সমাজ না মে কা বল আপকো এন টাইম মেসেজ পকোড়া নেই মু আপন কোন কইছিলি সকালে এই অন্তিম দিনর সন্দেশ ইয়ে চিকেন পকোড়া নাই ইয়ে মেসেজ কে লিয়ে আপকো বাইবেল পড়না পড়েগা এই মেসেজ কো বুঝিয়া পাই আপনকো বাইবেল পড়িবা কো হেবো আপকো মেডিটেট করনা পড়েগা আপনকো পড়িবা পাই কেবল নহয় তাকো ধ্যান দেবা কো হেবো চলনা পড়েগা এবং প্রভুঙ্কো সহিত চালিবা কো হেবো খুদানে কা বলা প্রভু কোন কইলে ইস পাত্তর উপর আমরা কলিসিয়া বানাউঙ্গা মু এই পথর উপরে আপনা মণ্ডলি তৈয়ারি করিবি ও পাত্তর কিয়া হে সেই পথর কোন অটে রিভিলেশন প্রকাশন ইয়ে মেসেজ ফুললি রিভিলেশন কো উপর ডিপেন্ড রহতা এই এই সন্দেশ সম্পূর্ণ প্রকাশন উপরে নির্ভর অটে ইয়ে ভাই বলতা ও ভাই বলতা নেই হে ভাই কোনতি সে ভাই কোনতি নো ফুল রিভিলেশন হ্যাঁ ইয়া সম্পূর্ণ প্রকাশন অটে আমেন ইয়েস আব ইয়ে জানোয়ার কোন ইসকো চোট লাগি তি লেকিন চোট ইয়ে পশু কি যে পশু কো আঘাত হেইতিলা কিন্তু এবে সে সুস্থ হই অছি আর সব উসকো আচে সে দেখ রহে এবং সমস্ত আশ্চর্য হই তাকো প্রণাম করুচন্তি এ কোন সা জানোয়ার হে ইয়ে পশু কি অটে ये वही है जो कलवारी क्रूस पे जिसका सिर कुचला गया था ये से पशु अटे जाको क्रूसो रे ता मस्तक ऊपर आघात करा गई थीला उसको चोट लगी थी ताको आघात ही थीला ठीक हो गया किंतु अबे ठीक ही जाई छी अब बिल्कुल सही दोबारा से लड़ाई के लिए एवं अबे द्वितीय थोर पुनर्बार युद्ध करिया पाए से सुप्रस्तुत सहित आसी कलवारी क्रूस पे लड़ाई खत्म नहीं हुई कालोबरी क्रूसो रे युद्ध शेष ही नहीं जो चोट लगा था जो आघात को लागी थिला वो भी ठीक हो गया एबे ता मध्य ठीक ही जायो छी इस तरफ जो मरा था एवं एपोडे जे मरी थिले वो भी उठ गया से मध्य उठी जायो छंती अब दोबारा दोबारा लड़ाई तैयार होगी दोनों एवं एबे दुई जणो एबे युद्ध पाई प्रस्तुत हो जाई छंती अब असली लड़ाई खत्म हो गया कि होना है एबे प्रकृत युद्ध समाप्त होई छी ना हेबा को जाउ छी होना है আর লড়াই তো কিছু লোক লড়না ভি যদি যুদ্ধ করিবার অছি তবে কত জন তো যুদ্ধ কো ক্ষেত্র কো লহেব হেব আমেন যদি যুদ্ধ সমাপ্ত হই নাই কেই লোক কেই সে যুদ্ধ তো করিব আর শয়তান আপনি পুরি তাকত কো লেকে আ রহা হে যদি শয়তান আমার নিজর সমস্ত সামর্থ্য কো নেকি আসুচি তো খুদা ভি আপনি সামর্থ্য লেকে আয়েগা তবে সদা প্রভু মধ্য আপনা সমস্ত সামর্থ্য নেকি আসিবে আর শয়তান এক औरत को बुला रहा है आओ हम लड़ेंगे एवं शैतान अबे गुडे स्त्री गुडा कुछ आसो हमें युद्ध करिया कुछ बा वो चर्च को बुला रहा है चल हम चला से मध्य मंडली गुडा कुछ आसे जीबा युद्ध करिबा बराक किसको बुलाया बराक का गुडा किले
देबोरा तुम जाओगी तो मैं जाऊंगा तुम्हें जो जीव मुझी तुम्हें जो न जीव मु नजीबी समझ मारी बुझे होची अब शैतान एक स्त्री को बुला के लेके आ रहा है एबे शैतान गुडे स्त्री गुडा की आनुची और इस तरफ आउ एपोटे कुदा अभी अपने चर्च को बुला के लेके आ रहा है आउ सदा प्रभु मधु अपना मंडली को लेके आस छथि अब यहाँ पे क्या कह रहा है एबे एठी से कोन कहउछथि तुम जाओगी तो मैं जाऊंगा तुम्हें जीवो तो मुझी भी तुम नहीं जाओगी तो मैं नहीं जाऊंगा तुम्हें यदि न जीवो मुझी भी नहीं अब युद्ध में जाने वाला मेन कैरेक्टर कौन है एबे युद्ध रे जीवा पाए मुख्य भूमिका कार अछि और खुदा दुश्मन को किसके हाथ में देगा आओ प्रभु ए शत्रु को का हाथ रे देबे वो स्त्री कौन है से स्त्री की है मंडली वेरे दुल्हन वेरे मंडली चर्च इज डिफरेंट ब्राइड इज डिफरेंट मंडली भिन्न कन्या भिन्न फुल चर्च ब्राइड नहीं है संपूर्ण मंडली कन्या नहु चर्च में से ब्राइड निकलेगी किंतु मंडली भितरु कन्या बाहरिबो आमेन यस मंडली कंप्लीट मंडली ब्राइड नहीं है संपूर्ण मंडली कन्या नहु आमेन अब दुश्मन एक आवत के हाथ में दिया जाएगा जतबेले एबे जोडे शत्रु को गुडे स्त्री लोकर हाथ रे दिया जिवो जेनेसिस 3:15 का अनुसार आदि पुस्तक 3 पर्व 15 पद अनुसार तुम्हारे लिए और शैतान के बीच में लड़ाई होगी तुम एवं शैतान मध्य रे युद्ध हेबो वो बात का कंप्लीट होगी सही वाक्य कोठी शेष होबा को जाऊ छी वो बात का कंप्लीट होगी से वाक्य बे कोठी सफल होबा को जाऊ छी म आ शैतान भितरे रेवलेशन में प्रकाश तो पुस्तक रे और वो स्त्री कौन है आ उसे स्त्री किए देबे वहां पड़ोस में बैठे हैं ना वहां पे बैठे हैं बैठे चामो पकरे जो अच्छी मंडली सेठी अछंदे सेठी बसंती हम ओडिसा करे बसंती कोई भी ये नहीं बोल रहा कि वो मैं हूं केई मतो पार्टी खुली कहू नांती से मु मामा इट इज मी कदा बुझियो छी मोर भाई बहन माने वाक्य जो पंद आपनार न कर नहीं छ हमें पंद लाउदिसिया मंडली रे आप भी आपने नहीं पहचाना कि ये जगह मैं हूं मैं खड़ा यहां पे ए पर्यंत आपण माने बुझी पाले नै एई जगह जे युद्ध अबारसी मोर से स्थान मु सेठी छिड़ाबी मो हस्तरे शत्रु समर्पित हेबो अभी भी आप सोच रहे कि कोई आर होगा एबे भी आपण माने भाबु छथि आउ के हेबो आप लड़ाई के तैयार नहीं हो त अर्थ आपण युद्ध करिया पे प्रस्तुत नहंती आप पता लड़ाई दुश्मन कैसे मरता है आपण जानंती शत्रु केमिति मरे भाई ब्रानम ने मैसेज प्रचार किया द ग्रेटेस्ट बैटल एवर फॉट भाई ब्रानम गोटे प्रसंग प्रचार कले जो प्रसंग होची ग्रेटेस्ट वर्सेस कौन कहबा ग्रेटेस्ट बैटल एवर फॉट सबसे हिंदी में क्या बोलते अब तक लड़ा हुआ लड़ाई में सबसे बड़ा आज भी पर्यंत युद्ध करा जायतिया महायुद्ध तार तो सही युद्ध थारू आउ बड़ो युद्ध आज पर्यंत केबे हेई नाही चैप्टर 5 जजेस विचार कथा तारो 5 पर्व कोला बुझी पारु छंती भाई दर्पण समग्र ठियाई के यदि हमें निजो देखी परिवा नाही तबे हमें अंधो हिचू 26 तनो आज हम माने कोनसी कहानी एटी प्रचार करूनु सेटा के अन्य माने प्रचार हम प्रचार भितरे भिन्न एटा जो पर्यंत हमें बाइबल रे हमकु न देखिबा से पर्यंत हम माने अंधो अवस्था रे छु रैप्चर हेबोनी बाइबल आजरो प्रचार या जे हमें निजो को बाइबल रे देखिबा जो पदों बाइबल रे हमें निजो को देखि पारनु हमें पढीबा पुणी पढीबा पुणी पढीबा एतिबा गोटिए कथा हमने बारंबार सिपाय कहउछु प्रभु शैतान प्रभु का हाथ रे शत्रु समर्पण करया पई जाउछंती गुडे स्त्री हाथ रे समर्पण करया पई जाउछंती एवं से शत्रु को परास्त करिवो किए से स्त्री हालेलुया जेबुली से गुडे स्त्री को व्यवहार करूची शत्रु ठीक सेबुली अमान को प्रभु मध्य एक स्त्री को व्यवहार करछंती किंतु शक्ति समस्त स्त्री नाही शक्ति समस्त से आपणा शक्ति समस्त स्त्री ऊपर रखुचंती एवं से स्त्री पछर रही युद्ध करूचंती से कथिबाय कोले जदी तुमे स्थिर रहइबो एई युद्ध तुमरो नाही युद्ध मोरो मु करबी किंतु केतले जेतले हमने जिबा पई प्रस्तुत हेबा Praise the Lord. Sethi pai ei frequency ku dhariya pai chesta karantu apanku sei sandesh re paiya pai dekantu ebong kontu mu ye byakti ebe anyo ka ku opekkha koribaro samoy nai ame nijo sthano nebaro samore uposto heichu amen praise the lord
26 पद हमने पढ़ीबा लड़ाई कहाँ चल रही है युद्ध कोठी होची मस्तिष्क करे शैतान को कहाँ मारना है और शैतान को कोठी मारियार होची मस्तिष्क करे 26 से मेखो धरिबा को अपना हस्त वो कारीगर रो पिटणा धरिया को अपना दक्षिण हस्त बढ़ाइला से शिशोरा को पिटिला से तारो मस्तक बिंधि पकाइला हां से तारो कर्णमूल पड़ी भेद कला शैतान किसके पैर में गिरा शैतान का पादरे पड़िला कोड़े भावणी नहीं भावानी नहीं लास्ट में शैतान किसी पैर में गिरता है शेषरे शैतान का पादरे पड़ुची ये आमान लास्ट में किसके पैर में गिरा हमान शेषरे का पादरे पड़िला बाइबल पढ़े आप एस्तर की किताब जब आमान को पता चल गया कि आप मुझे मारने वाले हैं तो हमान को किसके पैर पकड़ा तो हमान को हमान जानी पड़ेगा जे मु मोर मरिवार समय उपस्थित हैला का पाद तले से पड़िला एस्टर रानी को पाद तले पड़िला शैतान किसके पैर में गिरता है शैतान का पाद तले पड़ुची ब्राइड कौन है से कन्या जी की है तो आज का मैसेज समझ में आया आपको आज के साथ क्या हो रही है तबे आज ही आपन बुझी पाले आज रो संदेश कोन हम प्रसंग कोन बुझी पालिले आज हमारे साथ कौन हो आज के हमारा साथ क्या हो रही है ये अपडेट मैसेज हमें पता होना चाहिए तो आज ही हमारे साथ कौन हो ची ये आज ही रो प्रसंग आज ही रो घटना हमारे को बुझीवारो आवश्यक हो ची स्त्री ने कील निकाला स्त्री एको खाली नले एक हैमर निकाला गुड़े कंटा नले गुड़े हैमर नला एवं मस्तक ऊपर रखिले सिर पर मारा एवं मस्तक को आघात कले वो आके उसके पैर में गिरा एवं से ता पादो पड़ तोड़ला शैतान को कहां पे मारना है शैतान को कूठे मारियार अछि मस्तक रे गलियात को दाऊद कोठी मारिले से का पादो तोले पड़िले यीशु मसीह ने उसका सिर को कुचला था आउ सदा प्रभु तांग मस्तक को दळी थिले प्रभु यीशु ख्रिस्त का मारा था कोठी मारी थिले सिर पे मारा था मस्तक को मारी थिले उठ के आ गया किंतु से उठी के आसिला अब उसको फाइनल उसको कौन मारेगा किंतु आज शेष रे शैतान को के मारिवो वो कन्या कौन है आउ से कन्या किए जिसु मारते से उठी गासला किंतु हमें मारी आउ से उठी गासी होना है क्योंकि वो लड़ाई आदम और शैतान का नहीं था वो लड़ाई स्त्री और शैतान का था कारण सही युद्ध आदम आउ शैतान नथिला सही युद्ध शैतान आउ स्त्री रथिला आज आप कहां खड़े हो आज आप मन कोठी आई छंती आप लड़ाई के लिए तैयार हैं? कौन आप माने युद्ध करिया पे प्रस्तुत छंती आप एक योद्धा हैं कौन आप माने जने युद्धा छंती आप एक लेजी व्यक्ति हैं आप माने अबळी तो सेई अळसुआ जीवन काडू छंती अभी भी आपको प्रेयर करने में नींद आती है अभी भी प्रार्थना करिया बेले जदि नींद आसीबो अभी भी आपको चर्च आने में थकावट लगती है अभी भी मंडली को आसीया पे आपन को हालिया लागुची अभी भी आप चर्च में सोते हो जो अभी भी जदि आप मंडली रे सोउछु डिस्करेज करने वाले पीपल को खुदा बाहर निकाल देता है निरुत्साह कर छ लोग मान को बाहर से कर पकांदी प्रभु खुदा कहते निकाले इन लोग प्रभु कहले मान को बाहर कर दियो अगर पांच भी होगा यदि पांच जन भी हेबे नंबर्स में नहीं देखता खुदा प्रभु संख्या देखंती नहीं खुदा उनको एटीट्यूड देखता है प्रभु सबले स्वभाव को देखी थांती या 50 बैठेगी 50 की 50 रोने वाले बैठेंगे तो कोई फायदा नहीं है यदि 50 जने रे बसती है 50 जनों को 50 जनों कांदिया लोग बसते प्रभु चले को पसंद करिवे भाई ब्रनाम ना खुदा को एक व्यक्ति काफी है प्रभु कोई तो भाई ब्रनाम कोले प्रभु को जने व्यक्ति रो आवश्यक जने व्यक्ति प्रभु को खुदा को एक व्यक्ति चाहिए प्रभु को जनों को दरकार मूसा जैसे मौसा को भोली एलिया जैसे एलियो को भोली जो डरता नहीं है जे के भय करंती नहीं खुदा के वचन के साथ खड़ा रहे प्रभु को वाक्य से तो जो ठिया हुंती गलत तो गलत बोलता है जे फूल को फूल कहबो जे ठीक को ठीक कहबो किसी को राजा को जे डरता नहीं और राजा मन को देख के भय करबे नहीं एक व्यक्ति को रख के ए भोली जो व्यक्ति को रखी दुनिया को हिला सकता है प्रभु पूरा दुनिया को हले परंती वो एक व्यक्ति आप बैठे कौन आज ही सही जने व्यक्ति आप मान को मधुर के बस जे शैतान के राज को चैलेंज कर सकते हैं और जे शैतान और साम्राज्य को आज ही आह्वान दे परिवो क्या आप राजा हैं कौन आप माने आज राजा अटंती क्या आप याजक हैं कौन आप मारी याजक माने जो बस याजक बनने के लिए क्या होना चाहिए याजक होबा पाई कौन होबा को हेबो पिनोस को परी अमन को भीतर सही जागृति रहबा दरकार खुदा कहते ये एवरलास्टिंग और प्रभु कहले ये अनंत कालीन और याजकत्व अधिकारी हेबो
ऐसे ही याजक नहीं बना देगा ए भोली से याजक तो फिनोस को बने ही नहीं थे याजक बनने का एक एक तगदी होना चाहिए एवं याजक होया पाई गुड़े अमन को गुण रहिबा दरकार फिनोस जैसे फिनोस को परी गुनाह को देख के पाप को देखी गिरी कॉम्प्रोमाइज नहीं करना मीमांसा करिवार नहीं चिल्लाना अमन को चीत्कार करिवार अछि आमेन बाइबल लिखा है बाइबल लिखा अछि कौन बोलेगा रक्त कहिबो कौन बोलेगा के कहिबो कौन खुदा की आवाणी को बोलेगा के सदा प्रभु को वाक्य को कहिबो पापों को देख के कौन चिल्लाएगा पापों को देख के के चीत्कार करिबो हु विल क्राई के क्रंदन करिबो उसको दुल्हन कराएगी आ उसे तो केवल कन्या ही करिबो अगर आपको दुल्हन आप उसको दुल्हन है यदि आपण आज तांकर कन्या अटंती अपने स्थान पहचान लो आपण आपण को स्थान को आपण आज चिन्ह नियंतु ये वो वाला मैसेज नहीं है बाइबल में जो डेनामिनेशन वाला कहते हैं आज ये वाक्य हमें प्रचार करनु जो संप्रदाय लोग मैंने प्रचार कर नया साल में खुदा आपको मुबारक दे नया वर्ष नूतन वर्ष सदा प्रभु आपको आशीर्वाद करंतु नया साल में खुदा आपको अच्छा अच्छा सामान दे नूतन वर्ष सदा प्रभु आपको भल भल पदार्थ दियंतु ये डेनामिनेशन वाला मैसेज नहीं है ये संप्रदाय संदेश नुह ये बच्चों का दूध नहीं है ये पिला मन को पाई दुग्ध नुह ईगल्स का खाने वाला उत्कृष्ट पक्षी मान को खाइबार मांस अटे आई बिलीव दैट सम ईगल्स आर हियर और मु विश्वास करे केते उत्कृष्ट पक्षी माने ठर बस चंती हालेलुया बी अलर्ट आ आपन माने जागृत रहंतु गेट रेडी आ प्रस्तुत रहंतु द बैटल इज नियर आ युद्ध आमन को सम्मुख रे अछि आबे पु सब खड़े हो जाएंगे हमरा कोन निज निज ठियाई हे जीवा
আজি তাহা আমমান করিবা তো আমার কন্যা অটো তো মো প্রিয় ভাই ভগ মানে আমান কো দ্বারা তা সাধিত হেব কৃষ্ণ কহুছন্তি তুমি যদি ন জীব মু জীবি না থ্যাঙ্ক ইউ জিজে ভাই ভগ মানে সে যদি আমান কো সহিত অছন্তি আর আমান কো ভয় হালেলুয়া ভাই ভগ মানে আমার যে যুদ্ধ করিবা আর খ্রিস্ট আমান কো সহিত যুদ্ধ